Click on the subscribe button to subscribe to our channel. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Thank you so much, all of you, for coming in such large numbers. And I can understand that you've all come here to know and to learn that how one can prepare for the civil service examination, what goes into making it to the best job, perhaps, if I have to put it in the country, maybe except a few other places, in terms of doing things for the people. And what it takes, kis tarike ka effort jata hai, kis tarike ki journey hoti hai. And to also tell you that each and every one of you who's here to attend the seminar, each and every one of you who's attending this event knows that there is nothing special about cracking this examination except hard work. So the objective here is to tell you that what goes into preparation for the examination, and also to tell you a bit more about ki jo ek IAS officer hota hai, jo ek civil servant hota hai, उसके काम का दायरा कितना होता है, वो किस तरीके का काम कर सकता है. तो पहले मैं शुरुआत करूं, मैं अपने बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा. माय नेम इज जतिन गुप्ता एंड आई एम अ फैकल्टी एट विजन आईएएस दिल्ली. मैं पिछले 5 साल से विजन आईएएस के साथ जुड़ा हुआ हूं और मैं वहां पर पेपर 2 और पेपर 3 जनरल स्टडीज के कुछ टॉपिक्स जो हैं स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ. एंड the idea of conducting this seminar the idea came up 2-3 years back, and not just in Bhopal, but we have been conducting this across the country because we realized that jis tarike ka awareness hai, jis tarike ki understanding hai civil service examination ke bare mein, bahut sare myths hote hain. Logo ko lagta hai ki iske liye 18-20 ghante padhna padta hai roz, aapko ghar bahar bhul jana hota hai, you need to go to a coaching institute to prepare specifically for this examination. तो ये बहुत सारे ऐसे कुछ myths इस examination के साथ जुड़े हुए हैं. साथ ही साथ हमारे को ये भी नहीं पता होता कि जो एक IAS officer है या जो IPS officer है या जो एक revenue service officer है वो काम करता क्या है. So we generally don't know what is the kind of work which is being done by a particular officer. So we decided that we should have as many seminars, as many interactions with young people, those who are wanting to prepare for this examination. And even if agar koi examination ke liye prepare nahi bhi karna cha raha hai, it's just an opportunity which each and everyone should know about, that each and every one of you has this opportunity available. There is a platform which is available, which has been provided, which is completely on the basis of merit, where if you make it, the world opens up to you. So we're going to take a couple of minutes before we start with the session, and the format of the session is that I'm going to tell you just a very bahut chhota sa kuch I wanted to share in terms of ek IAS officer ka, ek civil servant ke kaam ka daira kaisa hota hai, kis tarike ka kaam wo karta hai aur kis tarike ki hamari perception hoti hai usse vibhin, usse vipreet kis tarike se ek civil servant kaam karta hai. And then obviously we have Srushti with us, and she has secured rank 5 at the civil service examination 2018, and she is going to share her journey with us. She is going to tell us that kis tarike se unke liye kahan se ye shuruaat hui, what all the difficulties, challenges which she faced in the preparation for this examination, and how she finally made it to the top position in this examination, and what she aspires to do going ahead. So before I begin, I just want to understand from the audience here, is there anyone here who is below 18? Koi 18 saal se kam bhi hai? I want to know the youngest member in the audience. Can you please stand? Oh, we have like 5-6 people. Can you please stand? Like few people stand up. Great. So we have, wow, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So we have 11 people, those who are under 18, and can we have a huge round of applause for them? The reason why I say that is because mereko nahi pata jab main 16-17 saal ka tha to IAS ke preparation ko sochna to dur, but ye bhi agar mereko koi bolta ki bhai aisa koi seminar ho raha hai to I don't think I would have gone and attended. So it's commendable that people have turned up here. इससे पहले मतलब व्हेन वी स्टार्ट,
मैं कुछ लोगों से जानना चाहता हूँ एंड एनी वन ऑफ यू प्लीज फील फ्री टू पुट अप योर हैंड्स एंड वील पास अराउंड द माइक और यू कैन जस्ट स्पीक फ्रॉम देयर. अगर आपको एक आईएएस ऑफिसर बोला जाए कि भाई आईएएस ऑफिसर अगर एक वर्ड आपके सामने रखा जाए, दो वर्ड रखे जाएं, तो आपके दिमाग में पहला इंप्रेशन क्या आता है? व्हाट इज द फर्स्ट थिंग विच क्रॉसेज योर माइंड? क्या चीज पहले दिमाग में आती है कि क्या होता है आईएएस के अंदर, आईएएस ऑफिसर क्या करता है? कैन एनी वन ऑफ यू आंसर? कोई भी अपना हाथ खड़ा. यस प्लीज. यस पावर्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये एक वर्ड हमारे दिमाग में आता है. उनके पीछे भी एक बार माइक पास कर दे. पावर्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज. यहाँ पे भी देयर वाज समवन इन द ऑडियंस. आदित्य यहाँ पर. अच्छा ठीक है. ओके. यस सो पीपल सर्वेंट. पीपल सर्वेंट. ओके. कैन यू प्लीज पास आप द गर्ल इन द वाइट. जी. पॉलिसी मेकिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन, पीपल सर्विस, पावर एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, पावर एंड अथॉरिटी. Anyone else who has, yes, a person who serves the society. Okay. Or koi, or anyone else who wants to, koi aur koi bhi cheez aati ho. Kabhi kisi ke dimag mein aisa nahi aata. Main to I think whenever I go around and I ask ki acha hai neta babuon ke bare mein agar pucha jata hai, civil servants ke bare mein pucha jata hai, sabse pehli cheez to ye aati hai ki kuch kaam nahi karte. Right. That's one perception which is there. Ji sir. इस देश को चलाने वाले आईएएस आईपीएस ही होते हैं, वरना नेता कुछ नहीं करते. ओके. एनीवन एल्स हु वांट्स टू शेयर? यस लाल बत्ती. हाँ, लाल बत्ती के बारे में आज हम बात करेंगे. वैसे लाल आपको दुख होगा जान के कि लाल बत्ती जो है वो अलाउड नहीं है अब. सिविल सर्वेंट्स को तो नहीं है डेफिनेटली, बट खैर आई थिंक लाल बत्ती अम्बेसडर के ऊपर लगी हुई है. एक हमेशा एस्पिरेशन रही है बहुत सारे लोगों की, और बहुत सारे जो हिंदी हार्टलैंड है वहाँ पर हमेशा एक जो डीएम की गाड़ी के ऊपर लाल बत्ती लगी रहती है, वो बहुत एक इट्स ऑलवेज बीन एन इंस्पायरिंग थिंग फॉर अ लॉट ऑफ पीपल. सो दैट्स ऑल्सो देयर. और कोई चीज़? सो आई थिंक लाल बत्ती एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपने समवन पुट इट अप एंड वील कम टू. यस सॉरी सर, पीली बत्ती में ही काम चलाना पड़ता है. जी हेलो. समाज आईएएस ऑफिसर सोच के क्या दिमाग में आता है, बस ये बताओ मुझे. आपको अगर मैं आपको बोलूं आईएएस ऑफिसर तो क्या दिमाग में आता है? व्हाट इज द परसेप्शन? डेफिनेटली कि समाज में एक परिवर्तन आएगा. समाज में परिवर्तन आएगा. ठीक है. ओके थैंक यू. सिविल सर्विस एग्जाम के बारे में बात करते हैं. सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के बारे में अगर पहली बार आप सुनो, एक वर्ड सुनो, तो क्या इंप्रेशन आता है? आई वॉन्ट सम रिस्पॉन्सेज फ्रॉम द बैक. पीछे से कुछ अगर रिस्पॉन्सेज आए तो. सिविल सर्विस एग्जामिनेशन अगर बोला जाए तो व्हाट कम्स टू योर माइंड? क्या चीज आती है? जनरल स्टडीज सर. जनरल स्टडीज. अच्छा, ये जो मेरे दोस्त थे जो 18 साल से कम वाले थे, जरा वो बताएं. जनरल सिविल सर्विस एग्जामिनेशन सुनते हैं तो क्या दिमाग में आता है? कौन थे भाई 18 साल से कम वाले? अभी वोट दिया है? नहीं ना. हाँ, हार्ड वर्क. ओके. एनीवन एल्स? यस. प्रॉपर स्ट्रेटजी. ओके. वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट हार्ड वर्क, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट प्रॉपर स्ट्रेटजी टुडे. व्हाट एल्स? पेशेंस. पेशेंस, परसिवियरेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. राइट. आप में से कितने लोग जो हैं कभी एक आईएएस से इंटरेक्ट किए हैं जिंदगी में, कभी मिले हैं पर्सनली, कभी कुछ किया है? कैन यू प्लीज पुट अप योर हैंड्स. आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, कम लोग हैं. जी बताओ क्या बोलना चाहते हो? व्हाट कम्स टू योर माइंड व्हेन यू टॉक अबाउट आईएएस एग्जामिनेशन, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन? जब उनसे मिला था ना, तो मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या बोले, मतलब कुछ था ही नहीं बोलने को. यहाँ लाल परेड गार्डन में मिले थे, जनवरी में मिले थे. तो सर बहुत खुशी हुई उनसे मिलने, उन्होंने बहुत मतलब बहुत मोटिवेट किया था हम लोग को. बहुत मोटिवेट किया. और आप अब खुद इस एग्जाम को क्लियर करना चाहते हो? यस सर. आपका नाम क्या है? सर पूर्णिमा ठाकुर. पूर्णिमा ठाकुर, कितने साल के हो आप? सर अभी 17 साल. 17 साल के हैं. क्या कर रहे हैं आप अभी? सर कौटल एकेडमी, वहाँ से कोचिंग कर रहे हैं. बी ए फर्स्ट ईयर है अभी. बी ए फर्स्ट ईयर में है अभी. ग्रेट. ठीक है.
Okay, so now let's just go without much wait. And Purnima, can you please come in front? Aap aage aa jaiye. And please come. And main aap logo se guzarish karunga ki if you guys can please put your hands together to welcome Srushti, Purnima, who's one of the youngest. Aditya. If I could request Aditya, our team member, to... Yes, so now, Purnima, can you please welcome Srushti? And can we have a huge round of applause for Srushti from Bhopal? Thank you. Theek hai, can I have the presentation? तो सृष्टि के बारे में मैं थोड़ा सा कुछ बताना चाहूंगा वो खैर अपनी खुद की जर्नी बताएंगी पहली अटेम्प्ट के अंदर शी हैज गॉट थ्रू द सिविल सर्विस एग्जामिनेशन एंड पहली अटेम्प्ट में रैंक 5 लेट मी टेल यू दिस एग्जामिनेशन इज वन ऑफ द टफेस्ट इन द वर्ल्ड नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग बट बिकॉज ऑफ द फैक्ट द अमाउंट ऑफ कॉम्पिटिशन विच इज देयर इन द एग्जामिनेशन मोर देन 10 लाख पीपल फिल्ड अप द फॉर्म 10 लाख से ज्यादा लोगों ने परीक्षा का फॉर्म भरा था 6 से 7 लाख लोग इस एग्जामिनेशन में अपीयर किए और उन एग्जाम उस 6 से 7 लाख अपीयर के अंदर सिर्फ कुछ 700-750 लोगों का सिलेक्शन हुआ पिछली बार उन 750 के अंदर बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जो कि ऑलरेडी सर्विसेज में सेलेक्ट हो चुके थे फिर से एग्जाम दे रहे थे किसी और सर्विस में सेलेक्ट हुए थे मनचाही सर्विस नहीं मिली IAS बनना चाहते थे IPS बनना चाहते थे फिर से एग्जाम दे रहे थे तो वो ऑलरेडी समझ चुके थे कि एग्जामिनेशन को क्रैक कैसे करना है उन सब सर्कमस्टेंसेस के अंदर उन सब सिचुएशंस के अंदर सृष्टि सिक्योर्ड रैंक 5 फर्स्ट अटेम्प्ट एंड ऑल ऑफ यू विल बी सरप्राइज टू नो इनफैक्ट आई वॉज सरप्राइज टू नो व्हेन आई वॉज टॉकिंग टू हर जस्ट अ वाइल बैक दैट शी डिड ऑल ऑफ दिस व्हाइल स्टेइंग हियर इन भोपाल दिल्ली जाने की बात होती है हमेशा शी वॉज हेयर इन भोपाल यहां पर भोपाल के अंदर ही घर के सर्कमस्टेंसेज में रह के जो भी यहां पे रिसोर्सेज अवेलेबल थे उन रिसोर्सेज के अंदर जो भी चैलेंजेस थे उनके अंदर यहां पे इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन की सो द बॉटम पॉइंट इज व्हिच आई वांटेड टू शेयर दैट दिस एग्जामिनेशन इज पॉसिबल फॉर ईच एंड एवरी वन ऑफ यू सिटिंग हेयर इन द ऑडियंस ईच एंड एवरी वन ऑफ यू एक्सेप्ट यू हैव If you have crossed the age limit, अगर आप age limit cross कर चुके हैं आप eligible नहीं है तो अलग बात है But this examination is possible for each and every one of you. Now, let's just start. मैं थोड़ा सा कुछ myths bust करना चाहता था कि क्या हम सोचते हैं civil servants के बारे में सर ने बोला कि भाई इस देश को चलाने वाले IAS या IPS ही होते हैं पर मैं बहुत सारी जगह पे आप अगर आप लोगों से बात करेंगे तो दबे स्वर में कहीं ना कहीं लोग ये भी बोलते हैं कि IAS लोग बड़े करप्ट होते हैं सिविल सर्वेंट्स कुछ काम नहीं करते हमारा तो कभी कुछ काम नहीं किया यहाँ पे रोड सड़कों की हालत देखो इसका ये देखो वो देखो कुछ सिविल सर्वेंट्स नहीं किया एंड दैट इज वॉट द यूजुअल परसेप्शन इज सबसे पहली परसेप्शन तो ये होती है कि एक सिविल सर्वेंट को लाल बत्ती की एम्बेसडर मिलती है उसके पास बहुत सारी पावर होती है जब वो सड़क के ऊपर निकलता है तो वो लाल बत्ती बजाते निकलता है विदाउट केयरिंग फॉर एनी काइंड ऑफ रूल्स उसके लिए सारे रास्ते रोक दिए जाते हैं कोई एम्बुलेंस हो कोई एग्जामिनेशन देने जा रहा हो ये एक परसेप्शन है पावर है बहुत ज्यादा अथॉरिटी है नो डाउट पावर है अथॉरिटी है बट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इट मोर सिविल सर्वेंट्स करप्ट होते हैं सिविल सर्वेंट्स आर एम्ब्रॉयल्ड इन ब्राइबरी बहुत केसेस ऐसे आए यहीं पे ही कुछ साल पहले ही मध्य प्रदेश के ही एक ऑफिसर कपल थे जिनके घर से तकरीबन 100-200 करोड़ रुपया उनके घर से बरामद हुआ एंड बहुत सारे ऐसे इंस्टांसेस हम सुनते रहते हैं बहुत सारे स्कैम्स पेटी करप्शन किसी का काम नहीं करेंगे बहुत सारी ऐसी हम बातें सुनते रहते हैं वी ऑल्सो हेयर कि सिविल सर्वेंट जो हैं ये ऐसी पिक्चर्स तो खैर मैंने खुद भी देखी हैं कई बार कि लोग ताश के पत्ते खेल रहे हैं गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर लोग कैरम बोर्ड खेल रहे हैं कुछ लोग जो हैं अपने स्वेटर बुन रहे हैं ऑफिस में बैठ के तो बहुत सारे ऐसे भी आप लोगों ने भी कुछ नज़ारे देखे होंगे वो एक सीरियल आता था सब टीवी के ऊपर ऑफिस ऑफिस है ना उसके अंदर मुसद्दी लाल जो है वो हर बार जाता था ऑफिस और सरकारी ऑफिस और उसको एक टेबल से दूसरी टेबल से तीसरी टेबल भगा दिया जाता था क्योंकि कोई काम नहीं करना चाहता था क्योंकि कोई
किसी को फर्क नहीं पड़ा था कि दूसरे का काम करना है कि नहीं करना है. एंड हम ऐसा भी देखते हैं कि भाई जो सिविल सर्वेंट हैं वो पॉलिटिशियंस के पैरों में रहते हैं, उनको जूते पहनाते हैं, जैसा पॉलिटिशियंस चाहें उनको उस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं, उनकी कोई इज्जत नहीं होती. तो इस तरीके की एक नेगेटिव परसेप्शन भी है कहीं ना कहीं. इन हश वर्ड्स, दबे स्वरों के अंदर हम ये भी कहीं ना कहीं हम ऐसा सोचते हैं. एंड दीज आर द थिंग विच आई वॉन्टेड टू टॉक एंड दिस ऑल्सो कि जो ऑनेस्ट आदमी होता है वो तो सिविल सर्विसेज में सर्वाइव ही नहीं कर सकता. मैं अशोक खेमका जैसे जो ऑनेस्ट लोग हैं उनका तो 20 साल के अंदर 40 बार ट्रांसफर हो गया. कहा जाता है यूपी के अंदर जब कुछ पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टीज की सरकार रहती है, एंड दिस आई एम कोटिंग एज पर अ रिनाउंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन स्कॉलर हु सेड दैट व्हेनेवर, एंड आई एम नॉट, दिस इज नॉट फॉर एनी पॉलिटिकल पार्टी और एनी पॉलिटिकल दिस थिंग, बट दिस आई एम कोटिंग एग्जैक्टली वर्बैटिम said by one of the public administration scholar ki the average duration of an officer during the tenure of Ms. Mayawati as chief minister of UP was 6 months. 6 mahine ka ek karyakal hota hai ek officer ka jab wo ek particular district mein rehta hai aur 6 mahine ke andar uska tabadla kar deta hai. To har 6 mahine you are just waiting for the transfer order to come your way. Aap koi bhi kuch galat kariye jo ki neta ko pasand na aaye ya minister ko pasand na aaye, government ko pasand na aaye, to you are transferred out of that particular place. So these are some of the perceptions which are surrounding around the civil services exam, and these are the things which I wanted to really bust, that what do civil servants really do. Haan, aisi ek perception hai, aise log bhi hain. Aisa nahi hai ki civil services ke andar jo hain IAS jo log hain wo sab ekdam imandar hain, sab apni nishtha se kaam kar rahe hain. कुछ खराब लोग भी हैं, कुछ अच्छे लोग भी हैं, बट आई ऑलवेज से दैट इट इज इंपॉर्टेंट टू फोकस ऑन द गुड थिंग्स इन लाइफ, बिकॉज नेगेटिव इतना ज्यादा है हमारे आसपास. इफ वी कीप फोकसिंग ऑन द नेगेटिव थिंग्स अराउंड अस देन इट विल बी इम्पॉसिबल फॉर अस टू इम्प्रूव इन लाइफ. सो आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट अ फ्यू इंस्पायरिंग स्टोरीज. आई एम ऑल्सो गोइंग टू टेल यू अबाउट द काइंड ऑफ वर्क विच इज डन बाय द सिविल सर्वेंट्स. ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो लाल बत्तियों की गाड़ी के अंदर घूमते हैं या पैसा करप्शन या ब्राइबरी के अंदर लेते हैं और जो पॉलिटिशियन बोलता है वही करते हैं. देर आर पीपल दोज हू स्टैंड अप अगेंस्ट द सर्कमस्टेंसेज, देर आर पीपल दोज हू स्टैंड अप अगेंस्ट द चैलेंजेस विच आर प्रेजेंटेड टू देम एंड ट्राई टू मेक द बेस्ट ऑफ दोज सर्कमस्टेंसेज. आप में से बहुत सारे लोग छत्तीसगढ़ के अंदर नक्सलिज्म के बारे में जानते होंगे, बिकॉज छत्तीसगढ़ वॉज जस्ट फ्यू डेकेड्स बैक, जस्ट 19 साल पहले ही छत्तीसगढ़ वॉज अ पार्ट ऑफ मध्य प्रदेश, कार्व्ड आउट ऑफ द स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश. छत्तीसगढ़ के अंदर नक्सलिज्म का जो प्रॉब्लम है वो एक बहुत ही प्रोमिनेंट प्रॉब्लम है. इवन मध्य प्रदेश के अंदर बहुत सारी जो डिस्ट्रिक्ट हैं दे हैव बीन ऑन द फ्रिंजेस बीन अफेक्टेड बाय नक्सलिज्म. तो इस तरीके की कुछ इमेजेस जो हैं हम पीरियोडिक बेसिस के ऊपर देखते रहते हैं नक्सल अफेक्टेड एरिया से, जहां पे नक्सलियों ने सीआरपीएफ के कुछ सोल्जर्स को मार दिया, एम्बुश प्लेस कर दिया, सड़कें उड़ा दी, हॉस्पिटल्स क्रिएट किए गए, हॉस्पिटल्स के ऊपर अटैक कर दिया गया, कोई स्कूल बनाया जा रहा था वहां पर बच्चों को धमकाया गया, पेरेंट्स को धमकाया गया कि आप स्कूल के अंदर अपने बच्चों को मत भेजिए, अगर भेजा तो हम आपके साथ ऐसा करेंगे. तो बहुत सारे ऐसे सर्कमस्टेंसेज वहां पर एग्जिस्ट करते हैं. इन्हीं सर्कमस्टेंसेज के बीच में मैं आपको एक ऑफिसर की कहानी बताना चाहता हूँ. नाउ नॉट एन ऑफिसर बट हैज गॉन ऑन टू ज्वाइन द पॉलिटिक्स, एंड दैट स्टोरी इज of an officer who was district magistrate of Dantewada. And while being district magistrate of Dantewada, unhone kis tarike ke initiatives liye. Main ye batana isliye chahta hu because ye apne dimag se dharna nikalna bahut zaruri hai ki ek IAS officer aur ek babu aur ek neta ye log kuch kaam nahi karte. I want to tell that there are people in the services, in politics as well, those who are doing good work. Bahut sare aise log hai jo ki apne जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड ड्यूटीज हैं उनको बहुत दे आर फुली फुलफिलिंग देम. सो देयर वाज, आप में से बहुत सारे लोग ऐसा आपने देखा होगा कि जब 12वीं के बाद दो जो सबसे इंपॉर्टेंट करियर जो देश के अंदर हमारे सोसाइटी के अंदर हम सोचते हैं कि डॉक्टर बन जाए या इंजीनियर बन जाए, और उसके लिए कोचिंग की फैसिलिटी की जरूरत होती है. भोपाल जैसे बड़े शहर के अंदर स्टिल फैसिलिटीज आर अवेलेबल, दे माइट नॉट बी एज गुड एज दे आर अवेलेबल इन लेट्स से दिल्ली या कोटा के अंदर, जिस तरीके की फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी, बट दे आर अवेलेबल. अब आप सोच के देखिए दंतेवाड़ा के अंदर, जो कि बहुत ही पिछड़ा इलाका है, वन ऑफ द मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ इंडिया,
ऑन ऑल द पैरामीटर्स, वहां पर जो एक ट्राइबल बच्चा है उसके पास किस तरीके की अपॉर्चुनिटी, वो कहां जाए, ना तो उसके पास पैसा है, ना उसके पास साधन है, ना उसके पास गाइडेंस है, वो किस तरीके से आईआईटी में जाए, वो किस तरीके से एम्स में जाए, एक मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्लियर करे। तो इस प्रॉब्लम को सोचते हुए वहां के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने एक इनिशिएटिव चालू किया, वहां पे एक एजुकेशन सिटी बनाई। उन्होंने बोला कि अगर दंतेवाड़ा का उद्धार होगा तो दैट इज ओनली गोइंग टू हैपन थ्रू एजुकेशन। सो ही सेट अप एन एजुकेशन सिटी इन दंतेवाड़ा, all within the ambit of the powers which were provided to him by the government of India and by the government of Chhattisgarh. He started this initiative called as Chulo Asman, coaching support for the kids from the underprivileged families. Unhone Delhi se, Kota se, Chandigarh se, some of the best teachers were called in and a coaching institute was set up under the ambit of the government to provide free of cost coaching to the students belonging to the backward communities to prepare for the civil service examination, for the entrance examination of IITs and for the entrance examination of the medical colleges. Similarly, there were some other initiatives also which were started. They realized ki ye naxaliyon ke liye bahut asaan hota hai, that if a particular person is, agar koi educated nahi hoga, kisi ke paas rozgar nahi hoga, to wo hamesha aise kuch लोगों की तरफ देखेगा, नक्सलियों की तरफ या कुछ और ऐसे तथ्यों की तरफ देखेगा सोसाइटी के अंदर, वेयर ही वुड बी अट्रैक्टेड, वेयर ही कैन गेट सम काइंड ऑफ एन एंगेजमेंट। तो ही रियलाइज दैट इट इज इंपॉर्टेंट टू गेट स्किल डेवलपमेंट टू द पीपल, द अंडर प्रिविलेज पीपल इन दंतेवाड़ा, एंड टू एंश्योर दैट इन लोगों को किस तरीके की, इस तरीके की स्किल प्रोवाइड की जाए कि ये खुद अपने लिए रोजगार डेवलप कर सके। दिस पर्टिकुलर पर्सन ही वॉज अवॉर्डेड फॉर द he was given the Prime Minister's Award for Excellence in Public Administration in 2012 for the initiatives which he took up in the district of Dantewada. This person is none other than Mr. O.P. Chaudhary, former IAS of the batch of 2005. Later on now he is gone on to join the Bharatiya Janata Party. He also contested the elections last time in the General Assembly elections which happened in the state of Chhattisgarh. And I met him. जब मैं उनसे डेढ़ साल पहले मिला तो मैंने उनसे पूछा कि सर आप व्हाट गिव्स यू दिस एनर्जी टू रियली बी ऑन योर वर्क ऑल द टाइम, बिकॉज मैं संडे की शाम को उनसे मिला था, मुझे याद है, एंड ही वाज एट हिज होम, और संडे की शाम भी उनको लोगों का हुजूम लगा हुआ था, लॉट ऑफ पीपल वांटेड टू मीट हिम, देयर वर पीपल दोज़ हु वर कमिंग विद देयर प्रॉब्लम्स एंड ऑल ऑफ दोज़ थिंग्स। सो ही सेड दैट जतिन लेट मी टेल यू अबाउट दिस एजुकेशन सिटी इनिशिएटिव, और उन्होंने छूलो आसमान के बारे में मुझे बताया। छूलो आसमान के बारे में उन्होंने मेरे को ये बोला कि जब मैंने वहां पे पद संभाला था डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का दंतेवाड़ा के अंदर, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम नॉट इवन अ सिंगल किड कुड गेट इन टू एनी ऑफ दीज टॉप इंस्टीट्यूट्स इन द कंट्री, IIT, एम्स, NITs, एंड जाना तो दूर सोचना भी उनके लिए बहुत मुश्किल था। जब मैंने ये इनिशिएटिव चालू किया और आज मेरे को उस पद को छोड़े हुए ही 6-8 साल 10 साल हो चुके हैं, पीपल कम बैक टू मी एंड टेल मी व्हाट काइंड ऑफ इंपैक्ट आई हैव मेड। ही सेड दैट इन 2017 इटसेल्फ मोर देन 20 स्टूडेंट्स, मोर देन 20 किड्स फ्रॉम द अंडर प्रिविलेज्ड एंड द बैकवर्ड कम्युनिटीज ऑफ दंतेवाड़ा मेड इट टू द टॉप इंस्टीट्यूट्स इन द कंट्री बिकॉज ऑफ दिस इनिशिएटिव। तो अगर आप काम करना चाहें तो आप सोच के देखिए, वो 20 बच्चों की जिंदगी नहीं सिर्फ चेंज हुई है, उन 20 बच्चों के साथ उन 20 परिवारों की भी जिंदगी चेंज हुई है, और उन 20 परिवारों के साथ और बहुत सारे परिवारों को भी ये सोचने की शक्ति आई है दैट वी कैन ऑल्सो डू समथिंग इन लाइफ। दैट इज द काइंड ऑफ पावर विच एन IAS ऑफिसर और अ सिविल सर्वेंट पोजेसेस, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट दैट यस देर आर पीपल दोज हु आर एम्ब्रॉयल्ड इन करप्शन, दोज हु आर नॉट अप टू द मार्क, दोज हु आर नॉट इफेक्टिव। देर आर ऑफिसर्स लाइक OP चौधरी, दोज हु आर पुटिंग ऑल दे कैन इन ऑर्डर टू एंश्योर दैट दिस डेमोक्रेसी फंक्शंस। आई ऑल्सो वॉन्ट टू शेयर केरला फ्लड्स के, लास्ट ईयर जब केरला फ्लड्स आए थे तो एक बहुत ही एक इंटरेस्टिंग इमेज निकल कर आई, एंड दिस इमेज वॉज दैट ऑफ कृष्णा तेजा, द असिस्टेंट कलेक्टर ऑफ त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट इन केरला, एंड यू कैन सी हिम हियर, ही वॉज हिमसेल्फ इन्वॉल्वड इन द रेस्क्यू वर्क, राइट। सो मच सो दैट इवन द मिनिस्टर्स फ्रॉम केरला वेंट ऑन रिकॉर्ड टू से, जो कि मिनिस्टर्स यूजुअली IAS ऑफिसर्स की तारीफ इतनी आसानी से करते नहीं है, बिकॉज मुश्किल होगा अगर जनता के सामने आप IAS ऑफिसर की तारीफ ज्यादा कर दोगे, जनता बोलेगी आपने क्या किया, राइट। सो दीज आर सम ऑफ द इमेजेस।
So what I want to say is that IAS officers are not the ones, those who only sit in AC cabins and work from there. They are people, those who are there on the ground, among the people, trying to understand the problems of the people and trying to make things good. एक और एग्जांपल देना चाहूंगा, ये मेरा खुद का पर्सनली, मैंने इस एग्जांपल को बहुत क्लोजली देखा. आज से दो साल पहले जब मैं हिमाचल प्रदेश गया तो वहां पे मेरे एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड है हु इज पोस्टेड एज एन आईएएस, हु वाज पोस्टेड एज एसडीएम ऑफ अ पर्टिकुलर सब डिविजन क्लोज टू चंडीगढ़ एंड ऑन बॉर्डर ऑफ हिमाचल प्रदेश एंड चंडीगढ़. वहां पर उस समय फ्लड्स आए हुए थे, तो मुझे याद है सुबह 6-7 बजे वी वर सिपिंग टी एट हिज होम. हम सुबह आराम से बैठ के चाय पी रहे थे. 7 बजे हिज फोन स्टार्ट्स रिंगिंग. हिज ऑफिस ऑफिशियल ऑफिस टाइमिंग इज 9:30 दैट्स व्हेन ही गोज. 7 o'clock ही गेट्स अ कॉल दैट सर एक जगह यहाँ पे बाढ़ की वजह से एक पुल ढह गया है, आपको जल्दी आना पड़ेगा. And then we reached the spot. The situation seemed something like this. इस तरीके का कुछ situation था, जहाँ पे जो pull था, वो पूरी तरीके से ढह चुका था. दो गांव थे, एक गांव यहाँ पे था, एक गांव यहाँ पर था. और अब बाढ़ की वजह से ये पूरा pull ढह गया था. Now the situation which was there in the front of the SDM was कि इस pull को reconstruct करना है. अब इस pull को reconstruct करने के लिए ये जो पानी है, इसको आपको कहीं पे divert करना पड़ेगा. या तो आप इस गांव में करेंगे या उस गांव में करेंगे. किसी के खेतों में जाएगा. अब समस्या आती है कि किसके गांवों से निकलेगा वो पानी, राइट? सो और आपको पता है हिंदुस्तान के अंदर ऐसा होता है दैट ईच एंड एवरी इंडिविजुअल हैज एन ओपिनियन, राइट? फ्रॉम विराट कोहली टू प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी टू व्हाट शुड बी डन, ये बाहर सड़क कैसी होनी चाहिए, हर किसी का कोई ना कोई ओपिनियन होता है देने के लिए. तो वहां पर भी ऐसा ही था. एंड दीज पीपल सराउंडेड दी एसडीएम, पूरी तरह से इनको घेर लिया. वहां पर औरतें चिल्ला रही थी कि हमारे यहां से नहीं निकलेगा. Under these circumstances, इस challenging circumstances के अंदर you have to take decisions on spot. आपको उस समय आपका एक गलत decision जो है, not only can it cost lives, but it can cost you a career as well. Because बाद में अगर कुछ गलत निकला, inquiry हुई, तो you will be the one who will be held responsible for this. So अगर आपको challenges लेने पसंद है, अगर आपको इस तरीके के circumstances में काम करना पसंद है, then civil service is the career for you. मैं और आपको कुछ इमेज दिखाना चाहूंगा वहीं से ही, नालागढ़ जो एक सब डिविजन है जिसके बारे में बात कर रहा था. जब मैं वहां पे 2016 में गया था, व्हेन माय फ्रेंड हैड जस्ट जॉइंड एज एसडीएम देयर, एंड दिस इज समथिंग व्हिच इज गोइंग टू अस्टाउंड यू कि किस तरीके का काम आप कर सकते हैं, ना सिर्फ शिक्षा के क्षेत्र के अंदर, ना सिर्फ स्किल डेवलपमेंट के क्षेत्र में, ना सिर्फ कोई रोड बनानी है, ब्रिज बनानी है, बट किस तरीके से छोटे छोटे एरियाज हैं जहां पर बहुत सारा काम हो सकता है. ये एक 300 साल पुराना पॉन्ड था, इसको रानी की तालाब कहा जाता है. वहां पे नालागढ़ के अंदर ये ऐसा कुछ दिखता था, तालाब जैसा तो कुछ दिखता भी नहीं था. मैं वहां पर जब आज से 3 साल पहले गया था तो सिचुएशन लिटरली ये थी. मैं 2017 में जब 18 में मैं जब वापस गया तो मेरे मित्र ने मेरे को बोला कि चलो मैं तुम्हें एक जगह, शाम को उन्होंने बोला कि चलो कॉफी पीने चलते हैं और मैं तुम्हें एक बहुत ही अच्छी जगह लेके जाता हूं. सो ही टुक मी टू अनदर प्लेस एंड द प्लेस लुक्ड समथिंग लाइक दिस. And this place was the same place what you saw in 2017. So, इस जगह से इस जगह तक का transformation एक IAS officer की नजरों के सामने हुआ. And he took me through a detailed, उसने मेरे को पूरा detailed एक explanation दिया कि किस तरीके से हमने इस पूरे initiative को अंजाम दिया. We got people from the community to come in to give money under CSR, corporate social responsibility के अंदर हमने companies से पैसा लिया. वहाँ पर जो companies थे, हमने वहाँ पर लोगों को बुलाया, एक committee बनाई, एक institution बनाया. So this is the kind of power which civil services have. एक area जो कि जहाँ पे घास फूस उगा हुआ था, तालाब नाम की कोई चीज नहीं थी, उसको पूरी तरीके से revamp कर दिया गया. अगर आप आज शाम के समय के अंदर या कभी भी आप अगर नालागढ़ जाते हैं, नालागढ़ इज 40 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम चंडीगढ़, इफ यू एवर हैपन टू गो देयर, डू हैपन टू गो टू दिस प्लेस एंड रियलाइज द पावर व्हिच अ सिविल सर्वेंट पोजेसेस टू ब्रिंग द चेंज इन द लाइव्स ऑफ द पीपल. वहां पर पूरी तरीके से इस पॉन्ड का रिवैम्पिंग हो चुका है. आसपास वहां पर बहुत सुंदर गार्डन बन चुका है. बोटिंग होती है शाम को. एंड ऑल ऑफ दिस हैज बीन डन बाय विदाउट स्पेंडिंग इवन अ सिंगल पेनी फ्रॉम द गवर्नमेंट. एक भी पैसा भारत सरकार के पर्स से खर्च नहीं हुआ इसके ऊपर. ये पूरा जो इनिशिएटिव है, ये एक ऑफिसर ने लीड किया इसको, एंड द मनी केम फ्रॉम द सोसाइटी इटसेल्फ.
So what I wanted to tell you was that these are the kind of possibilities which people have explored when you are in the civil services. And there are some other stories also, and I would want to skip through them for now and maybe for later on. And this also comes as a question that what really brings satisfaction to people, those who are in civil services. This is one of the tweets which I always share with people. Ki aap kis tarike ka impact kar sakte ho, us jagah ko chhod ke 10-15 saal baad bhi log aapko yaad rakhte hain. Ye kahani hai Abhishek Singh sir ki. He is a very senior IAS officer of the Nagaland cadre. Right, Nagaland cadre ke andar Nagaland jaisi bahut hi remote area, agar main bahut sare logon ko yahan pe bolun ki Nagaland ko India ke map ke upar point out karo, to ho sakta hai 90% log ye bata bhi na paye ki Nagaland kaun si state hai. Nagaland, Manipur, Assam, Sikkim, aadhe logon ko ye nahi pata hota ki kahan pe kaun si state hai. Right, us difficult circumstances ke andar this senior IAS officer, what he worked on, and this is one of the messages which he got, which he shared on a on Twitter. Twitter ke upar unhone share kiya. He aur ye aap sochiye ki unko kuch 10-15 saal baad kisi ne message kiya. Jab wo wahan se DM the, chhod ke chale gaye, kahin aur chale gaye, zindagi mein aage chale gaye. Uske baad ye message aaya ki hello sir, just want to say thank you for gracing form menu festival at Anaki village where you were DC Mokong Chung. The village road was blacktop through PMGSY, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ke tahat is sadak ko banaya gaya. With your strong recommendation, many years have lapsed since your visit, but the villagers still talk about your visit and about your valuable speech. This is the kind of impact which you can make on the lives of people. Agar aap seriously logo ki zindagi ke upar ek chhap chhodna chahte hain, to civil services wo ek aisa mukam hai, ek aisa platform hai, which allows you to make that impact on the lives of the people. Now, other things apart from this, which I want to talk about, ki civil services aapko kya deta hai. And this is again to tell ki civil services sirf lal batti ke bare mein nahi hai. Civil services aaj ki date mein bahut sari opportunities available hain logo ke paas. You can join a corporate job, you can start up your own company, you can be a teacher, you can be a civil servant, you could be doing n number of things, opportunities which were not available 30-40 years back. What civil services gives you apart from satisfaction at job, jo maine aapko yahan pe satisfaction ke bataya, diversity of job, jis tarike ka daira ek civil services ek civil servant ke kaam ka hota hai, that is unimaginable. And SDM, while he is an SDM, heads almost 70 to 100 departments in his subdivision. 70 se 100 department ki reporting jo hai wo ek SDM ke paas hoti hai. इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी से लेके, शिक्षा से लेके, हेल्थ से लेके, सैनिटेशन से लेके, यू कैन नेम एनी एरिया एंड अ सिविल सर्वेंट वुड बी वर्किंग ऑन दैट पर्टिकुलर इशू. सो द काइंड ऑफ डाइवर्सिटी ऑफ जॉब विच यू गेट इन सिविल सर्विसेज इज अनपैरेलल्ड इन दिस कंट्री. कोई भी ऐसी जॉब नहीं है, शायद प्रधानमंत्री का एक जॉब होगा या चीफ मिनिस्टर का जॉब होगा, जहां पर आपको इस तरीके का एम्बिट ऑफ वर्क करने को मिलता है. अदरवाइज देयर इज नो अदर सिंगल जॉब इन दिस कंट्री व्हिच प्रोवाइड्स यू द काइंड ऑफ डाइवर्सिटी व्हिच सिविल सर्विसेज प्रोवाइड यू विद. चैलेंजिंग नेचर के बारे में हमने यहां पे बात करी ऑलरेडी. द काइंड ऑफ सर्कमस्टेंसेज अंडर व्हिच सिविल सर्वेंट्स ऑपरेट. अगर आपको चैलेंजेस पसंद है, इफ यू लाइक pushing limits in your life, then civil services is the career for you. Highly prestigious, there is no doubt about it. Let's not kid ourselves, let's not say ki nahi हमें प्रतिष्ठा नहीं चाहिए. एवरीवन वांट्स प्राइड, एवरीवन वांट्स प्रेस्टीज इन लाइफ, एंड सिविल सर्विसेज गिव यू दैट मच नीडेड प्रेस्टीज एंड प्राइड. आई वाज टॉकिंग टू सृष्टि जस्ट बिफोर दिस एंड आई वाज आस्किंग हर की एंड शी इज गोइंग टू टेल यू अबाउट इट कि जब व्हेन शी वेंट बैक टू हर विलेज वेयर शी कम्स फ्रॉम इन महाराष्ट्र, व्हाट काइंड ऑफ अ वेलकम शी गॉट. जब व्हेन पीपल रियली बिलीव इन यू, दे रियली गो सपोर्टिंग यू. So the kind of prestige which is available in the civil services, which is provided by the civil service examination, by civil services, the career is unparalleled. Rapid career growth. अभी यहाँ पर हमारे कुछ मित्र बैठे हैं 17 साल 18 साल के. अगर इनमें से कोई सिविल सर्वेंट बन जाता है, और 21 साल की उम्र के अंदर ही आप सिविल सर्वेंट बन सकते हैं, 21 साल की उम्र के अंदर अगर आप एक सिविल सर्वेंट, एक आईएएस ऑफिसर बन जाते हैं, बहुत ज्यादा हाई चांसेस हैं कि 23 से 24 साल की उम्र में यू माइट बी द एसडीएम, और हो सकता है 25-26 साल की उम्र में यू माइट बी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफ अ डिस्ट्रिक्ट. इस तरीके का रैपिड करियर ग्रोथ दुनिया में कहीं पे नहीं है. इंडिया तो छोड़िए, दुनिया में कहीं पे नहीं है. दैट एट एन एज ऑफ 25-26
You have almost 2000 to 3000 people reporting to you. Direct reporting ek tarike se unki aapko. Aur aap kam se kam nahi to 5 se 6 lakh logo ki zindagi ke andar ek badlav la sakte hain. This is the kind of power which civil services provide you with. Agar aap state civil service examination dekar select hote hain as an sub inspector, as an inspector, aapko ek DCP ya ACP banne ke andar 15 se 20 saal lag jayenge. UPSC civil service examination keval ek aisa madhyam hai ki within 3 to 5 years of joining the service you will be DCP. Ho sakta hai ki aap 15 saal 20 saal ke experience ke jo vyakti hain wo aapko report karte ho. You might be just 25 years of age and a person who will be 45 years of age will be reporting to you. This is the kind of responsibility, this is the kind of rapid career growth which civil services give you, which no other career in this country gives you, no other career. Good salaries and perks. There is also a myth which surrounds ki paisa jo milta hai civil servants ko wo enough nahi milta. See, let me tell you, the paisa jitna mil jaye wo utna kam hota hai hamesha. Right? Even a top industrialist in this country would always want ki aur paisa aa jaye. But if you talk about civil services as a career, after the pay commissions, after the 6th pay commission, and now after the 7th pay commission, things have improved drastically for civil servants. Aisa nahi hai ki apna ghar chalane ke andar hi dikkat aati. You get a lot of other perks and privileges which are not available to normal citizens. Aapko bahut sare aise perks and privileges milti hain which make up for maybe the salary which might not be up to the mark. Ek Google ya Facebook ki salary ko match nahi kar sakta hai. Ho sakta hai aapko 2.5-3 lakh rupya mahine nahi milega. But you get enough to lead a good, comfortable life for yourself and for your family. And services, government, take care of your family. Aap is baare mein nishchint reh sakte hain ki aapka ek achha dhyan rakha jata hai civil services ke andar. And obviously, most important thing, ki humne ye samajh liya ki civil services ye hai. Ab bahut saare logon ke dimaag mein bhi aisa aa gaya hoga ki wahan par kaise pahunchna hai, ek question hoga. So let me just quickly take you through the examination and then I'll hand over the mic to Srushti to talk about her journey. Pattern of the examination ke baare mein jaldi se baat kar lete hain because aap mein se bahut saare log jo hain pehli baar shayad is examination ke baare mein samajhna cha rahe honge ki is examination ko crack kaise kiya jata hai. To sabse pehli cheez hai wo samajhna ki is pattern, is examination ka pattern kya hai. The examination pattern is a 3-stage pattern. Is examination mein 3 padav hote hain. Right? जिस तरह से कौन बनेगा करोड़पति में आपने देखा होगा पहला पड़ाव दूसरा पड़ाव तीसरा पड़ाव इसी एग्जामिनेशन में 3 पड़ाव होते हैं. द फर्स्ट एंड द फोरमोस्ट इज प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन. यूपीएससी फरवरी के महीने के आसपास हर साल एक नोटिफिकेशन निकालता है दैट इज अवेलेबल ऑन देयर वेबसाइट upsc.gov.in. यू कैन गो एंड एक्सेस इट. आप उस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं. एक ऑनलाइन फॉर्म होता है, ऑनलाइन फॉर्म को फिल करना होता है. एलिजिबिलिटी क्या है एग्जामिनेशन की? एलिजिबिलिटी ये है कि आपकी उम्र जो है वो 21 साल से ज्यादा होनी चाहिए. पहली बात तो ये. दूसरी बात ये दैट यू शुड आइदर बी अ स्टूडेंट ऑफ फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन और यू शुड ऑलरेडी बी अ ग्रेजुएट. अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं और ये श्योर है कि आपको डिग्री मिल जाएगी, आप फेल नहीं होंगे, आप लटकेंगे नहीं, तो उस केस में आप ये एग्जामिनेशन जरूर दीजिए. एंड देन वंस you get the degree, you can give it as a proof. आप provisional certificate दे सकते हैं UPSC को दिखाने के लिए कि भाई मैं इस examination में appear करने के लिए eligible हूँ. और उसके अलावा कुछ और limitations हैं general category के लिए, OBC के लिए, schedule caste, schedule tribe, physically disabled, सबके लिए different age limits prescribe की गई हैं. Maximum number of attempts which are available to a candidate of general category is 6. 6 अटेम्प्ट मिलते हैं, 6 बार आप इस एग्जामिनेशन को अपीयर कर सकते हैं. 32 साल की जो है अपर लिमिट होती है. जो ओबीसी और शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब फिजिकली डिसेबल्ड लोग हैं उनके लिए इसको थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया गया है वेयर दे आर अलाउड टू अपीयर इन मोर नंबर ऑफ अटेम्प्ट एंड वेयर द एज क्राइटेरिया हैज ऑल्सो बीन रिलैक्स फॉर देम बाय अ फ्यू ईयर्स. राइट. सो द प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन इज कंडक्टेड अराउंड द मंथ ऑफ जून. नेक्स्ट हफ्ते ही, आज हम संडे 26 मई की बात कर रहे हैं, नेक्स्ट संडे द प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन फॉर 2019 इज गोइंग टू बी कंडक्टेड. इस फॉर्म को भरने का बहुत सिंपल तरीका है. यू कैन गो ऑनलाइन यूपीएससी की वेबसाइट पे, वहां पे आप फिल कर सकते हैं. अच्छी खबर ये है दैट इफ यू आर अ गर्ल और इफ यू बिलोंग टू एनी ऑफ द रिजर्व कैटेगरी, आपके लिए ये फॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट है.
even if you belong to general category or if you are not eligible for that waiver off, 200 रुपए का फॉर्म है, 200 रुपए का फॉर्म आपको ऑनलाइन आवेदन भरना होता है, उसी के अंदर आपको अपनी फोटोग्राफ वगैरह अपलोड करनी होती है एंड यू आर डन विद इट. एडमिट कार्ड भी जो है आपको ऑनलाइन ही आ जाता है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती, कोई किसी से स्टैंप लगवाने की जरूरत नहीं पड़ती, एडमिट कार्ड ऑनलाइन आ जाता है, आप उस एडमिट कार्ड के बेसिस के ऊपर एग्जाम देने जा सकते हैं. जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है उसमें दो एग्जाम होते हैं, उसके बारे में मैं अभी डिटेल में बात करूंगा. प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, एज आई सेड, 7 से 10 लाख लोग इस फॉर्म को भरते हैं. 7 से 10 लाख में से कुछ 5-6-7 लाख लोग इस एग्जामिनेशन को देने जाते हैं. उन 5-6-7 लाख लोग जो कि प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन देते हैं, उनमें से चुनिंदा 10 से 12 हजार लोगों को मेंस एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाता है. मेंस एग्जामिनेशन विच हैपेंस इन द मंथ ऑफ अराउंड अक्टूबर, इस बार सितंबर अक्टूबर के महीने के अंदर है, विच हैपेंस राइट आफ्टर द प्रिलिम्स एग्जामिनेशन, 4-5 महीने के बाद होता है. दिस एग्जामिनेशन इज द वन विच इज मेंस एग्जामिनेशन, मीन्स यही मेन एग्जामिनेशन है, मुख्य परीक्षा. प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो है वो सिर्फ एक प्रारंभिक परीक्षा है, दैट इज ओनली टू एलिमिनेट पीपल, क्योंकि यूपीएससी 7 लाख लोगों की आंसर कॉपी नहीं चेक कर सकती. तो यूपीएससी बोलती है कि हम सिर्फ 10 से 12 हजार लोगों की आंसर कॉपी चेक कर सकते हैं. देयरफॉर 7 लाख पीपल अपीयर इन द एग्जामिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन. सर्टन पीपल आर एलिमिनेटेड फ्रॉम द स्टेज एंड द रेस्ट मेक इट टू द मेन्स एग्जामिनेशन. मेन्स एग्जामिनेशन के बाद जो नेक्स्ट पड़ाव आता है वो आता है पर्सनैलिटी टेस्ट. पर्सनैलिटी टेस्ट में आपको दिल्ली बुलाया जाता है. यू आर सपोज टू अपियर इन फ्रंट ऑफ अ पैनल ऑफ रियली एमिनेंट पीपल, जिन लोगों को आपने केवल सिर्फ टीवी पे देखा होगा, कभी न्यूज में देखा होगा, दोज पीपल विल बी सिटिंग राइट इन फ्रंट ऑफ यू, इंटरव्यूइंग यू, ट्राइंग टू अंडरस्टैंड यू मोर एंड ट्राइंग टू अंडरस्टैंड एंड जज योर पर्सनैलिटी एंड सी दैट वेदर यू आर फिट फॉर सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, वेदर यू आर फिट फॉर अ करियर इन सिविल सर्विसेज और नॉट. एंड ऑन द बेसिस ऑफ द मार्क्स विच यू सिक्योर इन मेन्स एग्जामिनेशन एंड पर्सनैलिटी टेस्ट, द फाइनल रिजल्ट कम्स आउट. Right, so this is the entire pattern of the examination. Let us just go more into detail of this pattern of the examination. Jo preliminary examination hai usme do paper hote hain, dono paper ki weightage 200 number hoti hai, 200 number ke paper hote hain, 2 ghante ke paper hote hain, 2 hours each. Ye paper jo hote hain objective in nature hote hain, multiple choice questions. Right, aap mein se kitne logon ne multiple choice question kabhi pehle attempt kiya hai? Can you please raise your hands? Multiple choice question. All logon ne kiya hoga, I am guessing. Yes, right? So most of you are acquainted with ki 4 options hoti hai. 4 mein se ek option sahi hoti hai. Aapko ek OMR sheet di jati hai. Aapko bubble bharna hota hai. Right? So preliminary examination ke andar 2 papers hote hai. Paper 1 is general studies. Paper 2 is civil services aptitude test. Paper 1 ka syllabus kya hota hai? Paper 1 ke andar aapko Bharat ka itihas, India's history, India's freedom struggle, ancient history of India, cultural aspect of India, India ke classical dances, India ke folk dances, India ka folk music, India's folk, classical music, Hindustani, Carnatic. So questions are asked on that. Apart from that, questions on India's geography, world geography, they will ask you questions like, let's say, ek bahut interesting question aaya tha a few years back, that if you start from the state of Kerala and you go till the state of Arunachal Pradesh, how many states will you be passing by? Minimum number of states aap kitni pass karenge? To iske liye aapko pura India ka jo map hai, it should be clear in your mind, and that's then only will you be able to think about it, right? Apart from that, Indian polity and governance, jo Indian constitution hai, uske kya aspects hain, kis tarike se prime ministers ki power hoti hai, president ki power hoti hai, chief minister ki power hoti hai, what are the various important provisions of the constitution. Then it also talks about the economy of India, inflation jaise basic concepts, monetary policy jaise basic concepts jo ki bacche kai baar 11th 12th class ke andar padhte hain, and a bit applied aspects of them, and events of current importance ki भारत ने किसी पर्टिकुलर कंट्री के साथ एक समझौता साइन किया, उस समझौते के क्या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स थे, विच किस कंट्री के साथ हमारे किस तरीके के रिलेशंस हैं, तो इन सब तरीके के ऊपर सवाल पूछे. सवाल बहुत सिंपल होते हैं. व्हेन वी टॉक अबाउट क्वेश्चंस, सवाल बहुत सिंपल होते हैं, सवाल मुश्किल नहीं होते. मुश्किल होती है प्रिपरेशन. अगर आप प्रिपरेशन कर ले तो सवाल आसान होते हैं, अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं है तो सवाल भी मुश्किल है, राइट? इसके अंदर 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं. हर क्वेश्चन का सही मार्क देने पे, सही आंसर देने पे 2 नंबर मिलते हैं. अगर आप गलत जवाब देते हैं तो 1/3 of 2 आपका नेगेटिव कर दिया जाता है. दिस इज व्हाट द फर्स्ट एग्जामिनेशन, फर्स्ट पेपर इज अबाउट. सेकंड पेपर विद इन द प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन इज मेयरली अ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन.
On the basis of the marks which you secure out of 200 marks in the paper 1, a merit list is prepared and jo top 10-12,000 log hote hain unko mains examination likhne ke liye bulaya jata hai. Jo paper 2 hai wo civil services aptitude test hai, usme 10th class tak ki ganit से रिलेटेड कुछ बहुत ही सिंपल सवाल पूछे जाते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के कुछ बेसिक सवाल पूछे जाते हैं, जिसमें आपको एक विच्छेद दे दिया जाता है और आपको बताया जाता है कि नीचे अब इसके बेसिस के ऊपर कुछ क्वेश्चन होते हैं एंड देन यू नीड टू आंसर देम. अगेन ऑब्जेक्टिव वेरी सिंपल. अगर आपके बेसिक्स ठीक हैं, आपको बेसिक मैथमेटिक्स आती है, अगर आप थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं, सो दिस इज नॉट एन डिफिकल्ट एग्जामिनेशन टू क्रैक. इसमें 80 क्वेश्चन होते हैं, हर क्वेश्चन के 2.5 मार्क मिलता है सही जवाब देने के ऊपर. And this examination is merely qualifying in nature. इसके अंदर आपको बस एक certain percentage लानी होती है. इसमें इसके basis के ऊपर merit नहीं बनती है. Paper 1 के basis के ऊपर ही merit बनती है. Paper 2 के basis के ऊपर merit नहीं बनती है. ये तो हो गया preliminary examination. जो preliminary examination है, उसके बाद आता है mains examination, which is the most important stage of the examination. That's why it is called as mains examination. मुख्य परीक्षा इसको बोला जाता है. Mains examination consists of 9 papers. आपको 9 paper लिखने होते हैं. हर पेपर की अवधि जो होती है 3 घंटे होती है. यू आर सपोज टू राइट 1 पेपर ऑन एसे, जिसमें आपको 2 एसे लिखने होते हैं. 4 पेपर्स ऑन जनरल स्टडीज. जनरल स्टडीज के अंदर यही जो हमने पहले अभी सिलेबस की बात की थी, इंडियन हिस्ट्री, इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन इकोनॉमिक्स, इंडियन पॉलिटी, उसी को थोड़ा और एक्सपैंड कर दिया जाता है और 4 पेपर्स में डिवाइड कर दिया गया उस सिलेबस को. साथ ही साथ 4th पेपर के अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इनोवेशन यूपीएससी ने 2013 के अंदर किया, दैट नाउ दे हैव स्टार्टेड टू इंक्लूड केस स्टडीज. दे हैव इंक्लूडेड अ पेपर ऑन एथिक्स एंड इंटेग्रिटी. तो वो वहां पर आपको एक केस स्टडी देंगे. सपोज कीजिए एक केस स्टडी आई थी कुछ साल पहले कि आप एक पर्टिकुलर एरिया के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हैं, वहां पे बाढ़ आ गई है, कुछ लोग फंसे हुए हैं, उनमें एक पॉलिटिशियन है, उनमें एक बूढ़ा आदमी है, उनमें एक प्रेग्नेंट महिला है, उनमें एक बहुत जवान लड़का है, आप किस ऑर्डर के अंदर इन लोगों को रेस्क्यू करेंगे और क्यों? यूपीएससी ये जानने में इंटरेस्टेड नहीं है कि आप पहले पॉलिटिशियन को करेंगे या पहले बूढ़ी औरत को करेंगे या एक प्रेग्नेंट महिला को करेंगे. यूपीएससी ये जानने में इंटरेस्टेड है कि अगर आप बूढ़ी महिला को करेंगे तो पहले क्यों करेंगे. दे आर मोर इंटरेस्टेड इन नोइंग द थॉट बिहाइंड द प्रोसेस रादर देन नोइंग व्हाट यू वांट टू डू, राइट? बिकॉज दे वांट टू अंडरस्टैंड कि आप सोचते कैसे हैं, क्या आपकी सोच ठीक है सिविल सर्वेंट के लिए. ऐसा तो नहीं है कि आपके पैरामीटर्स ही गलत हैं जीवन के अंदर, राइट? एंड देन ऑप्शनल सब्जेक्ट के 2 पेपर्स होते हैं. ऑप्शनल सब्जेक्ट के 2 पेपर्स होते हैं, या आपको एक ऑप्शनल चूज करना होता है. यू कैन चूज एनी ऑप्शनल irrespective of whatever you have graduated in. If you are an engineering graduate, you can opt for political science, you can opt for sociology. Srushti batayengi that in spite of being an engineering graduate, she opted for an optional from humanities. Similarly, people from humanities also end up opting different optionals. There is a wide list of optionals which is available. You can go through it on the website of the UPSC. It comes out in the notification. You can choose any optional. Is optional ke 2 paper hote hain. Har optional ke andar 2 पेपर होते हैं. सिलेबस जो है लार्जली मास्टर्स और बैचलर्स जो कोर्स होता है किसी भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का, उसके बीच का होता है. सो अगर आप सोशियोलॉजी एज एन ऑप्शनल लेते हैं, जो बैचलर्स इन सोशियोलॉजी, किसी ने सोशियोलॉजी अपने बैचलर्स में पढ़ा और मास्टर्स पढ़ा है, उसके बीच के कुछ टॉपिक्स होते हैं. सो द डिफिकल्टी वुड बी समवेयर बिटवीन बैचलर्स एंड बिटवीन मास्टर्स एग्जामिनेशन. एंड देन यू हैव 2 language papers ऑल्सो विच आर मेयरली क्वालिफाइंग इन नेचर. एक हिंदी का पेपर, एक इंग्लिश का पेपर होता है और एक रीजनल लैंग्वेज होता है. दैट रीजनल लैंग्वेज कुड बी एनीथिंग. इट कुड बी हिंदी, इट कुड बी मराठी, इट कुड बी तेलुगु, तमिल, विच एवर लैंग्वेज यू आर कंफर्टेबल विद, विच एवर यू कैन राइट इन. उनके बेसिस के ऊपर 2 qualifying papers होते हैं. वो पेपर के अंदर बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, ग्रामर के क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सिंपल अगेन कॉम्प्रिहेंशन दिए जाते हैं, छोटे छोटे एसेज लिखने होते हैं. 3 घंटे का पेपर होता है. बट द इंपॉर्टेंस ऑफ दीज 2 papers इज कि अगर आप ये दोनों पेपर क्लियर नहीं करेंगे तो आपके जो 7 पेपर हैं वो चेक नहीं होंगे. सो यू नीड टू क्वालिफाई द लैंग्वेज पेपर्स टू बी एबल टू एंश्योर दैट 7 papers आर चेक. नाउ 7 × 250, हर पेपर की वेटेज 250 नंबर होती है. 7 × 250 होता है 1750 marks. 1750 मार्क्स के बेसिस के ऊपर एक लिस्ट बनती है, जिसमें से जो टॉप 2-3 हजार लोग होते हैं उनको यूपीएससी पर्सनालिटी टेस्ट के लिए यूपीएससी बिल्डिंग धौलपुर हाउस शाहजहां रोड दिल्ली के अंदर बुलाती है, राइट? एंड इंटरव्यू की जो पर्सनालिटी टेस्ट जिसको हम कहते हैं, उसकी वेटेज होती है 275 नंबर. 275 मार्क्स 275
plus 1750 is 2025 marks. So on the basis of 2025 marks, a merit list is prepared, and on the basis of whatever service you have preferred for and what rank you get, you are allocated a particular service. So this is the entire pattern of the examination. Now, myths is examination se kuch jude hue hain jo wo main batana chahta hu. Sabse pehla to ki aapko 14 ghanta padhne ki zarurat hai. Aap mein se kitne logon ne kisi ko 14 ghante padhte kabhi dekha hai? Please haath uthaiye. Nahi dekha. Thankful. Ek dekha hai. Jisne dekha hai, please usko thoda madad ki zarurat hai. 14 ghante padhne ki kisi ko zarurat nahi hai. Srushti will tell you, this examination is not about studying for 14 hours a day, one day, and then not doing. आप क्योंकि 14 घंटे पढ़ेंगे एक दिन, तो दूसरे दिन क्या करेंगे आप? आपका दिमाग, आप एक हफ्ता कर लेंगे, एक महीना कर लेंगे. योर ब्रेन डज नॉट हैव सो मच बैंडविड्थ, आप उसको इतने स्ट्रेस के अंदर नहीं रख सकते. दिस एग्जामिनेशन नीड्स ओनली 5 to 6 आवर्स ऑफ डेडिकेटेड स्टडी ऑन अ डेली बेसिस. अगर आप 5 से 6 घंटा रोज इस एग्जामिनेशन को देते हैं डेडिकेटेड कंसंट्रेटेड फुल फोकस के साथ, तो आप इस एग्जामिनेशन को क्लियर कर सकते हैं. मैं इस 5-6 घंटे के अंदर इस तरीके के 5-6 घंटे की बात नहीं कर रहा कि एक घंटा पढ़ाई करा और इतने के अंदर फिर मम्मी का कॉल आ गया या किसी ने कहीं पे किया तो बाहर देखने चले गए खिड़की से बाहर की क्या चल रहा है. 5 से 6 घंटे का मतलब 5 से 6 घंटे, राइट? दैट इज वॉट इट मीन्स, 5 to 6 आवर्स. ऑल्सो अनदर थिंग विच इज इंपॉर्टेंट टू बी अंडरस्टूड इज लॉट ऑफ पीपल कम टू अस एंड से कि हम तो जॉब कर रहे हैं, हम जॉब के साथ कैसे कर सकते हैं. लॉट ऑफ पीपल हैव गॉट थ्रू दिस एग्जामिनेशन विद देयर जॉब. मैं ऐसे लोग पर्सनल एक्सपीरियंस से जानता हूं, स्टूडेंट जानता हूं, जो कि 6-6 महीने की प्रिपरेशन के साथ इन्वेस्टमेंट बैंकिंग फर्म्स के साथ जहां पे काम कर रहे थे, सुबह 9 बजे जाते हैं, रात को 8 बजे वापस आते हैं. उस प्रिपरेशन, उस टाइम अवेलेबिलिटी के साथ भी उन्होंने इस एग्जामिनेशन को क्लियर किया है. देर आर न्यूमरस एग्जाम्पल ऑफ माई ओन स्टूडेंट्स और पीपल हुम आई नो हु हैव क्रैक थ्रू दिस एग्जामिनेशन. सो दिस एग्जामिनेशन डज नॉट नीड 14 आवर्स ऑफ स्टडी. आई नीड टू पुट दिस वेरी कैटेगोरिकली बिकॉज एक बहुत बड़ा मिथ जाता है कि आपको पूरी दुनिया संसार को भूल जाना होता है, आपको एक जोगी बन जाना होता है और इस एग्जामिनेशन की तैयारी ऐसी होती है. इस एग्जामिनेशन की तैयारी ऐसे नहीं होती है. फर्स्ट इज दैट. सेकेंड थिंग, यू शुड ऑलवेज हैव बीन द टॉपर ऑफ योर क्लास. ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि हमारे को एक हीन भावना का शिकार हो जाते हैं बहुत सारे बच्चे जो छोटे जगहों से आते हैं, जो छोटे एरिया से आते हैं, कि इस एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए यू नीड टू बी ऑलवेज द टॉपर ऑफ द क्लास. मैं आपको ऐसे लोगों से मिलवा सकता हूं जो कि IAS रहे हैं, जिनके खुद के 50-60% के ऊपर कभी स्कूल के अंदर आए नहीं. सो इनफैक्ट एक स्टडी हुई थी US के अंदर, दिस वॉज अ स्टडी विच वॉज डन बाय हार्वर्ड, और ये आप बहुत सारे लोगों के लिए खुशी की बात होगी बिकॉज द स्टडी विच वॉज डन बाय हार्वर्ड विच सेड दैट दे डिड अ स्टडी ऑफ कि जो लोग सक्सेसफुल हैं ऑल ओवर वर्ल्ड, उन्होंने उनके अकेडमिक रिकॉर्ड्स चेक किए और उन्हें एक लिस्ट बनाई पहले कि हु आर द पीपल दोज हु आर कंसिडर्ड मोस्ट सक्सेसफुल. स्टीव जॉब्स, बिल गेट्स, प्राइम मिनिस्टर ऑफ सम कंट्री और वट एवर. सो दे मेड अ लिस्ट ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल पीपल इन द वर्ल्ड एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट दे ट्राइड टू जज दैट इन लोगों का अकेडमिक रिकॉर्ड कितना है. सो नाउ द इंटरेस्टिंग थिंग इज दैट ओनली 4% पीपल आउट ऑफ दैट एंटायर सक्सेसफुल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स हैड ग्रेट और एक्सीलेंट अकेडमिक रिकॉर्ड्स. सो दैट बेसिकली मीन्स यू हैव 96% चांस. अगर आपके 50-60% मार्क्स अभी तक आते रहे हैं तो आपके चांसेस ऑफ बीइंग सक्सेसफुल इन लाइफ आर मोर देन ऑफ अ पर्सन हु हैज बीन सिक्योरिंग 90+% ऑल हिज लाइफ. दिस इज नॉट टू से कि जिसके 90 आ रहे हैं उसका चांस नहीं है, ये नहीं है मेरा, ये कहने का मतलब नहीं है कि अगर आपके 90 आ रहे हैं तो खराब बात है. बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट स्टडीज हैव प्रूवन यू नीड नॉट बी एकेडमिकली अ टॉपर टू बी सक्सेसफुल इन लाइफ. Similar to this examination, similar is the case in this examination where you need not be a topper of your school, of your college. Zaruri nahi hai ki aap IIT, AIIMS, NIT, kisi ek top college mein hi gaye ho, tabhi aapka is examination mein selection hoga. Bahut sare chote chote colleges ke andar, chote chote shaharon ke andar, chote chote gaon ke andar pade hue log, jinka academically record itna acha nahi raha hai, they have succeeded in this examination year after year, which proves that this examination is only and only about hard work and the right kind of preparation strategy.
You should have studied in English medium. This is also something which I want to point out specifically here in Bhopal, being the Hindi heartland of the country. Lot of students come to us from from Madhya Pradesh, UP, Bihar. Ye jo हिंदी हार्टलैंड है, यहाँ से हमारे पास दिल्ली में स्टूडेंट्स आते हैं, बोलते हैं सर हमने तो हिंदी में ही पढ़ा है. मैंने आपको जो एक कहानी बताई थी ऑफ अ फ्रेंड ऑफ माइन हु इज एसडीएम नालागढ़ एंड राइट नाउ ही इज पोस्टेड एज एडीसी इन मंडी. हिज नेम इज आशुतोष गर्ग. ही वॉज ब्रॉट अप इन अ वेरी स्मॉल टाउन इन हमीरपुर इन हिमाचल प्रदेश एंड ही स्टडीड टिल क्लास 8th इन अ हिंदी मीडियम स्कूल. क्लास 8वीं तक उन्होंने हिंदी मीडियम स्कूल के अंदर पढ़ाई करी. उसके बाद आप सोच सकते हैं व्हेन यू वुड बी मेकिंग अ स्विच टू एन इंग्लिश मीडियम स्कूल किस तरीके की दिक्कतें होती होंगी. आई रिमेंबर मीटिंग हिम इन द फर्स्ट ईयर इन माय कॉलेज एंड फर्स्ट ईयर के अंदर आई रिमेंबर दैट इट वाज वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू इवन स्पीक टू लाइंस ऑफ इंग्लिश प्रॉपरली बट ही गॉट थ्रू दिस एग्जामिनेशन इन हिज फर्स्ट अटेम्प्ट इटसेल्फ. पहली अटेम्प्ट के अंदर उन्होंने इस एग्जामिनेशन को क्रैक किया. बिकॉज वॉट रियली मैटर्स इन दिस एग्जामिनेशन इज नॉट हाउ वेल यू कैन स्पीक इंग्लिश. या आपको शेक्सपियर बनने की जरूरत नहीं है, आपको शशि थरूर जैसी अंग्रेजी आने की जरूरत नहीं है. यू कैन राइट सिंपल लैंग्वेज अगर आप कम्युनिकेट इफेक्टिवली कर सकते हैं ऑडियंस को. आप अपने जो ऑडियंस जो आपका दी पर्सन हु इज चेकिंग योर एग्जामिनेशन यू विल गेट थ्रू दिस एग्जामिनेशन. न्यूमरस एग्जाम्पल मैंने आपको ओपी चौधरी सर के बारे में बताया. ओपी चौधरी सर खुद बहुत एक छोटी से जगह से आते हैं, रायगढ़ छत्तीसगढ़ से. हिंदी के अंदर ही उनकी शिक्षा हुई सारी. उसके बावजूद उन्होंने इस एग्जामिनेशन को क्लियर किया. व्हाट आई वांट टू से इज दिस इज अ मिथ. ये एक बहुत बड़ा झूठ फैलाया जा रहा है कि हिंदी के एग्जामिनेशन हिंदी के जो स्टूडेंट्स हैं वो इस एग्जामिनेशन को क्लियर नहीं कर सकते. प्रॉब्लम अप्रोच की है, प्रॉब्लम एक स्ट्रैटेजी की. अगर आपकी अप्रोच और स्ट्रैटेजी ठीक है यू कैन गेट थ्रू दिस एग्जामिनेशन इवन इफ यू हैव स्टडीड ऑल थ्रू आउट योर लाइफ इन हिंदी मीडियम एंड यू नीड नॉट बी आपको कोई अंग्रेजी का प्रोफेसर होने की जरूरत नहीं है इस एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए. यू नीड टू टेक कोचिंग क्लासेस. दिस इज ऑल्सो वन थिंग विच आई वॉन्ट टू क्लियर एंड कि इस एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए कोचिंग इंस्टीट्यूट जाना बड़ा जरूरी है. ये एक ऐसा एक मिथ अगेन क्रिएट किया गया है. बहुत सारे स्टूडेंट्स आजकल ऑनलाइन फैसिलिटी अवेलेबल है, ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल हैं, यूट्यूब है, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स आ गए जहां पे आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाता है एंड यू कैन प्रैक्टिस आंसर्स ऑन अ डेली बेसिस. यू कैन गो थ्रू अ लॉट ऑफ मटीरियल विच इज अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट. आप हमारी विजन आईएएस की वेबसाइट पे जाएंगे, हम हर महीने वी कम आउट विद अ सिनॉप्सिस ऑफ वॉट एवर हैज हैपेंड ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड. जो करंट अफेयर्स होता है उसका हम एक मैगजीन निकालते हैं. इसे मैगजीन को बनाने के लिए 20 से 25 लोग की जो टीम है हमारी विजन आईएएस की डेडिकेटेडली काम कर रही है. दिस कंटेंट इज अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट. मैं तो कहता हूं कि जो आदमी इस एग्जामिनेशन की तैयारी नहीं भी कर रहा है और जिसको न्यूज़पेपर पढ़ने का टाइम नहीं है उसको वही पढ़ लेना चाहिए. कम से कम उसको ये तो पता रहेगा कि देश दुनिया में हो क्या रहा है. राइट, सो देयर इज होल लॉट ऑफ कंटेंट विच इज अवेलेबल ऑनलाइन. यू नीड नॉट गो फॉर अ कोचिंग क्लास नेसेसरली टू अपीयर इन दिस एग्जामिनेशन. इट इज द बिगेस्ट मिथ. इस एग्जामिनेशन की तैयारी आप खुद से घर बैठे भी कर सकते हैं. जरूरत है लगन की, जरूरत है पेशेंस की, परसिवियरेंस की. कॉमन इश्यूज जो थोड़े कुछ स्टूडेंट्स को फेस होते हैं, हाउ टू बिगिन. सबसे पहली चीज एनसीईआरटी किताबों से स्टार्ट कीजिएगा. ग्रेजुअली मूव ऑन टू सर्टेन थिंग्स. सृष्टि इज गोइंग टू टॉक मोर अबाउट इट. दूसरी जो चीज मैं आपको कहना चाहूंगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स और सिलेबस, ये दो चीजें हैं जो मैं हमेशा हर स्टूडेंट को बोलता हूं कि आप सबसे पहले ये तो जानिए. अगर आपको दुश्मन को कॉन्कर करना है, इफ यू वांट टू कॉन्कर द एनिमी, फर्स्ट यू नीड टू नो व्हाट द एनिमी इज अबाउट. द एनिमी इन दिस एग्जामिनेशन इज द यूपीएससी एग्जामिनेशन इटसेल्फ. इफ यू डोंट नो एनफ अबाउट योर एनिमी यू विल नेवर बी एबल टू विन ओवर योर एनिमी. सो यू नीड टू नो what kind of questions are being asked in the examination, what is the syllabus of the examination, so that aisa na ho ki aap koi bhi khabar pad rahe hain, kisi bhi topic ke upar pad rahe hain, irrespective of whether it is there in your syllabus or not, whether it is connected to your syllabus or not, or whether that kind of questions are asked in the examination or not also by UPSC, right? So these are certain things which I wanted to say. And now there are a few other things also which I go through. Maybe for paucity of time I will not go through them. मैं बस कुछ examples देना चाहता हूँ. मेरे को लगता है कि आज सृष्टि आपके सामने है, she herself is one of big example. वो अब उनकी खुद की story बड़ी inspiring है in terms of how she went through the preparation of this examination. But I also want to tell you that in each and every one of you there is ability to get through this examination. This is the story of
Mr. Govind Jaiswal became very viral on YouTube, became very viral all across social media because of the interview which he had given on a particular TV show. And ek rickshaw khichne wale ka beta agar IAS officer ban sakta hai, agar mehnat karke IAS officer ban sakta hai, to aisi koi bhi cheez nahi hai duniya mein jo aapko roke ek IAS officer banne se. Story of Muhammad Ali Shibab, IAS officer. लोग जब बोलते हैं कि भाई जॉब के साथ तैयारी नहीं हो सकती, इस व्यक्ति ने एक चपरासी की नौकरी करते हुए इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर लिया. तो व्हाट रीजन डू यू हैव टू नॉट बी एबल टू क्वालिफाई दिस एग्जामिनेशन. वेरी इंस्पायरिंग स्टोरी ऑफ ईरा सिंगल, सिक्योर्ड रैंक फर्स्ट इन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन 2014, सफर्स फ्रॉम lifetime condition, ek inko ek medical condition hai which she was born with and which she cannot do anything about. She fought against it. If she could fight against her physical disability, is tarike ki ek condition ke against, if she could fight against it, even each one of you could. You know, there is ek bahut famous proverb hai, and that is ki kaun kehta hai aasman mein surak nahi ho sakta, kaun kehta hai aasman mein surak nahi ho sakta, एक पत्थर तो तबियत से उछालो यारो. What I mean to say is that it is all about the effort which you make. And let me also tell you before I end this that a lot of times people have this self-doubt कि क्या मैं ये examination कर सकता हूं कि नहीं. आपके आसपास के बड़े सारे लोग बोलेंगे अरे तुम कैसे करोगे, तुम्हारे तो 50 नंबर आए थे दसवीं के अंदर, तुम्हारा तो तुमने तो कभी ढंग से पढ़ाई नहीं की, तुम इस examination को कैसे qualify करोगे. इस पे बस मैं I'll just end with one small short story of two children. दो बच्चे थे और उन वो एक गांव के अंदर रहते थे. एंड व्हाट हैपेंड वाज कि एक पर्टिकुलर जगह के ऊपर एक कुआं था, तो वो दो बच्चे खेलते खेलते चले गए और उसमें से एक बच्चा जो है वो गिर गया कुएं के अंदर. और अब दूसरे बच्चे को समझ नहीं आया, बहुत छोटे से बच्चे थे, 6-8 साल के बच्चे थे, वो उस कुएं के अंदर गिर गया एक बच्चा, दूसरे बच्चे को समझ में नहीं आया. थोड़ी देर बाद गांव वालों को ये खबर पता चली, कुछ लोगों को खबर पता चली, और एक किसी गांव वाले ने देखा और वो जाके भाग के गया गांव के अंदर कि भाई एक बच्चा गिर गया है, वहां पे उसको मदद करनी पड़ेगी और वहां पे बड़ा प्रॉब्लम हो गई है. जब वापस गांव वाले लौट कर आए वहां पर 5-10 मिनट बाद, तो उन्होंने पाया कि दूसरा बच्चा बाहर था, उस कुएं के बाहर दूसरा बच्चा भी था. सो गांव वाले बड़े सरप्राइज हो गए कि यार ये बच्चे को निकल कैसे आया ये. सो लेटर दे आज उन्होंने दूसरे बच्चे से पूछा कि ये निकाल के कैसे लाया, बोलता कि मैं ही इसको निकाल के लाया, खुद 6-8 साल 10 साल के बच्चे, दो एक गिर गया दूसरा जो है उसको निकाल के ले आया. सो उनसे वहां पर एक बुजुर्ग थे जो पंचायत, जो हमारे गांव के अंदर जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, जो एक पीपल विद विजडम. सो देयर वाज अ गाय, उनके पास एक पूरा गांव गए, उन्होंने बोला कि यार ये ऐसा कैसे हो गया, मतलब 6-8 साल का बच्चा कुएं के अंदर गिरा इतने और उसको बाहर वापस निकाल के ले आया, ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसे तो कोई कर ही नहीं सकता, ये तो कुछ और ही हुआ है यहाँ पर. तो वहां पर उस बुजुर्ग ने एक बात बोली, उसने बोला कि ये बच्चा दूसरे बच्चे को इसलिए निकाल के ले आया क्योंकि तुम लोग आसपास नहीं थे, क्योंकि उसको एहसास नहीं था कि उसकी लिमिटेशंस और उसकी एबिलिटी कितनी है. उसकी लिमिटेशन का एहसास कराने वाले तुम ही लोग हो, अगर तुम लोग उसके आसपास रहते तो वो नहीं जाता और वो कभी इसको निकाल के भी नहीं ला पाता, क्योंकि तुम लोग उसको बोलते अरे कैसे जाएगा, कैसे निकाल के लाएगा, पर क्योंकि तुम लोग उसके आसपास नहीं थे, क्योंकि उसको पता ही नहीं था कि मेरी एबिलिटी कितनी है और मेरी लिमिटेशन कितनी है, उसने सोचा चलो करते हैं देखते हैं. दिस इज द सेम थिंग विच आई वॉन्ट टू टेल ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, दैट डोंट बी guided by what people around you say whether you can qualify this examination or not. Each and every one of you has the ability to get through this examination. Swami Vivekanand used to say all the knowledge is within you, all the power, all the knowledge to succeed in this examination is within you, and it lies within you if you make the effort, if you work hard enough. This examination is not difficult. Impossible to dur ki baat hai, ye examination mushkil nahi hai.
मुश्किल एग्जामिनेशन नहीं है, मुश्किल अपने आप को डिसिप्लिन में लाना, मुश्किल अपने आप को उस रूटीन में लाना, एक स्ट्रैटेजी बनाना और उसको फॉलो करना है. इफ यू कैन डू दैट देन सक्सेस विल बी देयर्स. सो द लास्ट थिंग विच आई वॉन्ट टू से इज, एंड आई ऑलवेज यू नो से दिस, स्टार्ट बाय डूइंग व्हाट्स नेसेसरी, देन डू व्हाट्स पॉसिबल, एंड सडनली यू आर डूइंग द इम्पॉसिबल. सो यू नीड टू हैव दैट कॉन्फिडेंस, यू नीड टू हैव दैट सेल्फ बिलीफ. And this examination is for you to qualify. Thank you so much for listening so patiently to me. I would now like to request Srushti to come up and to share her experience and her journey of getting through this examination. By the way, my name is Jatin. I am available on this email ID. In case if you want to reach out to me, please feel free to send a mail to me and I'll respond back to you. Thank you so much again. Good afternoon, everyone. I would first like to thank Vision IAS for this opportunity where I'll be able to share my strategy and my journey with you, with my fellow Bhopalis. This is a great opportunity. Thank you so much, sir. And thank you, Jatin sir, also for putting us through this entire preparation journey. Kya hota hai, kya hum bante hain, kya ban sakte hain, aur kya kar sakte hain. He has outlined in a very nice manner. Or I believe and I understand and I hope that you've been able to gain a lot from it. Coming to how I reached here and what has been my journey, कैसे यहाँ पे पहुँची हूँ, तो ये कहूँगी सबसे पहले कि स्कूल में मेरे पूरी एजुकेशन जो है भोपाल में कंप्लीट हुई है. तो स्कूल में कहीं से कीड़ा आ गया था कि कहीं किसी को देख लिया होगा, कहीं सुन लिया होगा, कहीं पढ़ लिया होगा कि IAS ऑफिसर नाम की कोई चीज़ होती है. बट तब मुझे ये भी नहीं पता था कि देर इज अ UPSC एग्जाम, यू कैन बिकम समथिंग एल्स इज वेल, देर आर अदर कैटेगरीज, देर आर अदर ऑप्शंस, कुछ भी नहीं पता था. वाइल आई गॉट इन टू ग्रेजुएशन, तो ग्रेजुएशन में सेकेंड ईयर में जब आई, तब लगा कि एग्जैक्टली करना क्या है, क्या आप केमिकल इंजीनियर की नौकरी करना चाहते हैं लाइफ टाइम, क्या करना चाहते हैं. तो ऐसे कुछ क्वेश्चन मेरे दिमाग में थे एंड आई स्टार्टेड going through the entire career options. और फिर लगा कि नहीं, कहीं पे जो पीछे दिमाग में एक था उसको आगे लाने की ज़रूरत है. हमेशा दिमाग में ये आता था कि मैं बहुत ही नॉर्मल मिडिल क्लास बैकग्राउंड से हूँ, मेरे फैमिली में किसी ने आज तक UPSC का फॉर्म भी नहीं भरा है, एग्ज़ाम भी नहीं दिया है, प्रिपरेशन भी नहीं किया. तो मेरे लिए बहुत डाउट्स थे, बहुत फियर्स थे, पर यह लगता था कि क्या मैं पढ़ाई के बलबूते पे, अपनी लर्निंग कैपेसिटी से, अपने एक नॉलेज, जो नॉलेज हम गेन करते हैं उसके बेसिस पे, क्या मैं ऐसे पोजीशन पे पहुंच सकती हूँ जहाँ पे लोगों के लिए कुछ कर सकती हूँ, किसी की लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज ला सकती हूँ. और फिर लगा कि नहीं, सिविल सर्विस एग्ज़ाम इज़ वन सच डोर जो अगर मेरे लिए खुला तो शायद मैं उस जगह पर पहुँच सकती हूँ. तो जब मैं चली थी, बहुत सारे डाउट्स लेके चली थी. मैं ग्रेजुएशन के साथ प्रिपरेशन करना शुरू किया था मैंने, तो दिल्ली नहीं जा पा रही थी उस टाइम, और फाइनेंशियल कंडीशन भी ऐसी नहीं थी कि सोचो कि ये कर लेते हैं फिर जाएंगे दिल्ली. तो लगा कि चलो अभी से शुरू करते हैं कॉलेज के साथ. सर, आपको एक बात बताना चाहूँगी, भोपाल में हम लोग रहते हैं या दूसरे शहरों में, तो हमारे लिए दिल्ली एक बड़ा एनिग्मा होता है, और स्पेशली सिविल सर्विस के वर्ल्ड के लिए ऐसा लगता है कि दिल्ली नहीं जाएंगे तो शायद अपना कुछ नहीं हो पाएगा. तो वैसा मुझे भी लगता था. बट आपको सही बात बताऊं, मैं मॉक इंटरव्यू देने के लिए दिल्ली गई थी. फरवरी 21 को मेरा इंटरव्यू था और जनवरी को मैं मॉक इंटरव्यूज देने गई. जब मैं वहाँ स्टेप इन किया, मैंने वो एक एरिया है करोल बाग एंड देन दिस ओल्ड राजेंद्र नगर जो हम सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, वो टेरिफाइंग था मेरे लिए. हर बिल्डिंग पे, हर जगह दस की सिविल सर्विस एग्ज़ाम, इसमें इतना कोर्स, ये पढ़ा रहे हैं, वो पढ़ा रहे हैं. मैंने अपने आप को कहा अगर यहाँ पे मैंने तैयारी शुरू की होती ना तो नहीं क्रैक कर पाती शायद. यहाँ पे रहकर इन द कंफर्ट ऑफ माय होम जो भी रिसोर्सेज मिले मुझे यहाँ पर और इंटरनेट पे, जितना मैं उनको यूज़ कर पाई, वट एवर आई कुड यूज़, आई यूज्ड इट एंड आई क्लियर्ड इट. एंड इफ आई एम एबल टू डू इट, इफ आई वॉज एबल टू डू इट, आप भी कर सकते हैं. This is the single biggest message जो मैं आपको यहाँ पे देना चाहती हूँ. बाकी we will move into strategy, क्या करना है,
कैसे टाइम मैनेज करना है एंड स्टफ लाइक दैट. बट दिस बेसलाइन मैसेज कि आप कर सकते हो, आप जहाँ से भी हो, भोपाल से हो या आप कहीं और हो, आप कर सकते हैं. एंड देयर इज अ लॉट ऑफ रिसोर्सेज अवेलेबल एंड यू कैन डू इट. तो वी विल स्टार्ट. अभी थोड़ा आई हैव प्लान्ड अ कपल ऑफ थिंग्स जो मैं चाहती हूँ आपसे शेयर करना, विच आई विल शेयर विथ यू. सो देर आर टू बेसिक थिंग्स विच आई फील विच इफ़ यू डेवलप इन द कोर्स ऑफ योर जर्नी ऑफ प्रेपरेशन यू कैन एन्श्योर योर नेम इन द फाइनल लिस्ट. एक चीज़ है कि यू हैव टू हैव योर ओन स्ट्रैटेजी. आपको आपकी खुद की स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी. हम क्या करते हैं, सोचते हैं ये इनका है. जैसे आप आज मुझे सुनने आए हैं, आप मुझसे ले सकते हैं कुछ चीज़ें, पर स्ट्रैटेजी आपकी खुद की बनेगी. ऐसा क्यों? क्योंकि हम सबके बैकग्राउंड्स डिफरेंट हैं. हम कहीं से आते हैं, हमारे परिवार डिफरेंट है, हमारे एजुकेशनल बैकग्राउंड्स डिफरेंट है, हमारी सोच अलग है. हम कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं, किसी को हिस्ट्री अच्छा लगता है, किसी को पॉलिटी पसंद आता है. तो इन सब चीज़ों में आपकी जो स्ट्रैटेजी बनेगी वो आपकी खुद की होगी और वही आपको सिलेक्शन दिलाएगी. और इसलिए डरना नहीं है. अपनी खुद की स्ट्रैटेजी आपको बनानी है. आप मुझे सुन सकते हैं, घर जाकर किसी और के टॉपर के वीडियो सुन सकते हैं, मैं भी देखती थी. पर उन सब में से आपको जो भी कुछ अच्छा लगता है वही आपको फॉलो करना है. खुद का कुछ लगता है वो करना है, पर अपनी स्ट्रैटेजी आपको खुद बनानी है. दैट्स वन. सेकेंड थिंग एंड इक्वली एंड आई वुड से मोर इम्पॉर्टेंट, कि अपने आप पर बिलीफ रखना है. ये जर्नी लंबी है थोड़ी. एक साल पूरा एग्ज़ाम ले लेता है, उसके पहले आप एक आध डेढ़ साल से पहले से प्रिपेयर करते हैं वो हो जाता है, उसके पहले कभी सोच रहे हो तो उतना टाइम हो जाता है. तो जर्नी लंबी है. तो उस पूरी जर्नी में आपको अपने आप को हर दिन ये कन्विंस करना है. यू हैव टू कन्विंस योर सेल्फ एवरी सिंगल डे दैट आई विल बी एबल टू मेक इट रिगार्डलेस ऑफ वेयर आई कम फ्रॉम, रिगार्डलेस ऑफ वॉट आई स्टडीड, एंड जैसे सर वॉज पॉइंटिंग आउट, रिगार्डलेस ऑफ हाउ मच परसेंटेज आई यूज टू स्कोर इन माई school days or college days. You have to convince yourself every single day that yes, I will make it. So, do cheeze hai, that one, your strategy, and second, determination and faith on your own. Again, do number se mujhe bada pyar hai. So, again, do cheeze I'll tell you. Jaise sir had pointed out, fir se I'll say, there's two things again which you have to have with you when you start. The first is the syllabus of this examination. You have to have a copy of your syllabus on your study table. क्योंकि prelims में ठीक है 10-12 line का है, mains का जो syllabus है, हर चीज़, every word that is written in your syllabus is important. हर एक word पे 20-20 page के आपके notes, 25 page के notes आपके बन सकते हैं. Detail में आप condense करके लिखो जो भी सोचो. तो अगर आप civil service examination की preparation शुरू कर चुके हैं and आपके पास syllabus की copy नहीं है, तो आई टेल यू, यू हैव नॉट रियली स्टार्टेड. पहले आप प्रिंट करा के सिलेबस अपने पास रख लीजिए. द सेकेंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स. बड़ा क्लीशेड साउंड करता है, हर कोई बोलता है प्रीवियस ईयर पेपर, प्रीवियस ईयर पेपर, बट और कोई रेफरेंस नहीं है. हम जिस एग्जामिनेशन को फेस करने जा रहे हैं वो हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, वॉट दे रियली वॉन्ट अस टू नो, दिस यू विल ओनली अंडरस्टैंड वेन यू गो थ्रू द पेपर्स. So whether it is for prelims or for mains, 5 years, 6 years pehle ke sare papers, get it printed, apne paas rakhiye. Har din half an hour ya 15 minutes wahan pe spend kijiye, go through the papers, go through the questions that they are asking you, and you will come to know exactly ki kya demand hai is examination ki. Now moving on, sir told you about the phases of examination, kya padav hote hain. There's preliminary exam, there's mains, and then there's this personality test. So, when we study the preparation journey of ours, I did not divide it into prelims or mains or essay. I would divide my entire strategy and how I prepared into two parts. The first is the study part. What material you read, what you study, kis tarike se padhte hain, kaise learn karte hain, how you revise. That's first part. And the second part is attempting the paper. How you are approaching the answer writing, how you are attempting the question in your preliminary examination, how many attempts you are making, ya kaise kya ho raha hai, or the presentation of your answer. This is the second part, and this is equally important. Kai baar aisa hota hai, kitabe hum sab padh rahe hain, notes hum sab, material acha padh rahe hain, but we are not working on the presentation. Aur wahan par jab aapko 9 din 9 paper likhne hai 5 din mein,
वहाँ पे इट्स ओनली अबाउट योर प्रेजेंटेशन जो 3 आवर्स में आप लिख पाते हैं, तो उस पर भी आपको इक्वली काम करना है. सो फर्स्ट लेट अस टॉक अबाउट द स्टडी पार्ट, वॉट एवर वी हैव टू स्टडी, कैसे क्या पढ़ना है. लॉट ऑफ माई प्रेपरेशन वॉज बेस्ड ऑन द करंट अफेयर्स दैट वी हैव. मेरे हिसाब से और मुझे ऐसा लगता था पर्सनली, करंट अफेयर्स वॉज द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ दिस एंटायर प्रेपरेशन. कोई आप स्टैटिक पार्ट पढ़ेंगे, मान लीजिए आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, वो एक स्टैटिक होता है, उतना है, उतनी किताब है, इतने चैप्टर्स हैं, पढ़ लीजिए. इतना डायनामिज्म नहीं. करंट अफेयर्स ऐसा है, हर दिन कुछ नया हो रहा है, हर दिन कुछ एडिशन हो रहा है. मज़ा आता है ये पढ़ने में कि हाँ, इंडिया इज़राइल में कुछ नई चीज़ें हो रही हैं, इज़राइल में कुछ अच्छी चीज़ें हैं जो हम ले सकते हैं. इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने में, पॉलिटी का कुछ हुआ वो पढ़ने में. तो न्यूज़पेपर्स, विच इज़ द बेस सोर्स फॉर योर करंट अफेयर्स, वो आपको बहुत कुछ सिखा देगा अबाउट द एंटायर प्रेपरेशन. मैंने न्यूज़पेपर से काफ़ी कुछ सीखा. आई यूज़ टू मेक माई ओन नोट्स आउट ऑफ द न्यूज़पेपर. और उसका जो एडिटोरियल सेक्शन होता है, उसका स्पेशली आई यूज़ टू मेक नोट्स एंड जॉट डाउन द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो भी लगते थे मुझे कि ये ज़रूरी है, सही है. कैसे पता चलेगा क्या इंपॉर्टेंट है? फिर वही सिलेबस और प्रीवियस ईयर के पेपर्स. अब खुद के नोट्स बनाने से होता ये है कि एक तो आपका कॉम्प्रिहेंशन अच्छा होता है. आप जब उसकी लैंग्वेज पढ़ते हो न्यूज़पेपर की, किसी ना किसी ने लिखा होता है, उनके अपने व्यू पॉइंट्स होते हैं, किसी तरीके से वो शुरू करते हैं, इंट्रो देते हैं, धीरे धीरे टॉपिक्स में ले जाते हैं, डिवाइड करते हैं. तो कैसे आपका आंसर लिखना है ये भी आप वहाँ से सीख सकते हो. हाउ डू यू राइट, हाउ डू यू कॉम्प्रिहेंड योर ओन व्यूज़, दैट यू कैन लर्न फ्रॉम द न्यूज़पेपर. फिर अपन ऐसे का भी अपना पेपर है, वहाँ पे भी आपको काफ़ी ये चीज़ हेल्प कर जाएंगी. इसलिए मेकिंग योर ओन नोट्स विल रियली हेल्प यू. एंड एक चीज़ मुझे समझ में आई है कि द मोर ऑर्गेनाइज्ड माय नोट्स वर, द बेटर माय आंसर्स वर. जब हम नोट्स को सही तरीके से बना रहे हैं, किसी टॉपिक को कवर कर रहे हैं, मल्टी डायमेंशनल एस्पेक्ट उसके जान रहे हैं, तो जब फाइनली हमें पूछा जा रहा है वो, और हम उसके आंसर राइटिंग, वी आर डूइंग द आंसर राइटिंग फॉर इट, देन वी विल बी एबल टू कॉम्प्रीहेंड आवर व्यूज एंड अरेंज द आंसर इन अ बेटर मैनर. सो दैट इज द इम्पॉर्टेंट ऑफ रीडिंग द न्यूज़पेपर एंड मेकिंग नोट्स आउट ऑफ इट. रही बात की इफ समथिंग लीव्स आउट, कंपाइलेशन आते हैं, सो वॉट यू कैन डू, वॉट आई यूज टू डू, आई यूज टू रीड द न्यूज़पेपर, मेक माई ओन नोट्स. उसमें इट विल टेक अबाउट 1.5 hours, 2 hours फॉर यू. एंड एट द एंड ऑफ द मंथ यू कैन गो थ्रू द कंपाइलेशन ऑफ एनी करेंट अफेयर्स मैगजीन. विजन कम्स आउट विद वन कंपाइलेशन, एंड सो यू कैन गो थ्रू दिस कंपाइलेशन एट द एंड ऑफ द मंथ. उससे क्या होगा, कोई भी चीज़ अगर आपकी मिस आउट हो गई होगी तो उसमें वो कवर हो जाएगी. कुछ एडिशंस आपको मिलेंगे वहाँ से, वो आप अपने नोट्स में कर सकते हैं. सो दिस वॉज वन कि न्यूज़पेपर को कैसे यूज़ करना है. एंड वाइल आई मेड माई नोट्स, आई कैटेगराइज देम इन टू डिफरेंट पार्ट्स, इन टू द डिफरेंट टॉपिक्स या सब्जेक्ट्स. जैसे पॉलिटी का हो गया, वाइल यू आर रीडिंग समथिंग अबाउट द इलेक्शन कमीशन, वो आप पॉलिटी सेक्शन में डाल दीजिए. एनवायरमेंट का अलग सेक्शन बना सकते हैं. देन यू हैव इकोनॉमी, यू हैव साइंस एंड टेक्नोलॉजी, सोशल इशूज़ आते हैं. ऐसे करके आप अपने नोट्स को कैटेगराइज कीजिए. दैट विल ऑल्सो हेल्प यू इन कवरिंग अप द सिलेबस. ठीक है, मूविंग ऑन. हाँ, नोट मेकिंग में कई बार आता है कि नोट्स बना रहे हैं, ठीक है. एक चीज़ मैं पर्सनली आपको बताऊंगी कि आप अगर आंसर राइटिंग भी कर रहे हैं, नोट्स भी बना रहे हैं ना, तो प्लीज़ मेक इट इन अ प्लेन A4 साइज शीट ऑफ पेपर. अल्टीमेटली वी हैव टू राइट आंसर्स, वहाँ पे प्लेन शीट मिलेगा, कोई रूल पेजेस नहीं रहने वाले हैं. सो वाई नॉट स्टार्ट फ्रॉम द डे वी आर मेकिंग नोट्स. मेक योर नोट्स इन लूज शीट्स ऑफ पेपर. उससे एक और फ़ायदा है, कोई भी चीज़, जैसे कोई एक टॉपिक आपको मिल रहा है अभी न्यूज़पेपर में, हो सकता है 10 days आफ्टर दैट यू अगेन गेट एन आर्टिकल ऑन द सेम, राइट? सो यू कैन एक यू मेक नोट्स एंड देन यू मेक एडिशन टू द सेम टॉपिक ऑन अनदर पेज एंड यू अटैच द थिंग्स टुगेदर. ऐसे करके द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ योर नोट्स विल बी बेटर एंड अंडरस्टैंडिंग भी आपकी उससे एनहेंस होगी. सो ट्राई एंड मेक योर नोट्स ऑन प्लेन A4 साइज शीट ऑफ पेपर, राइट? नेक्स्ट थिंग विच आई टॉक अबाउट इज कि मैंने एक अपनी छोटी सी डायरी, एक डेटा बुक टाइप की बनाई थी. कई बार वेन एवर वी रीड न्यूज़पेपर्स, वी कम अक्रॉस सम फैक्ट्स, जैसे कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुआ, उसमें फाउंड आउट कि चलिए 38% जो चिल्ड्रन हैं इंडिया के, दे आर स्टंटेड, मालनरिश्ड हैं. ऐसा कुछ डेटा कभी भी आपको मिल सकता है न्यूज़पेपर में. समटाइम्स यू गेट कि पार्लियामेंट में इस बार इतना अटेंडेंस रहा है. कई बार यू गेट कि यू नो देयर इज दिस वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम विच इज़ कमिंग आउट विद सम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स एंड द गवर्नमेंट इज ऑल्सो पेइंग अटेंशन ऑन इट.
तो ऐसा कुछ भी, इफ यू गेट अ रैंकिंग, इफ यू गेट अ फैक्ट, कोई भी डेटा आपको मिलता है, आप इसको अलग से अपने पास नोट डाउन कर सकते हैं. आई नोटेड इट डाउन सेपरेटली. और उससे होता क्या है, दो चीज़ें होती हैं. एक तो डायरेक्टली प्रिलिम्स में यू कैन गेट सम क्वेश्चंस. मेरे ही नोट से मुझे एक क्वेश्चन आया. और क्या होता है, जब अपने नोट से अपने आप को एक सवाल मिलता है ना प्रिलिम्स के उस दिन, बड़ा मज़ा आता है. तो एक था कि लॉ, आई एम अनएबल टू रिकलेक्ट इंडेक्स ऑफ लॉ वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट, उसका आंसर था आई एम अनएबल टू रिकलेक्ट एग्जैक्टली. तो एक इंडेक्स आता है जो एक कोई ऑर्गेनाइजेशन निकालते हैं, दे यू नो दे एनालाइज इट एंड दे टेक आउट दिस इंडेक्स. तो यूपीएससी ने केवल इतना पूछा था कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो इस नाम का इंडेक्स निकालता है, बस इतना बताना है. और कहीं पे कहीं साल में कभी तो भी दे हैव मेंशन, कभी आया होगा, कभी इंडिया में चर्चा हुई होगी, कहीं न्यूज़पेपर में आया होगा. आई जस्ट नोटेड इट डाउन इन माई डेटा बुक एंड फाइनली वो क्वेश्चन आया एंड आई वॉज एबल टू डू इट इन लेस देन 10-20 सेकेंड्स. तो ये आपको कॉन्फिडेंस तब भी आएगा जब आप लग करके न्यूज़पेपर्स पढ़ेंगे, उनके खुद के नोट्स बनाएंगे, कंपाइलेशन से उसको रिवाइज करेंगे और पैक कर लेंगे. तो काफ़ी सारी चीज़ें आपकी कवर होंगी. और एक और चीज़ बोलूँगी कि कोई भी चीज़ आप जब पढ़ रहे हैं तो उसको अलग अलग उसके एस्पेक्ट्स कवर करने की कोशिश कीजिए. मैं ये एग्जाम्पल पहले भी दे चुकी हूँ, फिर से दूंगी. जैसे आपको एक न्यूज़ मिली कहीं पे कि पिग्मी हॉग नाम का देयर इज एन एनिमल विच इज़ बीइंग कैप्चर्ड समवेयर और एनी अदर एनिमल. नाउ ईदर यू कैन डू, यू कैन गो टू द एनवायरमेंट सेक्शन ऑफ योर नोट्स, वहाँ पे नोट कर लिया पिग्मी हॉग इज बीइंग कैप्चर्ड, डन, खत्म. या फिर आप थोड़ा क्यूरियोसिटी अपनी डेवलप करो, पता करो इंटरनेट पे गूगल करके, फाइंड आउट व्हाट दिस पिग्मी हॉग इज एग्जैक्टली, वेयर इज इट फाउंड इन इंडिया, विच इज़ द नेशनल पार्क जहाँ पे ये पाया जाता है. अच्छा, वहाँ पे है, उस स्टेट में है, तो और कौन से एनिमल्स हैं जो उस नेशनल पार्क में हमें देखने को मिल सकते हैं, व्हाट इज़ द IUCN स्टेटस ऑफ दैट एनिमल. ऐसे करके कोई भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं उसको कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ने की कोशिश कीजिए. आप बता नहीं सकते कि UPSC किस सेक्शन में उसको पिक करके आपको पूछ लें. ऐसा आप अगर एनालाइज करेंगे अपने पेपर्स तो यू विल कम टू नो, कई बार ऐसे टॉपिक्स हैं जो जनरल स्टडीज पेपर 2 में भी हैं, 3 में भी हैं, पर अगर 2 में पूछ रहे हैं तो उसको अलग तरीके से आंसर करना है और 3 में पूछ रहे हैं तो अलग तरीके से आंसर करना है. तो वो आपको तभी पता चलेगा जब आप एक मल्टी डायमेंशनल एस्पेक्ट से पढ़ाई करेंगे, एंड दैट विल हैपन व्हेन यू प्रॉपरली मेक योर नोट्स एंड अंडरस्टैंड द इश्यूज टू द फुलेस्ट, राइट. नेक्स्ट थिंग विच आई विल टेक यू थ्रू इज माई टिपिकल स्टडी डे. कई बार ऐसा होता है कि रूटीन नहीं पता होता है, वेयर डू वी स्टार्ट, हाउ डू वी मेक अ रूटीन, यू नो, हाउ डू वी डू इट. तो आई, मोस्ट ऑफ माई प्रेपरेशन डेज वर अलॉन्ग विथ माई कॉलेज एंड आई कम्प्लीटेड माई ग्रेजुएशन फ्रॉम लक्ष्मी नारायण कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी एंड आई ग्रेजुएटेड लास्ट ईयर इन केमिकल इंजीनियरिंग. सो कई बार मोस्ट ऑफ माई प्रेपरेशन वॉज विद द कॉलेज, सो आई हैड टू कम होम एट 5. उसके बाद जितना टाइम मैं निकाल पाती थी, या कॉलेज में ड्यूरिंग द क्लासेस इफ आई यूज्ड टू गेट टाइम, वहाँ पे न्यूज़पेपर्स पढ़ लेना, कहीं से भी करके. देखिए, आपको टाइम स्क्वीज आउट करके निकालना है. सिंपल सी बात यह है, अगर आपने ये डिसाइड किया है कि यू हैव टू क्रैक सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, तो यू हैव टू क्रैक इट. आपके पास 1000 बहाने आ जाएंगे ये बताने के लिए कि मैं थक जाता हूँ, आई गो टू द कॉलेज, समबडी एल्स इज टीचिंग समथिंग, देन आई गेट अ 15 मिनट्स ब्रेक बट आई गेट रियली टायर्ड. यू विल गेट पीपल टेलिंग यू कि नहीं हो सकता है, यहाँ से तो कुछ भी नहीं हो सकता. यू विल गेट थाउजेंड्स ऑफ रीजन टू नॉट डू इट, बट स्टिल एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू फाइंड आउट वन सिंगल रीजन जो आपको पुश करेगा कि नहीं, रिगार्डलेस ऑफ दीज डिफिकल्टीज आई विल डू इट. तो वो रीज़न आप ढूंढिए. मेरा रूटीन काफ़ी वेरी करता था. अगर एक पूरा दिन ले लीजिए, मान लीजिए संडे है या छुट्टी है या घर पर हैं, तो आई टू स्टार्ट विद द न्यूज़पेपर्स. डेढ़ एक दो घंटा आप दे सकते हैं उसको, अच्छे से नोट्स उसके बना सकते हैं. उसके बाद कोई भी एक स्टैटिक पोर्शन आपने मान लीजिए पिक किया है, तो मान लीजिए आप पॉलिटी का पढ़ रहे हैं कि सेंटर स्टेट रिलेशंस कैसे होते हैं, वो चैप्टर आप पिक कर रहे हैं, तो अपने पास आप एक 2 से 3 आवर्स का एक स्लॉट बनाइए. देखिए, हमारा ब्रेन एक लिमिटेड उसकी कैपेसिटी होती है कि उतने टाइम तक इट कैन फोकस, उसके बियॉन्ड इट कैन नॉट, इट नीड्स अ ब्रेक. सो अंडरस्टैंड दैट लिमिटेशन ऑफ योर बॉडी, ऑफ योर ह्यूमन ब्रेन. कई बार आई यूज़ टू ओनली कॉन्सेंट्रेट फॉर 25 मिनट्स, बस 25 मिनट्स पढ़ती थी, देन आई यूज़ टू फ्लाई अवे, कहीं अटेंशन चला जाता था. ऐसा भी होता है, कई बार पीपल आर ओनली एबल टू कॉन्सेंट्रेट 15-20 मिनट्स. तो उतने ही स्लॉट्स रखिए, स्टार्ट फ्रॉम 25 मिनट्स, स्टार्ट फ्रॉम अ डेडिकेटेड स्लॉट ऑफ 40 मिनट्स कि येस, मेरा ये क्लॉक देख लिया, इतना ही मैं पढ़ूंगी और इतने में इतने पेजेस आई विल कवर.
कुछ भी करके आपको अपने दिमाग को ट्रेन करना है उतने देर तक फोकस रखने के लिए, ताकि ऑल दैट इन्फॉर्मेशन यू आर एबल टू गेट इन टू योर हेड. सो मेक सच स्लॉट्स. आई यूज टू कवर वन स्टैटिक पार्ट, कोई भी एक चैप्टर वहाँ पे कवर किया, एंड एट द एंड ऑफ माई प्रिपरेशन डे व्हेन आई हैड टू सम अप कि हाँ हो गया, तो उस टाइम पे आई यूज टू राइट वन और टू आंसर्स एवरी सिंगल डे. एंड यू हैव अ लॉट ऑफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स वेयर यू गेट अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस जो करंट अफेयर्स से रिलेटेड दे पुट अप ऑन द इंटरनेट. वहाँ से यू कैन टेक इट, सी दोज क्वेश्चन, ट्राई टू राइट द आंसर्स टू दोज क्वेश्चन. जब आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस हर दिन करते हैं, तो देखिए यू नो इनिशियली वी डोंट राइट गुड आंसर्स, वी राइट वेरी बैड आंसर्स. सो राइट बैड आंसर्स, डोंट हैव दैट इनर्शिया, जस्ट स्टार्ट राइटिंग. I'll come again when I am coming to the attempting the paper part. I'll stress how important is the mains examination and how important it was for me in my scores as well. I'll take you through that. But abhi I'll tell you ki one or two answers per day please write. After that, kai baar again I'll go to online kyunki online sources I have followed a lot. And the reason yahan pe I'm standing is a lot because internet has helped me learn a lot of things. So a lot of websites will give you questions on a daily basis. 5 to 6 questions on current affairs or on static part, MCQ they'll give it. Solve that there. I used to solve 5 to 6 questions. Ek do answers mains ke likh liye ho gaya. Bas. Utna revision pure din ka ho gaya and that is enough. Jaise sir was saying 5 to 6 hours, lekin 5 to 6 hours dedicated wale 6 hours. Hamari Bhopal mein specially, you know, recently I'm coming across this trend while I also was studying that people go to the library. How many of you go to the library to study? Just tell me, I mean, I'm just trying to get it. Okay, so people go to the library to study. And yes, because sometimes hamare ghar pe wo mahol nahi hota hai. Kai baar we don't get that atmosphere ghar pe ki padh le. Ya sometimes you're from some other city, you're coming here to study. So in case mein you have to go to another place. But what I've also came across, ki there people spend about 12 to 14 hours of their day just sitting there. बट एग्जैक्टली आपका आउटपुट कितना निकल रहा है आप अपने आप से ज़रूर पूछिएगा. इस एग्जामिनेशन में इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट दैट यू सिट फॉर मेनी आवर्स विद द बुक्स विद द पेपर्स विद योर पेन्स एंड पेपर्स. इम्पॉर्टेंट ये है कि जितने भी आवर्स आप डेडिकेट कर रहे हैं, वट एवर आवर्स यू आर डेडिकेटिंग टू द स्टडी, यू आर एबल टू गेट द मैक्सिमम आउटपुट आउट ऑफ इट. तो वेर एवर यू आर गोइंग प्लीज यूटिलाइज योर टाइम टू द फुलेस्ट. स्टडी ईच एंड एवरी एस्पेक्ट पर एक टाइम टेबल बनाइए. Yes, coming to the timetable and the planning part, whenever you're about to sleep, don't ever sleep without planning your other day. This is specially true while we are studying. Kai baar aisa hota hai, we wake up with a lot of energy ki, you know, aaj to will be the best day of our study, we'll study everything, jo bhi socha hai kar lenge. But exactly humne socha nahi hota hai. Hume pata hi nahi rehta hai ki padhna kya hai. Kaun sa topic shuru karna hai, kaun sa subject pakadna hai. 2 hours, 3 hours हमारे इसी कंटेम्पलेशन में चले जाते हैं. वी कीप कंटेम्पलेटिंग कि एग्जैक्टली वॉट शुड वी स्टार्ट टूडे दिस और दैट, एंड दैट वेस्ट आर टाइम, एनर्जी भी डाउन हो जाती है. फिर वट एवर वी स्टडी वी आर अनेबल टू डेवलप इंटरेस्ट इन टू इट. सो इट्स वे बेटर कि बिफोर यू स्लीप इट विल जस्ट टेक 10 मिनट्स, प्लान योर स्टडी डे द अदर डे. वट एवर टॉपिक्स यू आर गोइंग टू कवर, वट एवर टाइम यू आर गोइंग टू गिव इट टू इट, प्लीज प्लान इट 1 डे बिफोर. Then when you wake up the other morning, you will have a plan in front of you which will tell you, yes, these are the topics which I can read and this is something which I can do. So wo mind mein wo confusion jo hai, that also will not be there. So I took you through the typical study day, static portion, yes. Another thing which I'll also cover is the, a lot of people have this question ki optional subject kya hona chahiye hamara? What optional should we take? क्या करें क्या नहीं करें. तो भोपाल में देर इज अ लैक ऑफ गाइडेंस विथ रिगार्ड टू ऑप्शनल्स एंड अ लॉट ऑफ पीपल मूव टू दिल्ली फॉर द सेक ऑफ ऑप्शनल्स ओनली. पर आई डिड नॉट हैव दैट ऑप्शन. तो आई हैड कन्फ्यूजन इन 2-3 सब्जेक्ट्स. मुझे पॉलिटिकल साइंस अच्छा लगता था एंड सोशियोलॉजी वॉज समथिंग विच आई फेल्ट की इंटरेस्टिंग है. सो वॉट आई डिड, आई बॉट द बुक्स ऑफ बोथ द सब्जेक्ट्स एंड आई रेड दम फॉर 1 वीक. जो भी बेसिक सब्जेक्ट के बुक्स हैं, वेदर इट इज NCERTs और देयर बी 1 स्टैंडर्ड बुक ऑफ दैट सब्जेक्ट, बाय इट, रीड इट फॉर 1 वीक. यू विल गेट टू नो कि किसके साथ आप सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हो. ऑप्शनल इज वन एरिया. 500 मार्क्स हमारे वहाँ से आ रहे हैं. इट्स अ बिग गेम. इफ यू आर एबल टू
pull marks from your optional, you will, you know, you will feature in the list with a good rank. So optional ko sahi pakadna hai, aur agar ek baar jo optional aapne pakad liya hai, to uspe confusion create nahi karna hai ki, you know, a lot of us, we have lack of information, sochte, you know, pata nahi, this is not scoring, many people don't take it, ya fir we take some optional which everybody is taking. Ultimately, you have to choose that optional which you find interesting. Jo aapko interesting lagta hai, wo aapko choose karna hai. Mujhe sociology interesting laga. Fir jo bhi books, jaise Tanvi Sontial ma'am thi, she had a, unka book list online dala hua tha. Unki book list maine refer ki. Koi test series hoti hai, wahan pe they refer books. Wahan se maine books pata kiye. Then I made my notes from it. Usko fir answer writing kiya. And then I was able to understand. Yahan pe I also joined the optional test series for sociology. I was able to understand my mistakes, ki answers mein exactly main kya dikkat kar rahi hu. To wo cheez aap kar sakte ho. Optional ko is tarike se you can select and study about it. Ab about 3 to 4 months lagte hain on a general level kisi optional ko padhne ke liye. Sociology ko specially main kahungi kafi dynamic hai. It, you know, issues in the politics, issues related to caste, related to women, they keep coming up in the newspapers and they can, you know, enrich your answers as well. So dynamic portion kafi tha mere optional mein, which I was able to cover from the newspapers and other magazines. So that's how I covered it. So this I took you through the study part. Let's go to the planning part. Ki micro or macro planning, I will tell you ki planning equally important hai study ke saath. Hum kaun sa books padh rahe hain, kaun sa material padh rahe hain, that is okay, important. But planning bhi utni hi zaruri hai. तो अपने दिमाग में एक ब्रॉड विजन रखिए कि मैं इतने टाइम में ये चीज़ कवर कर लूँगा या लूँगी. फॉर एग्जाम्पल, यू वन ईयर टू प्रिपेयर, ठीक है, वन एंड हाफ ईयर इज सफिशियंट टाइम टू स्टार्ट एंड यू नो डू गेट इन टू दिस. सो वाइल यू आर स्टार्टिंग, वॉट यू कैन डू इज यू कैन फर्स्ट प्रिपेयर एंड स्टार्ट फ्रॉम योर ऑप्शनल सब्जेक्ट. दिस इज समथिंग कि जैसे एक और चीज़ बोलना चाहूँगी, माई एंटायर प्रेपरेशन आई फोकस्ड लार्जली ऑन द मेन्स एग्जामिनेशन. पूरा जो प्रिपरेशन था वो मेन्स ओरिएंटेड था शुरू में, और शुरू में वैसा ही होना चाहिए. तो आप देखेंगे, अगर इफ़ यू गो टू द सिलेबस, यू विल फाइंड आउट कि प्रिलिम्स में जो भी पूछा जाता है, वट एवर इज देयर इन द प्रिलिम्स इज देयर इन द मेन्स एज वेल, बट देर आर एडिशनल टॉपिक्स इन द मेन्स विच वी हैव टू स्टडी. सो पहले ही हमें वो टॉपिक्स कवर करने हैं इन द इनिशियल फेज ऑफ आर प्रेपरेशन. सो यू कैन गो विद द बेसिक सब्जेक्ट्स. बेसिक आप सब्जेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं, उसके बाद ऑप्शनल पकड़ सकते हैं. उसके बाद कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो केवल मेंस में ही आते हैं, लाइक वी हैव द एथिक्स पोर्शन, वी हैव द वर्ल्ड हिस्ट्री पोर्शन ऑफ जनरल स्टडीज पेपर वन. ऐसे कोई बल्कि टॉपिक्स हैं जिनको कवर करने में टाइम लगता है, तो वो टॉपिक्स आप इनिशियल रख सकते हो. ऐसा आप एक ब्रॉड विजन अपना एक बनाइए कि इतने मंथ्स में, इतने वीक्स में ये सब मैं कवर करूँगा. व्हेन यू हैव अ ब्रॉड विजन इन फ्रंट ऑफ यू, देन एक सेंस ऑफ एकम्प्लिशमेंट भी आता है. यू आर एबल टू अंडरस्टैंड, और जब आप वो गोल्स अपने अचीव करते जाते हैं तो आपको एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन भी मिलता है. तो अपने गोल्स आप जब बना रहे हैं, कंटेम्पलेट करके अपना एक प्लानिंग अच्छे से कीजिए. एक साल की कर रहे हैं या 6 महीने की, या एक महीने में कितना कवर करेंगे, वीक्स में ऐसे करके डिवाइड कीजिए. एंड डेली प्लानिंग तो वी हैव टॉक्ड अबाउट. सो हैव अ गुड विजन ऑफ हाउ यू आर गोइंग टू प्रिपेयर एवरीथिंग. सो दिस वाज वन पार्ट, हाउ यू स्टडी, हाउ यू प्लान. अदर एंड वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस एंटायर प्रिपरेशन इज हाउ यू अटेम्प्ट द पेपर. अब आप अटेम्प्ट कर रहे हैं पेपर, तो ऐसे नहीं करना है कि सारी स्टडी अभी कर ली और बस 2 जून 3 जून को जब पेपर होता है प्रिलिम्स का, तभी सबसे पहला पेपर हम अटेम्प्ट करेंगे. या फिर जब सितंबर अक्टूबर में आंसर राइटिंग कर रहे हैं, ओनली देन वी आर गोइंग टू राइट द आंसर. नो, दिस विल नॉट हेल्प यू, दिस विल नॉट रियली हेल्प यू, दिस इज नॉट गोइंग टू टेक यू एनीवेयर. सो व्हाइल यू आर प्रिपेयरिंग, द सेकेंड एंड इक्वली इंपॉर्टेंट पार्ट इज फोकसिंग ऑन अटेम्प्टिंग द पेपर. अब ज़रूरी नहीं है कि आप, जब आप शुरू करते हैं, ऑब्वियसली वी डोंट नो थिंग्स. मार्केट में कई बुक्स अवेलेबल हैं. मान लीजिए आपने हिस्ट्री का पोर्शन उस दिन पढ़ा, उसी दिन उसी टॉपिक के एमसीक्यूज़ आप कवर कर लीजिए, 5 to 6 बस सॉल्व कीजिए. जस्ट फाइंड आउट कि एग्जैक्टली क्या पूछा जा रहा है यूपीएससी उसी टॉपिक से रिलेटेड. तो उसी टाइम आप एक यू विल बी एबल टू गेट एन आइडिया कि प्रिलिम्स में किस तरीके के क्वेश्चन पूछ सकते हैं हमसे. सिमिलरली when it comes to answer writing for mains examination, yeah, I was telling ki I'll stress answer writing,
तो आई विल टेल यू कि मेरे जो मार्क्स हैं अभी ऑप्शनल के, आई विल टेल यू आई गॉट 312 मार्क्स एंड तो उसमें इतने ज़्यादा मतलब अच्छे मार्क्स नहीं है, बहुत से कुछ हाईएस्ट नहीं है. देर आर अदर पीपल हुव स्कोर्ड रियली गुड. दिस इज डिसेंट इनफ कि ठीक है, गॉट अ गुड रैंक. पर्सनैलिटी टेस्ट में आई गॉट 173 मार्क्स. द पीपल अराउंड मी हु आर देयर, अदर एंकर्स अबव मी एंड बिलो मी, हैव गॉट बेटर मार्क्स. दे हैव गॉट अबाउट 195, 180s ऐसे. और प्रिलिम्स एग्जामिनेशन में मेरे मार्क्स 105 थे. तो मुझे मतलब आप समझ रहे हो, 98 कट ऑफ गया है. आई हैड अ डाउट कि 3-4 क्वेश्चंस वो सही नहीं जाते हैं तो एग्जैक्टली मेरा क्या होगा. लेकिन देयर वाज वन फेज ऑफ द प्रिपरेशन वेयर आई वाज वेरी श्योर कि यहाँ पे सच में कुछ गड़बड़ नहीं हो सकती है, एंड दैट वाज द जनरल स्टडीज पोर्शन. एंड आई एम हैप्पी टू टेल यू दैट आई स्कोर्ड 470 मार्क्स, विच इज़ द हाइएस्ट दिस ईयर. तो ये चीज़ इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जनरल स्टडीज़ के जो चार पेपर हैं, दे आर सो इम्पॉर्टेंट एंड दे आर सो वर्केबल. यू कैन रियली वर्क विथ इट एंड यू कैन एंश्योर कि येस यू विल गेट मार्क्स. क्योंकि सिलेबस एक अच्छे से यू हैव गॉट. दिस इज़ द सिलेबस, दीज आर द कीवर्ड्स, यहीं से सवाल आना है. अब आप थोड़ा और अंदर जाएंगे, आप जनरल स्टडीज़ 3 पेपर को पकड़िए एक बार आप घर पर जाइए. प्लीज़ गो होम. लास्ट ईयर का जो पेपर था 2017 का, टेक अ प्रिंट आउट ऑफ दैट एंड कीप अ सिलेबस. I'll tell you, my dear friends, जो सीक्वेंस था ना क्वेश्चंस का, वो भी वैसा सीक्वेंस था जैसा सिलेबस में टॉपिक्स दिए हुए हैं. You'll be surprised to know this. And seriously, there is so much work कि आप उसमें बिल्कुल उसको मास्टर कर सकते हैं, कैप्चर कर सकते हैं. जनरल स्टडीज इज दैट पार्ट, दैट वॉज माई स्ट्रॉन्ग पॉइंट एंड वो उन इसीलिए बना बिकॉज आई फोकस्ड एक्सटेंसिवली ऑन आंसर राइटिंग. आंसर राइटिंग वॉज वन थिंग वेर आई फोकस्ड एंड वन और टू आंसर्स से शुरू किया था. देन 3-4 आंसर्स पर डे आई यूज टू राइट. फिर बिफोर द ईयर, द 2018 का जो ईयर आया उसके पहले जो ईयर था 2017, देर एवरी संडे आई यूज टू राइट टेस्ट. कभी कंप्लीट नहीं कर पाती. समटाइम्स आई वॉज नॉट एबल टू कम्प्लीट द एंटायर पेपर बट आई स्टिल रोट. I told myself कि नहीं, let me go through this entire 3-hour grueling time, which I would have to do in reality sometime when I will give my mains. So don't fear, put yourself through that thing. थोड़ा grueling है पर करिए. उतना अगर आप कर गए सच में, you will be able to do it. और मेरी तरफ से मैं यही कहूँगी कि my thing was on answer writing. Answer writing for mains will really take you places and will ensure that you have your name in the list. आंसर राइटिंग पे एक और थोड़ा और अंदर जाते हैं इसमें. तो वी जनरली हैव दिस फॉर्मैट कि हम वी राइट एन इंट्रोडक्शन, देन वी राइट अ बॉडी एंड देन अ कंक्लूजन. दिस इज़ वेरी यूजुअल विच वी टॉक अबाउट. आंसर राइटिंग का एक बेसिक आप फंडा समझिए कि जो आपका एग्जाम चेक कर रहा है, कॉपी चेक कर रहा है, जो आप वट एवर हुएवर इज योर एग्जामिनर, ही हैज़ अ लॉट ऑफ कॉपीज टू चेक दैट डे. हो सकता है ही हैज़ अ गुड बंडल ऑफ 15-20 कॉपीज टू चेक दैट डे. For him, your answer copy is nothing than just a bundle of papers, 50 papers, just that. But for us, our answer writing copy is every second of hard work that we have put in at our home, wherever we are studying. So, us ek paper ko, ek A4 size sheet ko, aapko differentiate karna hai ki how do you stand out from the crowd? Kaise aap half aur ek mark extra steal kar sakte ho examiner se, ek particular answer ke liye. आप एक बात समझिएगा, मेरे फाइनल लिस्ट में 1068 मार्क्स आए हैं. मेरे बाद 3 या 4 लोगों के 1067 मार्क्स आए हैं. एक एक मार्क पे देर इज सो मच कॉम्पिटिशन, देर इज कट थ्रोट कॉम्पिटिशन. तो मार्क्स खींचने की मैं बात कर रही थी, आंसर्स में कुछ भी ऐसे करके हमें कुछ अलग करना है कि हमारी कॉपी जब व्हेन एग्जामिनर इज चेकिंग ही गेट्स टू फाइंड आउट कि येस एक ये पॉइंट मुझे लग रहा है कि थोड़ा हाफ मार्क एक्स्ट्रा डिजर्व करता है. उसके लिए कुछ मैंने ऐसे डिवाइस किए, 10 चीज़ें आई रोट कि नहीं दिस इज समथिंग एंड आई मेड अ चेकलिस्ट कि इन माय आंसर एटलीस्ट 2-3 थिंग्स मैं इन चीज़ों के लिखूंगी इन ऑर्डर टू सब्सटैंशिएट माय पॉइंट. दैट कैन बी अ गुड डेफिनेशन टू स्टार्ट विद, सम इंटरेस्टिंग सेंटेंस समवेयर कहीं न्यूज़पेपर में हम पढ़ लेते हैं, वो उससे शुरू कर सकते हो. कई बार यू हैव सम फैक्ट्स, जैसे आई वॉज टेलिंग कि हम फैक्ट्स पढ़ते हैं, उन फैक्ट्स को आप लिख सकते हो इन ऑर्डर टू सब्सटैंशिएट योर आर्ग्यूमेंट. दैट इज़ वन. देन कई बार यू हैव इंटरनेशनल रिपोर्ट विच इज़ कमिंग आउट,
कि दिस ऑर्गेनाइजेशन हैज डन दिस स्टडी दैट यू कैन राइट इन योर आंसर्स. इन द पॉलिटी सेक्शन वी कैन राइट जजमेंट्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट कि ये जजमेंट रहा है सुप्रीम कोर्ट का ये व्यू पॉइंट रहा है दैट हैज बिन देयर दिस यू कैन यूज नाउ डेज और आई लर्नड इट फ्रॉम टॉपर्स हु वर देयर अर्लियर दैन मी. आई यूज टू सी देयर कॉपीज आई यूज टू वॉच देयर वीडियोज. So they stressed on the fact you can make some or the other flow chart in your answers. That I tried to develop. Koi bhi cheez, if I could express in a diagrammatic form, that I devised for myself. That you can do. Kuch aisa bana sakte hain. India ka map aap bahut acche se use kar sakte hain. Aap agar 10 to 15 seconds mein you are able to draw the Indian map, thoda sa acche se, neatly, that you can use in multiple places. I'll tell you one example where I used it. एक जनरल स्टडीज में एक क्वेश्चन था दे आस्क्ड कि व्हाट आर वेटलैंड्स रिलेटेड टू इट एंड लास्ट में एक सेकंड क्वेश्चन था सब पार्ट था वेयर दे हैड आस्क्ड कि जस्ट टेल अस द नेम ऑफ टू वेटलैंड्स इन द कंट्री. सो ईदर यू कुड जस्ट राइट द नेम्स ऑफ टू वेटलैंड्स एंड क्योंकि आई वॉज गुड कि चलो आई कुड ड्रॉ द मैप आई क्विकली ड्रू द मैप देयर मेड अ बॉक्स एंड रोट द नेम्स ऑफ टू वेटलैंड्स एग्जैक्टली वेयर इट इन रफली वेयर इट वुड बी. So Bhopal mein there's this Bhoj wetland and this Dipor Bil in Assam. Aise karke I wrote. There are other wetlands. So kuch bhi karke, what I'm trying to tell you is, you have to, present your answers in a better manner. You have to work on the presentation part as well. Utna hi jitna hum study part pe focus kar rahe hain. Isiliye I divided the entire thing ki study to we are doing, we are reading books, we are reading material. But before you give the actual exam, you also have to put yourself through the part of attempting the paper, whether it is preliminary exam or mains examination. So mains mein I focused extensively on writing. Preliminary pe aati hun thoda sa. Always when I used to give the mock tests, I only used to get about 90 to 110 marks. Kabhi bhi mere isse zyada marks nahi aate the. So I was really fearful ki kya hoga, itna hi range aata hai cutoff ka, usme hi I am kar rahi hun. I tried a lot. नेगेटिव्स हो जाते थे कई बार. तो नेगेटिव्स का ये करिए आप, कई बार हम क्या करते हैं, बहुत सारी एनर्जी पेपर को टेस्ट को अटेम्प्ट करने में दे देते हैं पर टेस्ट का एनालिसिस नहीं करते हैं एंड टेस्ट एनालिसिस इज मोर इम्पॉर्टेंट देन गिविंग द टेस्ट. सो वट एवर टेस्ट यू आर गिविंग, इफ यू आर गिविंग 2 hours फॉर द टेस्ट, गिव 3 hours टू द एनालिसिस. टेक ईच एंड एवरी क्वेश्चन जो आपने छोड़ा है, पता कीजिए आपने क्यों छोड़ा है. नॉलेज गैप था, रिस्क नहीं लेना चाह रहे थे, क्या दिक्कत आ गई, क्यों छोड़ दिया. And if you have made, attempted a question and that has gone wrong, why it has gone wrong, us pe bhi work out kijiye. Analysis of the test, especially in prelims, is very important. Because I will tell you, jo heat hota hai na June ka, aur jo sarkari school mein aapko exam dena padega, you never know aapki desk kitni choti hogi aur aap kis condition mein wo 2-4 ghante bita rahe honge. आपके दिमाग को बस ऐसे कर देना है कि बस कुछ नहीं चाहिए, जस्ट दिस पेपर, जस्ट मी एंड माय पेन. तो उस लेवल का फोकस अचीव करने के लिए आपको उसके लिए प्रैक्टिस उतनी ही करनी पड़ेगी. प्रिलिमिनरी एग्जाम में जैसे सर वाज आल्सो सेइंग कि इट इज़ अ, इट इज़ लाइक एन एलिमिनेशन प्रोसेस. इट्स नॉट मच अबाउट नोइंग कि वॉट यू नो, बट इट्स अबाउट कटिंग ऑफ दोज पीपल हु आर नॉट मच सीरियस अबाउट दिस एग्जाम. एंड एंड ऑफ द डे फॉर मी इट वॉज दोज 3-4 क्वेश्चंस which made me, eligible for writing my mains. So please work equally on your prelims. Maine February se, I completely oriented my preparation towards June ka prelims, which was there. Last year it was on 3rd of June. From February when the budget came, I read the budget. And after that, I oriented my entire preparation for preliminary exams. You can start with 10-20 questions per day of specific topics. Then you can go on to attempting part tests of one entire area. कोई एक पॉलिटी का, कभी इकोनॉमी का, ऐसे करके टेस्ट कीजिए एंड फिर फाइंड आउट कि एग्जैक्टली वेयर इज द एरिया जहाँ पे मेरी वीकनेस है. फाइंड आउट बोथ योर स्ट्रेंथ एज वेल एज योर वीकनेस. वीकनेस पे थोड़ा काम करना है, पर अगर आप समझ चुके हैं कि इसमें काम अब नहीं हो सकता है तो अब स्ट्रेंथ पे भी काम कीजिए. Prelims and attempting the questions is a healthy mix of questions which you know correct and which you know can be correct.
थोड़े ऐसे भी एरियाज आएंगे व्हेन इट विल बी डाइसी, व्हेन यू थिंक कि है कि नहीं है, अटेम्प्ट करूँ कि नहीं करूँ, कितना परसेंटेज लग रहा है. सो ऑल दिस प्रैक्टिस विल कम व्हेन यू अटेम्प्टिंग द पेपर. एग्जाम हॉल में जाके नहीं डिसाइड करना है कि कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने वाले हैं या क्या करने वाले हैं, क्या स्ट्रैटेजी रहने वाली है. दैट इज समथिंग विच यू विल डू बिफोर एट योर होम वेर एवर यू आर स्टडींग. सो दिस फोकस यू कीप ऑन अटेम्प्टिंग द पेपर ऑल्सो. दिस वॉज द सेकेंड पार्ट आई वॉज टेलिंग यू. एंड फाइनली there's this last thing which I want to cover here, which is ki how do you manage with your, if you are studying. Acha, how many of you are in college right now? I'll say most of you. Okay, so how do you prepare with the college? I came across with a lot of toppers, and some of them had started preparing in the third or fourth year of their graduation. That was the time when they had decided ki nahi, this is the path jahan pe mujhe jana hai. So if you have decided to ki whatever graduation I am doing, this is not something where I am going to go or get a professional career, I'll be going into civil service. If you have finally decided, to apne dimag mein prioritize kar lijiye ki exactly mere life mein college ke exam ke marks important hai ya UPSC mein mera selection important hai. अब आपको एक और एग्जांपल देती हूँ. सेकेंड ईयर में मैंने प्रिपरेशन नहीं शुरू की थी, तो मैंने इंजीनियरिंग की है, तो ऐसा रहता है सीजीपीए बनता है, राइट? एंड इन ऑल ग्रेजुएशन वी हैव अ सीजीपीए ओवरऑल. सो फॉर फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर आई स्टडीड हेवीली फॉर माय कॉलेज. आई गॉट द हाईएस्ट मार्क्स इन माय यूनिवर्सिटी इन सेकेंड ईयर. अच्छे से स्कॉलरशिप गुड सब कंप्लीट कर लिया. उसके बाद आई डिसाइडेड कि नहीं, दिस इज नॉट द एरिया. केमिकल इंजीनियरिंग इज नॉट समथिंग आई एम गोइंग टू परस्यू. और मेरे साथ दिक्कत ये भी थी, केमिकल इंजीनियरिंग इज नॉट एन ऑप्शनल फॉर सिविल सर्विस. आई हैड टू चूज समथिंग एल्स. सो उसका इंपॉर्टेंस और कम होता गया. उस केस में प्रिपेयरिंग विद द कॉलेज में मुझे केवल एक चीज ने हेल्प किया है, एंड दैट इज ओनली प्लानिंग. वेन एवर द कॉलेज एग्जामिनेशन यूज टू कम, देखिए कोई भी ग्रेजुएशन आप कर रहे हो, वेदर इट इज इंजीनियरिंग और ह्यूमैनिटीज, ह्यूमैनिटीज में तो चलिए 12 बजे छुट्टी हो जाती है, वी हैव टू बी देयर टिल 5. Whatever you are doing, my dear friends, आप time squeeze out कर सकते हैं अगर आप अपने दिमाग को convince करते हैं तो. I was telling about planning. तो जब भी there were semester exams, 1.5 months before, I used to divide my days. 5 subjects होते हैं, 5 units आते हैं, 25 days I used to divide, and I used to study. उतना ही एक छोटे से time में I used to cover that subject. उससे क्या हुआ, आई वॉज एबल टू परफॉर्म वेल इन माई ग्रेजुएशन एज वेल, एंड बाकी का टाइम आई वॉज स्पेंडिंग फॉर स्टडिंग फॉर सिविल सर्विस. तो ऐसा करके प्लानिंग आपको अच्छे से करनी होगी कि एग्जैक्टली दिमाग को कन्विंस करना होगा, और टाइम निकालना पड़ेगा कहीं से भी. मेरे कॉलेज से और घर में इट टेक्स अबाउट 1/2 आवर टू गो. तो उस 1/2 आवर इन द बस आई यूज टू रीड द न्यूज़ पेपर, आधा न्यूज़ पेपर वाइल गोइंग टू द कॉलेज एंड हाफ न्यूज़ पेपर वाइल कमिंग बैक फ्रॉम द कॉलेज. फिर कहीं पे कॉलेज में 15-20 मिनट्स के कहीं भी जहाँ ब्रेक्स मिलते थे, वहाँ पे कुछ आर्टिकल्स पढ़ लिए, कुछ कहीं से स्क्वीज आउट कर लिया. ऐसा करके आपको टाइम निकालना पड़ेगा. व्हाई आई एम टेलिंग यू ये स्पेशल पॉइंट इसलिए क्यों बोल रही हूँ कि ग्रेजुएशन के साथ करना, क्या होता है ना, जब आप एक कॉलेज में होते हैं, एक यूनिवर्सिटी का पार्ट होते हैं, एक काइंड ऑफ सिक्योरिटी होती है आपके माइंड में, बैक ऑफ द माइंड, कि आई एम स्टडीइंग, आई एम अ पार्ट ऑफ दिस. जब हम वो छोड़ देते हैं कॉलेज और इंस्टीट्यूशन, वी go into a world of immense opportunities and immense fears and doubts as well. Graduation ho jayega, bahut sare pressures come up on our heads, equally for girls and for boys. So wo pressure thoda thoda badhta jayega jaise jaise aap us college se niklenge, aur age aapki badhegi. College is the time jo ek perfect security hoti hai, and if you've really decided you are into civil service preparation, so seriously aap in years ko lijiye. माई पर्सनल एग्जाम्पल एक फेलियर का, वो भी आई वुड लाइक टू कोट हियर, कि रिगार्डलेस ऑफ वे यू कम फ्रॉम, यू नो आई हैव अ लॉट ऑफ पीपल हु विल बी माई बैचमेट्स हु आर फ्रॉम IITs, फ्रॉम NITs, फ्रॉम प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस ऑफ दिस कंट्री एंड अब्रॉड, बट आई डिड माई ग्रेजुएशन फ्रॉम प्राइवेट कॉलेज हियर इन भोपाल. सो इट वॉज 12th स्टैंडर्ड एंड आई स्कोर्ड गुड इन 12th, बट आई गेव द JEE एग्जाम एंड आई कुड नॉट इवन क्वालिफाई द JEE मेन्स. I could not even write the JEE advanced. At that moment, I felt my life was over, dejected. Hota hai na JEE mein matlab IIT nahi mila, NIT nahi mila, everything aisa ek atmosphere hai aajkal ki we feel nothing is
कुछ नहीं हो पाएगा. दैट फैक्टर हैड कम. फिर आई गॉट एडमिशन टू दिस कॉलेज एंड इट टर्न्ड आउट टू बी अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज फॉर मी. सो यू नेवर नो वेयर डेस्टिनी टेक्स यू. अगर आप फेलियर कभी टेस्ट करते हैं लाइफ में तो आप इस बात को समझिए दैट फेलियर इज एन अपॉर्चुनिटी. एक चैलेंज की तरह उसे लीजिए और आगे बढ़िए. Wherever you are while you are graduating, that is the best time where you can start. Even if you have graduated, the best time is today. You know, there's one, again, one last thing will I'll tell you before I sum up. Kabhi bhi ye soch ke exam ka attempt mat dijiyega ki main dekhta hu exam kaisa hai. Aapko main cheez bata rahi hu, hum abhi yahan pe time spend kar rahe hain 2 ghanta, wahan pe Delhi mein koi baith ke na Lakshmikant nipta raha hai. ये चीज की आप रियलाइजेशन हमेशा रखो. वो एक फियर दिमाग में रख दो कि वहां पे कोई है जो पढ़ाई कर रहा है यहाँ पे अगर मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूं तो. और आपका जो नेक्स्ट अटेम्प्ट होगा वो आपका बेस्ट अटेम्प्ट होना चाहिए. इस एग्जाम को ऐसे मत दीजिए कि मैं लेके देखता हूँ कैसे सवाल. अगर ये लेके देखना ही है तो बस प्रिंट करा के घर पे दे दो यार प्लीज. डोंट वेस्ट योर अटेम्प्ट फॉर इट. आई टोल्ड माई सेल्फ दिस वॉज माई फर्स्ट अटेम्प्ट एंड दिस इज गोइंग टू बी माई बेस्ट अटेम्प्ट. If you have given your attempts, no problem. Whichever attempt will be your next has to be your best. Utna hi best preparation kijiye, utna hi best try to attempt the questions and keep working hard every single day. I am from the place which you belong to. I was the same. I failed to qualify some other competitive exam, but I am again standing in front of you here right now. So if I can do it, you can do it too, regardless of where you start from, regardless of what you are. Just tell yourself that if I have decided, I will make it, and next attempt is going to be my best. Give your best and forget the rest. And be positive. Hang around with very positive people only. Only ek aur laga rahi hu. We keep hearing, na? Positive people ke saath rehna chahiye. They motivate us, they keep us, they give us, they take us far. I'll say hang around with positive people only. Mera mind aisa tha, I went to a coaching institute sir, yahan pe Bhopal mein, and they told me ki, acha you are in third year, koi zarurat nahi, you don't have to start right now. Acha UPSC, kyun UPSC, give MPPSC, pehle wo do, backup ho jayega career ka. Us din I went home and cried like anything. I said, ye halat hai, aisa hoga mere saath. फिर कुछ करके अपने आप को कन्विंस किया कि नहीं यार, इफ़ यू हैव डिसाइडेड फॉर सिविल सर्विस यूपीएससी देना है देन देना है. तो मैंने अपना एक मंत्रा बना लिया कि नेगेटिव पीपल के पास भी नहीं जाना है. इसलिए कोई भी अगर आपको ये कहता है कि आप नहीं कर सकते हैं एंड यू कांट डू इट एंड इट्स डिफिकल्ट, स्टॉप टॉकिंग टू दैट पर्सन. कुछ नहीं बिगड़ेगा सीरियसली. वन एंड हाफ ईयर दो साल होंगे, रिजल्ट के दिन आपको ही वो सबसे पहले फ़ोन करके विश करेंगे. आई एम टेलिंग यू दिस. इसीलिए हैंग अराउंड विद पॉजिटिव पीपल. स्टिक टू योर पेरेंट्स, दे आर द बेस्ट. दे विल बी देयर विद यू रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट यू आर सिलेक्टेड और नॉट. कीप योर सेल्फ कनेक्टेड टू देम. कोई एक दो फ्रेंड्स होंगे जो हमेशा आपके साथ रहेंगे, उनसे जुड़े रहिए. टीचर्स से हेल्प लीजिए, मेंटर्स से हेल्प लीजिए. जो भी हेल्प आपको जहाँ भी मिलती है उससे लीजिए. और अपना सब कुछ अगर आप इस एग्जाम को टाइम, एनर्जी, फोकस देते हैं, सो देर इज़ नो एनर्जी दैट कैन स्टॉप यू. And you can make it. Again, do your best and forget the rest. Thank you so much. कुछ important बातें बोली. I think very aptly put. I'm sure that जिस situation में सृष्टि आज से maybe 2 साल पहले थी या 3 साल पहले थी, आप लोग भी बहुत सारे उस situation में हैं. And without wasting any time, without wasting getting any negative thoughts, if you really want to do it, most important thing is purpose. Agar aapka purpose clear hai, is examination ko clear karne ka, that will guide you. The only thing which I see with a lot of people is, and what Srushti mentioned, bahut sare log jab start karte hain to sochte hain ki exam dekh ke dekh lete hain, ye bhi ek option hai. Agar aapko purpose clear nahi hai is examination mein, there are high chances of you failing in this examination. आपको पर्पस, ऑब्जेक्टिव ऑफ अपीयरिंग इन दिस एग्जामिनेशन एंड आप क्यों बनना चाहते हैं. क्योंकि अभी सृष्टि आईएएस ऑफिसर बनी है, दिस इज जस्ट द स्टार्ट ऑफ द जर्नी. ये जर्नी का एंड नहीं है, यहां से तो जर्नी स्टार्ट हुई. यहां से चैलेंजेस और आएंगे ज्यादा आगे. सो अगर आपको वो चीज क्लियर नहीं है, आप आईएएस ऑफिसर बन भी जाओगे
तो उसके बाद भी आप काम नहीं कर पाओगे, बिकॉज वहां पर आपको इतना प्रेशर, इतने चैलेंजेस, इतना टेंशन, देयर विल बी सो मेनी थिंग्स. एंड आई ऑल्सो बिलीव दैट ये एग्जामिनेशन बहुत ही अच्छी तरीके से डिजाइंड है एक चीज तो टेस्ट करने के लिए कि आप में पेशेंस और परसिवियरेंस है कि नहीं है. क्योंकि सरकार के अंदर ऐसा होता है कि आप एक इनिशिएटिव लेना चाहेंगे, आपके अराउंड 100 लोग खड़े हो जाएंगे जो आपको वो करने नहीं देंगे. अगर आप में पेशेंस और परसिवियरेंस नहीं है, अपने अंदर सेल्फ बिलीफ नहीं है, दिस एग्जामिनेशन इज वेरी डिफिकल्ट टू क्रैक. नाउ शी इज कवर्ड मोस्ट ऑफ द एस्पेक्ट, बट आई बिलीव आप में से बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस होंगे. वी हैव सम टाइम, वी विल टेक अ फ्यू क्वेश्चंस फ्रॉम यू. प्लीज रेज योर हैंड्स. वी हैव आवर टीम मेंबर्स विद द माइक एंड दे विल कम टू यू एंड यू कैन आस्क योर क्वेश्चन. ऑल्सो जस्ट बिफोर यू स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस, एक रिक्वेस्ट है मेरी, बहुत स्पेसिफिक सवाल मत पूछिएगा कि मेरे को ऐसा हो रहा है, मैं ये चीज नहीं कर पा रही हूं और मैं इस टॉपिक को नहीं समझ पा रही हूं, मैं क्या करूं. जस्ट ट्राई टू थिंक, बिकॉज यहां पे और भी बहुत सारे लोग आए हैं. एवरीवन इज स्पेंडिंग देयर टाइम एंड एवरीवन विल नॉट गेट द अपॉर्चुनिटी टू आस्क द क्वेश्चन. ट्राई टू कीप इट मोर स्पेसिफिक टू द ऑडियंस, जिससे कि सबको उससे भला हो सके. एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चन, प्लीज फील फ्री टू आस्क. टू टेक सोशियोलॉजी एज माय ऑप्शनल, but the same problem is there that we don't have guidance here in Bhopal. So what book list I have got from the YouTube channel video which you have made, but what are the test series and how did you write your answer and then who evaluated it, because mentor is not here to evaluate it. Okay, so when it comes to test IAS, and unka ek video hai, I have provided the link wahan pe bhi, where she explains the art of answer writing of sociology. That was my first video that I ever saw for answer writing, and I had made notes out of that video, and I kept referring to it while I was writing. So refer to that video. Test series I joined here only for the optional, and they provide you with a very good feedback. They check your answers, they give you points, they give you answer copy as well, ki what possible answer could be there, so you can take help from here. Writing practice total zero hai. अब नेक्स्ट प्लान ये है कि या दिल्ली जाके टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया जाए या फिर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज से काम चल सकता है. अगर आपकी राइटिंग प्रैक्टिस आप कह रहे हैं जीरो है, तो टेस्ट सीरीज डायरेक्टली ज्वाइन करने से काम नहीं बनने वाला है. पहले आपको घर पे, आप जहाँ भी रहते हैं, आपको हर रोज 3-4 आंसर लिख के देखने पड़ेंगे. टेस्ट सीरीज आपको एक डिसिप्लिन दे सकता है, एक टाइम टेबल दे सकता है, पर ओनली आप यू विल बी एबल टू बेनिफिट फ्रॉम इट ओनली व्हेन यू हैव अ डिसेंट बेस. अगर आपको पता है कि मैं ऐसे आंसर लिखता हूँ, तो ही आपको कोई गलती बताएगा तो समझ पाओगे. एकदम बिगनर रहेंगे एंड टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेंगे तो हेल्प नहीं करेगा. सो आई वुड रिकमेंड, पहले राइट आंसर्स ऑन योर ओन, स्टार्ट राइटिंग आंसर्स, गिव योर टाइम टू आंसर्स. व्हेन यू अंडरस्टैंड कि क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए, मुझे समझ आने लगा है कि क्या लिखना है, फिर टेक हेल्प फ्रॉम टेस्ट सीरीज. मैम ये कहाँ से पता चलेगा कि स्ट्रक्चर सही है या गलत है? ऑनलाइन बहुत सारी प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ पे ऑल इंडिया लेवल पे पीपल पोस्ट देयर आंसर्स. I also used to do it. फिर कोई आपका चेक करेगा, किसी का आपका, किसी का आप चेक कीजिए, रिव्यू अदर्स आंसर्स, ऐसे कोई ग्रुप बनाइए, कुछ कीजिए, कुछ भी करके देखिए. आपको अपना वे आउट निकालना है. तो बेसिक एक ये है कि फर्स्ट राइट ऑन योर ओन, देन यू कैन जॉइन अ टेस्ट सीरीज. थैंक यू. हाय मैम, शी इज ट्राइंग टू आस्क, जस्ट अ मिनट. Hi ma'am, this is Sonam Lakhani. Ma'am, actually each and every coaching classes is including your photographs in their brochures. पीछे के लाइट ना. So, so ma'am, my question is to you that on which coaching class did you rely? Like actually on which material did you, from any institution did you rely? Because ma'am, this is, we have seen your photographs everywhere. So like this is question. I got your question, sit down. Is it actually on which material? Actually on my own material I relied. That's one. Second thing, देखिए coaching institute facilitate करेगी आपका path. बता देगी ये notes है, ये compilation है, ये हमारा material है, पढ़ना है तो पढ़ लो. पढ़ना आपको है. रही बात multiple coaching की, मैं भोपाल में थी, मैंने बताया आई स्टडीड फ्रॉम हियर. मेरे दिमाग में भूत सवार था. वो मैंने आपको बताया ना कि वहाँ पे कोई लक्ष्मीकांत निपटा रहा होगा, वैसा भूत मेरे दिमाग में था. तो आई सेड कि वहाँ पे उसको जो भी गाइडेंस मिल रहा है, वहाँ पे उसको जो मटेरियल टेस्ट सीरीज मिल रही है, वो मुझे भी यहाँ पे मिलनी चाहिए. सो आई लेफ्ट नो स्टोन अनटर्न्ड. मैंने ये नहीं सोचा कि इस इंस्टीट्यूट से जुड़ी हुई हूँ तो इसी का सारा मटेरियल फॉलो करूँगी. आपने योजना मैगजीन पढ़ी है?
कोई मैगजीन पढ़ने की आवश्यकता नहीं, योजना मैगजीन पढ़िए. आप खोलेंगे उसके सेकंड पेज पे ऋग्वेदा का एक कोट लिखा होता है कि लेट गुड नॉलेज कम फ्रॉम ऑल साइड्स. दिस हैज बीन माय थिंग. आई लेट द गुड नॉलेज कम टू मी फ्रॉम ऑल साइड्स एंड इफ आई हैव टेकन हेल्प फ्रॉम देयर. बस फिर वही बात है. I'll like to just add, give me a second. I'll just add to what Srushti says. See, जब लोग स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन तो पहला क्वेश्चन ना ये होता है कि कौन सा कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें. कोचिंग इंस्टीट्यूट जाने से, ज्वाइन करने से आपने कौन सा कोचिंग इंस्टीट्यूट सेलेक्ट किया है, इस एग्जामिनेशन में सिलेक्शन नहीं होता है. वो जो डिसीजन है वो सिर्फ 1% आपके सिलेक्शन या नॉन सिलेक्शन को अफेक्ट करता है. माय सजेशन विल बी दैट ट्राई टू अडैप्ट. अप्रोच के ऊपर ज्यादा फोकस कीजिए, प्रोसेस पे ज्यादा फोकस कीजिए रैदर देन ट्राइंग टू फोकस ऑन विच कोचिंग इंस्टीट्यूट फॉर ऑप्ट फॉर. मैं इसलिए बात बोल रहा हूं बिकॉज स्टार्टिंग में बहुत सारे स्टूडेंट्स का यही रहता है कि सर, अब मेरे से आके ही लोग पूछते हैं सर हम विजन ज्वाइन कर लें कि नहीं. यार मैं क्यों, अगर मैं हलवाई हूं, मैं अपनी मिठाई बनाता हूं, मैं क्यों मैं मना करूंगा आपको मत खाओ उस हलवाई मिठाई को, राइट? ऑल आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज कि मिठाई जो है ना वो सबकी है मीठी वो, बट एट द एंड ऑफ द डे व्हाट यू वांट टू गेट आउट ऑफ द कोचिंग इंस्टीट्यूट डिपेंड्स ऑन यू. मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे जानता हूं अच्छे टीचर से पढ़े हुए भी कुछ नहीं करते और खराब टीचर से पढ़ा हुआ स्टूडेंट भी आगे निकल जाता है. द रीजन इज इस एग्जामिनेशन में आपकी खुद की तैयारी. ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन शी एड्रेस दिस बिफोर ऑल्सो. आई एज अ टीचर आई एम सेइंग विजन आईएएस वाजीराम श्रीराम दिस दैट व्हाटएवर इट डज नॉट मैटर. आपको अल्टीमेटली पढ़ाई खुद से ही करनी पड़ेगी. तो कोचिंग इंस्टीट्यूट या किसी के मेरे को नोट्स मिल जाएं ये एक बहुत शॉर्टकट तरीका है. कोचिंग इंस्टीट्यूट इज अ शॉर्टकट वे. कोचिंग इंस्टीट्यूट सिर्फ आपको गाइडेंस दे सकता है. कोचिंग इंस्टीट्यूट ये कर सकता है कि आपकी 6 घंटे की जो पढ़ाई है उसको 4 घंटे कर देगा, पर आपको 4 घंटे पढ़ना पड़ेगा फिर भी. सो अगेन रिपीटिंग दिस, इट डज नॉट मैटर कि आपने कौन से टीचर के पास गए थे. कौन आपको, मैं बताता हूं, आप एक सिंपल से एग्जाम्पल देता हूं. वाजीराम के पास इस समय 10,000 स्टूडेंट है, 20,000 स्टूडेंट है. क्या वहां पे 20,000 स्टूडेंट सबका सिलेक्शन हो जा रहा है? इट डज नॉट. वहां से भी रैंक आ रही है और वहां से लोग फेल भी हो रहे हैं. वॉट आई वॉन्ट टू से इज दैट इट डज नॉट मैटर. आप उस चीज गलत चीज पे फोकस मत करो. फोकस करो एग्जाम में क्या चाहिए, एग्जाम की क्या रिक्वायरमेंट है, मेरे को किस तरीके से अपने आप को उसके लिए प्रिपेयर करना है. कोचिंग इंस्टीट्यूट पे बहुत ज्यादा लोगों का अननेसेसरी फोकस रहता है और ये अनफॉर्चुनेट है बहुत. प्लीज डोंट फोकस ऑन कोच. ये एग्जाम आपकी तैयारी से निकलेगा. आपको मैं पूरे नोट्स दे देता हूं अपने, आप जो मैं टॉपिक्स पढ़ाता हूं, मैं आई कैन क्लेम दैट मैंने बहुत मेहनत करके वो नोट्स बनाए. आई कैन गिव देम टू यू. आप उनको रख लो, जो मर्जी कर लो. आपका वो होगा ही नहीं जब तक आप उसको समझोगे नहीं, एसिमिलेट करके अपने नोट्स नहीं बनाओगे. लेट मी टेल यू एक बहुत छोटी चीज बताता हूं. सृष्टि आप एक्सपैंड कर दीजिए इस पे. 20 क्वेश्चन होते हैं, 180 मिनट्स आर देयर. यू हैव 9 मिनट्स पर क्वेश्चन ऑन एन एवरेज. 9 मिनट्स में आपको आंसर क्वेश्चन पढ़ना भी है, क्वेश्चन का आंसर भी सोचना है, लिखना भी है. आपको 250 वर्ड लिखने हैं. इट इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू डू दैट टास्क इफ दैट थिंग डज नॉट कम नेचुरली टू यू. वॉट आई मीन टू से इज लेट्स से दे आस्क यू अ क्वेश्चन दैट शुड इंडिया अबॉलिश कैपिटल पनिशमेंट और नॉट. अगर आप ये क्वेश्चन का सोच के अच्छे से अपने दिमाग में एसिमिलेट करके नहीं गए हो, या तो आप मेंस एग्जामिनेशन में एक्सपोज हो जाओगे क्योंकि 8 मिनट है आपके पास. 9 मिनट का भी 8 मिनट हो जाता है. आप 8 मिनट के अंदर सोचना भी है, स्ट्रक्चर भी करना है, लिखना भी है, सब कुछ करना है. इफ इट डज नॉट कम नेचुरली टू यू, योर आंसर विल नॉट बी अप टू द मार्क. सेकेंड, पर्सनैलिटी टेस्ट, वहां पर फंस जाओगे. वहां पर आप कुछ आंसर रट रुटा के गए हो किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का, या आप कुछ रट के गए हो, अगर वो आप खुद उसमें बिलीव नहीं करते हो, एट सम पॉइंट ऑफ टाइम इट विल रिफ्लेक्ट आइदर इन योर मेंस आंसर्स और इन योर पर्सनालिटी टेस्ट दैट यू आर नॉट एडिक्वेटली बिलीविंग इन दैट थॉट और आइडिया. सो वॉट एवर यू राइट, वॉट एवर यू से हैज टू बी योर ओन थिंग. एंड दैट्स व्हाट शी हैज बीन सेइंग कि दूसरे के नोट से नहीं होगा, क्योंकि दूसरे के नोट्स के अंदर सिर्फ पॉइंट्स लिखे हैं.
आपको अपने अंदर वो अपने जीवन का हिस्सा बनाना पड़ेगा. यू नीड टू एसिमिलेट इट, मेक इट अ पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी, देन ओनली विल इट कम आउट एट द लास्ट मोमेंट. वो 8 मिनट के अंदर एकदम रिफ्लेक्स थिंकिंग होती है. सो प्लीज इंश्योर दैट दिस एग्जामिनेशन इज अबाउट यू एंड हाउ यू लुक एट इश्यूज. यूपीएससी इज इंटरेस्टेड इन नॉट नोइंग, वो नहीं जानना चाहती कि जतिन गुप्ता या कोई आपका एक्स वाई जी टीचर है उसके क्या थॉट्स हैं. मेरे 1000 स्टूडेंट हैं, वो सब आंसर थोड़ी ना सेम लिखकर आते हैं. आपको अपने तरीके से उस आंसर को लिखना होगा. दैट इज वन थिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू बी कैप्टन मैन. एंड आई वुड वॉन्ट दैट यू एक्सपैंड अपॉन दैट. आठ, ये जो एग्जामिनेशन के अंदर जो होता है ना कि 8 मिनट में कैसे आंसर लिखते हैं, यू प्लीज एक्सपैंड अपॉन दैट. यस, दिस इज वेरी ट्रू. इनफैक्ट मैंने, आप प्लीज बैठ जाइए. इनफैक्ट मैंने जब आंसर का मैंने यहाँ पे नोट किया था कि व्हाट आई हैव टू स्पीक, वहाँ पे एक ये भी मैंने मोमेंट रखा था. नाउअडेज यूपीएससी के आंसर्स में 10 क्वेश्चंस आते हैं 150 वर्ड्स के एंड 10 क्वेश्चंस आते हैं 250 वर्ड्स के. अगर आप टाइम तरीके से डिवाइड करते हैं तो 150 वर्ड्स के लिए 7 मिनट्स मिलता है और 250 वर्ड्स के लिए बस 11 मिनट्स मिल रहे हैं. उतने में आपको उसका पूरा आपका नॉलेज जो भी आपने पढ़ा है वो लिखना है. और आप टॉपिक जाएंगे ना वर्ल्ड हिस्ट्री, मतलब आपको बता रही हूँ इतना सारा उसमें पढ़ना पड़ता है और हो सकता है एक भी सवाल नहीं आए, हो सकता है एक भी सवाल नहीं आए. तो पढ़ना लेकिन सब कुछ है, लेकिन कंडेंस करना है वो सबसे ज़रूरी है. और वो जो आप कंडेंस करते हैं किसी भी टॉपिक को, मान लीजिए आप फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री पढ़ रहे हैं, उसका बेसिक्स पढ़ लिया, उसका डायनामिक्स पढ़ लिया, उस पर कोई सवाल आ रहा है, आप जब तक खुद उसके साथ टाइम स्पेंड नहीं करेंगे उस टॉपिक के साथ, समझेंगे नहीं कि ये इसके एस्पेक्ट्स हैं, ये चैलेंजेस हैं, ये ऐसे हम कर सकते हैं, तब तक आप उस 7 मिनट में या 11 मिनट में उसके सोल्यूशन के साथ आंसर नहीं लिख सकते. वहाँ पे केवल डिस्क्रिप्टिव आंसर नहीं है कि व्हाट इज़ द फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, ये दे वोंट आस्क. दे आस्क क्या चैलेंजेस हैं, क्या स्कोप है इंडिया में, क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, क्या अच्छा हो सकता है. ये सब चीज़ें सोचने की एनालिटिकल चीज़ें होती हैं. तो जब तक आप खुद अपना टाइम उस पर सेंड नहीं करोगे, किसी भी कोचिंग का कोई भी मटेरियल आपको हेल्प नहीं करेगा. और एक और चीज़ जो आपने पूछी थी रिलेटेड टू मल्टीपल थिंग्स, आप देखेंगे कि कई सारे टॉपर्स हम अलग अलग जगह पे जाते हैं और अपनी बातें कहते हैं. वी डोंट गो देयर फॉर द सेक ऑफ प्रमोशन या एंडोर्समेंट. वी टेक इट एज एन अपॉर्चुनिटी दैट वी विल बी एबल टू कनेक्ट विथ यू 1-to-1. So if we are standing somewhere, it is not because we want you to come there. It's because we want to use that 25 minutes of 1 hour to convey to you whatever we have learned. So please this misconception ko hata dijiye. Choose what fits you best. We are all different. And yes, I took a help from a lot of sources. One more question. I'm like, we are spending our more time on the wasting our time. Like, what sort of mistakes should we avoid at the time of preparation? If we want to crack exam at first attempt itself. Wasting time? Yeah. Like, ma'am, reading newspaper. Like, if I'm reading newspaper about, and there is a topic related to, article related to election commission, and I'm reading it. So, like, what? I am wasting my whole time to read the whole article. What is the like? That's not a wastage of time, my dear. If you are spending time reading the article, it is not a wastage of time. It is an investment of time. So if you know that it is not fruitful for you, then why on earth you are reading it? आप समझ रहे हो? If you have this, आपको समझ में आ गया है कि kidnapping का सवाल मुझसे नहीं पूछेंगे, तो आप उसको पढ़िए मत. दूसरी चीज़, अगर आप timing का issue आ रहा है कि time किस में invest करना है, आप बैठ जाइए. Time किस में invest करना है? मेरे time wasters थे YouTube पे ऐसा channel देखना जो help करेगा और फिर ऐसी जगह चले जाना जो help नहीं कर रहा है. ठीक है, सो ऐसा हो सकता है. तो प्लीज़ ट्राई टू अवॉइड सच थिंग्स, सच टाइम वेस्टर्स. आई स्टेड अवे फ्रॉम सोशल मीडिया फॉर द टाइम ऑफ माई प्रेपरेशन बिकॉज आई फेल्ट आई कुडंट मैनेज बोथ द थिंग्स. सो कीप अवे दीज थिंग्स. बाकी स्टडी में यू कैन वर्क. यस, हाई मैम, एक्चुअली आई एम डूइंग माई इंजीनियरिंग फ्रॉम मैनेज भोपाल एंड यू टू आर इंजीनियर. प्लीज प्लीज टेक योर सीट.
please. You two have done engineering. You have been a science student. So while you were analyzing different optionals, while selecting your optional, you said sociology and political science. You must have thought about science optionals. So why not a science optional? Okay. See, that's a very, like I was covering the optional when I was telling you, I told that it's totally upon your interest and how you'll be able to do it. See, I took up chemical engineering because I had an interest in chemistry. But then I came to know ki bahut kam chemistry hai wahan pe. So chemistry kuch bacha nahi optional mere liye science ka, agar aap keh rahe hain ki science le sakte the. Phir chemical engineering was not there as an option in civil service. It is there in forest service, but not in civil service. So phir I took up, socha ki kahin, and I had an interest in social studies in my school days. So I was naturally gravitated towards subjects like sociology or political science, something like that. Why not wali dikkat bas ye hai, kyunki mujhe aisa laga, mera interest tha. Baki koi dikkat nahi hai, is rank ke, is saal ke topper aapko pata hai, he had mathematics as an optional and he has scored around 360 marks in his optional. So, yeh hai power of a mathematics subject ya subject of science, jo aap jo likhte hain, usme koi subjectivity nahi hoti, marks pakka milte hain. So, you can go for it, provided you have an interest in it. Hello. Good afternoon, ma'am. Congratulations. Please ask your question. I'm from Carmel Common School, BHEL. Yes. Your junior, 2015 batch. I do recognize you. Ma'am, I'm starting my preparation. I'm in second year right now. I still have 3.5 years left to complete my graduation. Mm-hmm. So, ma'am, we hardly get 5 hours. So, ma'am, what should I do? Study my MBBS subjects or this what to leave and what to study, like newspaper notes, or current affairs, writing practices. So ma'am, what you should I time, know? Ample time, so give yourself time. Start from newspapers, then pick up NCRTs, then go to standard books. Aisa karke dheere dheere hoga. Ek saath sab cheez nahi kar payenge because you cannot dedicate your entire day. So keep your preparation in that phase wise chaliye. Shuru mein newspapers padhiye, fir NCRTs padhiye, then you can go to standard books. Aisa karke dheere dheere. Baki sab kuch, it's about convincing your own mind what is more important. वैसे डॉक्टर इज अ गुड नोबल प्रोफेशन एज वेल. देखिए एक ना चीज स्ट्रेटजी के रिगार्डिंग हाउ डू यू प्लान योर प्रिपरेशन. वन थिंग विच आई सजेस्ट टू माई स्टूडेंट्स इज ट्राई टू वर्क बैकवर्ड्स. मेक अ लिस्ट ऑफ रिसोर्सेज विच यू वॉन्ट टू स्टडी. लेट्स से सृष्टि ने बोला कि लक्ष्मीकांत पढ़ना है पॉलिटी के लिए. आप क्या कीजिए, यू सिट वन डे. ये ना मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार आता है कि मैम हम कैसे करें, 5 घंटे हैं, 4 घंटे हैं. ना ही सृष्टि, आप किसी भी टॉपर के पास चले जाइए, कोई आपको इसके ऊपर सुझाव नहीं दे सकता. ये आपको खुद को बनाना होगा. नाउ हाउ यू डू दिस, लेट मी जस्ट गिव 2 मिनट्स टू दैट प्रोसेस. प्लीज सिट डाउन, सी लक्ष्मीकांत के लेट्स से 200 पेज हैं उस किताब के अंदर. लेट्स से देयर आर 200 पेजेस इन दैट बुक एंड यू फिगर आउट योर पेस कि मेरे को 10 पेज पढ़ने में, समझने में, एसिमिलेट करने में एक टॉपिक को, 10 पेज का एक अगर टॉपिक है, हाउ मच टाइम डज इट टेक फॉर मी. लेट्स से यू फिगर इट आउट आफ्टर अ वीक कि मेरे को 10 पेज करने के अंदर 2 घंटे लगते हैं. तो आप उस तरीके से उसको बैकवर्ड्स वर्क कीजिए कि 200 पेज की किताब खत्म करने के अंदर मेरे को कितने घंटे लगेंगे. राइट डाउन दोज नंबर ऑफ आवर्स एंड यू गिव योरसेल्फ अ डेडलाइन. Give yourself a deadline on your own. ये कोई और आके नहीं बताएगा आपको डेडलाइन, ये कोई टीचर नहीं बनाएगा आपके लिए प्लान, ये आपको खुद को करना होगा. आप एक बात समझ लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट, जब आप SDM बनेंगे 22 साल की उम्र के अंदर, जब आपके सामने 500 फाइल्स आएंगी रोज बेसिस के ऊपर, जब 1000 लोग आपके ऑफिस के बाहर खड़े होंगे, तो आप अपने DC से जाके नहीं पूछेंगे कि सर मैं क्या करूं, 1000 लोग आ रहे हैं, मैं 5 को आज करूं या मैं 500 को आज करूं. You need to, आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप अगर एक IAS ऑफिसर बनने का सपना देखते हैं, एक IPS ऑफिसर बनने का सपना देखते हैं, आप अपने अंदर वो कैपेबिलिटी डेवलप करेंगे कि आपको टाइम मैनेजमेंट करना आता है. एंड हाउ डू यू डू दैट, ब्रेक योर सिलेबस. आप लिस्ट ऑफ रिसोर्सेज आइडेंटिफाई कीजिए.
मैं इस सोर्सेज के ऊपर नहीं जाऊंगा, मेरे को पॉलिटी के लिए दो बुक्स पढ़नी है, दैट्स इट। इन दो बुक्स के अंदर इतने पेजेस हैं, इतने टॉपिक्स हैं, एक टॉपिक को कवर करने में मेरे को एक दिन लगता है, 20 टॉपिक को कवर करने में मेरे को 20 दिन लगेंगे, आज एक तारीख है तो 21 तारीख तक मेरी लक्ष्मीकांत खत्म हो जानी चाहिए कम वॉट एवर में। एंड उस 21 तारीख के अंदर भी यू नीड टू ब्रेक इट डाउन एवरी डे, मैं इस टॉपिक को आज पढ़ूंगा, मैं इस टॉपिक को कल पढ़ूंगा, मैं इस टॉपिक को कल पढ़ूंगा। अगर आप रोज सुबह उठ के ये सोचेंगे चलो आज क्या पढ़ना है, आज क्या मन कर रहा है, आज देखते हैं, कल फिर सुबह उठे फिर कुछ और देखा, आप रोज यही करते रहेंगे, आप एक साल कर लीजिए, 6 साल कर लीजिए, आप 25 साल कर लीजिए, इस एग्जामिनेशन को आप नहीं क्रैक कर पाएंगे। दैट्स वाई इन दिस एग्जामिनेशन ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू बी लर्नड इज इफ शी कुड क्रैक इट इन हर फर्स्ट अटेम्प्ट एंड देर आर पीपल दोज हु आर नॉट एबल टू क्रैक इट इन देयर सिक्स अटेम्प्ट, इट टेल्स यू वन थिंग वेरी क्लियरली, इट इज नॉट अबाउट अमाउंट ऑफ टाइम यू स्पेंड, but it is about how you plan it and how you break that up and then spend your time. Otherwise, no time is enough. There is a huge, vast syllabus of this examination. I can tell you that is examination ka jo ek ek portion hai syllabus ka, jo general studies mein mentioned hai, log uske upar PhD thesis karne mein 10-10 saal lagate hain, 5 saal lagate hain. Aap log iske andar puri zindagi laga dijiye, aapka tab bhi examination nahi clear hoga. Again, Having said that, मैं बार बार ये emphasis करूंगा, सृष्टि ने बहुत important बात बोली, strategy आपकी खुद की होनी चाहिए। आप please expect मत कीजिए कि कोई आएगा किसी दिन आपको बताएगा, आओ बेटा हम आपको बताएं कि ये topic आज करना है, ये topic कल करना है। आप 15-16 साल के बच्चे नहीं है जब ये examination दे रहे हैं, आपसे expected है आप एक full fledged grown up individual हैं जो कि IAS officer बनना चाहता है, जो कि कुछ 5-6 लाख लोगों की जिंदगियां अफेक्ट करेगा, तो आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप खुद उसको स्ट्रेटेजाइज करें, आप खुद उसको ब्रेकअप करें, सोचें कि क्या स्ट्रेटेजी आप लगा के किस तरीके से सिलेबस को कवर कर सकते हैं। बट इफ यू थिंक दैट देयर इज एनी रेडीमेड मटीरियल फॉर्मैट अवेलेबल फॉर दिस एग्जामिनेशन, इट इज नॉट। आई एम ट्राइंग टू पुट दिस इन टू योर माइंड बिकॉज प्लीज अंडरस्टैंड दिस, आप प्लीज बाहर मत ढूंढिए कि मेरे को कोई आके बता दे कैसे तैयारी करनी है, तैयारी आपको खुद से ही करनी पड़ेगी, खुद ही स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। सर आई एम खुमान, मेरा आपसे क्वेश्चन था कि सबसे पहले मैम आपके लिए कांग्रेचुलेशन कि सर जो पिछले रिजल्ट रहे हैं हिंदी मीडियम के लिए वो बहुत ही निराशाजनक रहे, तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आप थोड़ा इसके बारे में बोल दीजिए कि हिंदी मीडियम के लिए रिजल्ट जो है कैसे निराशाजनक है, थोड़े उसके ऊपर बोल दीजिएगा आप। अगेन आई वुड वांट मोर क्वेश्चंस टू बी डायरेक्टेड एट सृष्टि बिकॉज़ नहीं सर, दिस क्वेश्चन इज समथिंग व्हिच कीप्स कमिंग टू मी एंड आई वांट यू टू आंसर इट एज वेल। सो सी आई विल टेल यू द आंसर टू दिस। वन थिंग इज दैट नो डाउट ये एग्जामिनेशन जो है ना थोड़ा सा बायस्ड है इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी तरफ। क्यों है मैं उसका रीजन बता देता हूं। आप आज की डेट में अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको कोई एक अच्छा न्यूज़पेपर पढ़ना है जिसमें अच्छे ओपिनियंस और एडिटोरियल्स आते हों, वो कौन सा है, आप नाम लेंगे हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, कितने लोग नाम लेंगे दैनिक भास्कर, दैनिक जागरण, नव भारत टाइम्स, अमर उजाला, पंजाब केसरी, ये टॉप 5 पब्लिकेशन है इस समय हिंदी की, इंडिया की। इनकी एडिटोरियल क्वालिटी जो है वो बहुत खराब है। अब इस एग्जामिनेशन जनरल स्टडीज का जो स्पेशली 1000 मार्क्स की जो वेटेज है, उस 1000 मार्क्स की वेटेज के अंदर करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्रॉब्लम व्हाट हैपेंस विद अ लॉट ऑफ हिंदी स्टूडेंट्स इज दैट दे अब वो जाते हैं अमर उजाला और ये सब सोर्सेज पढ़ने, एंड जो कंटेंट क्वालिटी है जो एग्जाम को डील करता है, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से रेलेवेंट है, वो आता है इंग्लिश न्यूज़पेपर्स में। फॉर दैट एंड एज अ रिजल्ट वॉट हैपन्स इज स्टूडेंट्स का जो प्रिपरेशन है वो बहुत रिस्ट्रिक्टेड रह जाता है। वन इज दैट। सेकेंड आई ऑल्सो बिलीव, एंड इसलिए भी खराब हो रहा है रिजल्ट हर साल दर साल हिंदी के स्टूडेंट्स का, बिकॉज जो प्रिलिमिनरी स्टेज है उसके अंदर अभी भी बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट जो पेपर 2 है उसमें स्ट्रगल कर रहे हैं जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि अगेन उसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं हिंदी के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं वो इंग्लिश का मेयरली गूगल ट्रांसलेशन होता है, वो प्रॉपर ट्रांसलेशन नहीं होता। तो बहुत सारे ऐसे ऐसे वर्ड्स लिखे होते हैं हिंदी के अंदर जो कि कभी आपने कभी पढ़े ही नहीं होंगे, मतलब
they'll be impossible to decipher. So what that language becomes a barrier. Now, therefore, what my suggestion to you would be, see, at the end of the day, this is the unfortunate reality and the truth that you need to know English. ये एक बहुत कड़वी सच्चाई है. अब आप इससे भाग सकते हैं या आप इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं. माय सजेशन विल बी ऐसा आप इतना अपने को एक लेवल उठा लीजिए कि आप कम से कम पढ़ के कॉम्प्रिहेंड कर सकें. और आप हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के ही एडिटोरियल्स पढ़िए, चाहे आप उसका सिनॉप्सिस अपने हिंदी के अंदर बनाइए. This is the only possible reason which is there why Hindi results have been going down. Plus, apart from civil services aptitude test, जहाँ पे हिंदी मीडियम के बच्चे थोड़ा स्ट्रगल करते हैं. If you can cover that up, अगर आप हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस जैसे अच्छे अखबारों के एडिटोरियल्स, ओपिनियंस को पढ़ के खुद अपनी लैंग्वेज में लिख के उसको हिंदी के अंदर नोट्स बना सकते हैं, there is nothing which is going to stop you. The problem is that if you are going to rely on trying to get something from an Amar Ujala, it is not going to happen. And current affairs ka bahut zyada important role hai, because 70 to 80% jo paper hai wo current affairs centric hota hai, jo even wo basic theoretical question poochte hain. Let's say agar unhone article 356 pe question poocha, wo usko koshish karenge ki recent happening se relate karein. Let's say Uttarakhand High Court ki judgment aayi wahan pe ki उन्होंने आर्टिकल 356 का इंपोजिशन किसी एक पर्टिकुलर केस में रिवर्स कर दिया. अब इसके ऊपर ओपिनियन आया. अगर आपको क्वेश्चन वो आर्टिकल 356 पे एग्जाम में आएगा और अगर आपने उस तरीके से उस क्वेश्चन उस टॉपिक को नहीं सोचा है जो कि अनफॉर्चुनेटली सिर्फ इंग्लिश अखबारों के अंदर है, यू विल नॉट बी एबल टू अटेम्प्ट इट प्रॉपरली. सो देयरफॉर माय ओनली सजेशन टू ऑल द हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स इज please get your comprehension to a certain level where you can read Indian Express, The Hindu on a daily basis, break them down to your level in Hindi, make notes. You will have to do that additional hard work, which probably maybe for an English student it is easier. That's the only thing. Otherwise, agreed that the numbers have gone down, things have become difficult for Hindi medium students, but overall एग्जामिनेशन और ओवरऑल जो सोसाइटी भी जिस डायरेक्शन में मूव कर रही है उसी डायरेक्शन में एग्जामिनेशन भी मूव कर रहा है. सो इट विल बी अनफेयर टू ब्लेम द एग्जामिनेशन दैट इट इज बायस्ड अगेंस्ट. एक बाय डिजाइन वो ऐसा सिस्टम बन गया है कि पूरी सोसाइटी में ही आप कितने लोग जानते हैं जिनको अंग्रेजी नहीं आती है, जिनको बहुत अच्छी प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिल जाती है. सो दैट्स द अनफॉर्चुनेट ट्रूथ एंड द रियलिटी. अब उसको हम एक्सेप्ट कर लें या उससे भाग लें. हम ये बोलें जी नहीं, हम तो हिंदी में ही रहेंगे, हम हिंदी ही करके. आप कोशिश कीजिए, अंग्रेजी कोई मुश्किल भाषा नहीं है. अगर एफर्ट किया जाए तो वो भी सीखी जा सकती है, एटलीस्ट इतनी सीखी जा सकती है आप कॉम्प्रिहेंशन कर लें और लिखें आप उसको हिंदी के अंदर, कोई दिक्कत नहीं है. प्रॉब्लम ये होती है कि आप अंग्रेजी में पढ़ते हैं और फिर उसको अगर आप कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाएंगे तो आप लिख भी नहीं पाएंगे. दैट्स द ओनली पॉसिबल एक्सप्लेनेशन व्हिच आई हैव फॉर दैट. आई ओनली ऐड अ कपल ऑफ थिंग्स टू दिस कि इनहेरेंटली यूपीएससी कोई बायस नहीं करता है. आप इस बात को समझ रहे हैं कि आप हिंदी मीडियम में लिख रहे हैं तो आपके आंसर्स को अलग तरीके से जज किया जाएगा, ऐसा नहीं है. प्रॉब्लम मटेरियल की आ रही है. तो जैसे सर ने बताया कि मटेरियल, अगर आप अच्छे मटेरियल को आप हिंदी में लिख करके प्रैक्टिस कर सकते हैं तो कीजिए. अभी भी रैंकर्स हैं जो हिंदी से रैंक ला रहे हैं. रैंक कम गई है, 300s में आई है इस बार, पर रैंकर है. तो क्योंकि मुझे हिंदी में नहीं दिया है, आप उनका कुछ स्ट्रैटेजी पता कीजिए कि उन्होंने कहाँ से ये प्रिपरेशन किया एंड ही गॉट सिलेक्टेड. ठीक है, लॉकडाउन होने की आवश्यकता नहीं है. मटेरियल की दिक्कत है, मैं समझ रही हूँ, थोड़ा चैलेंज एक्स्ट्रा आ जाएगा, पर फिर भी डुएबल है. ठीक है, सिलेक्शन अभी भी हो रहा है तो उसको देखिए. सर विजन का भी हिंदी में आ रहा है? यस. तो आप वो भी एक्सेस कर सकते हैं, बट अगेन एज शी सेड कि एग्जाम में कुछ नहीं है. देखिए ये ना एक बहुत एक हीन भावना का शिकार भी हो गए हैं जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं, उनको ऐसा बता दिया गया है कि तुम्हारा नहीं होगा, ये नहीं होगा उस. एंड ऑल ऑफ दीज फैक्टर्स आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग. प्लस देखिए कहीं ना कहीं मतलब अगेन मटीरियल, आप जो किताबें भी मिल रही हैं वो भी अंग्रेजी में हैं, जो बेस्ट बुक्स हैं. सो बिकॉज ऑफ ऑल ऑफ दोज थिंग्स कमिंग टुगेदर, इट इज जस्ट
pointing towards one direction does not mean ki agar aap hindi medium se hain to aap exam nahi nikal sakte hain. Only thing is ki aapki taiyari theek honi chahiye. Agar aapki taiyari theek hai, answer aapko likhne aate hain to koi fark nahi padta hindi angrezi, aap koi bhi language ke andar likhiye, koi fark nahi padta. Please ye baat accept karke jaiyega. Yes ma'am. Hello madam, my name is Prerna. Mere do sawal hai. Sabse pehle to aapki aawaz bahut meethi hai aur दूसरे मेरा सवाल एक पहला ऐसा है कि अगर कोई व्यक्ति प्रिपरेशन करने वाला जो एस्पिरेंट है वो स्टार्टिंग पॉइंट से ही डिसाइड करता है कि आईएएस के अलावा जो और भी 24 सर्विसेज है उसमें से किसी दो या तीन को प्रेफर करना है, आईएएस के अलावा मैं ये कर रही हूँ, तो क्या ये चीज़ इन्फेरियरिटी कॉम्प्लेक्स में आती है? और दूसरा मेरा सवाल ये है कि आप तो एक जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है, आप एक नॉर्मल व्यक्ति है, लेकिन जो व्यक्ति जैसे फिजिकल डिसेबिलिटी से सफ़र करते लाइक विजुअल इम्पेयरमेंट, तो उनके लिए मैंने जैसे आपका टॉक सुना तो उसमें कुछ चीज़ें विथ रिस्पेक्ट टू मी, आई एम अ पर्सन विद फिजिकल डिसेबिलिटी, तो मुझे लगता है कि कुछ चीज़ें इररिलेवेंट है मेरे हिसाब से, लेकिन क्या आप ऐसा कुछ बता सकते हैं जस्ट नॉट एकदम परफेक्ट कि कुछ ऐसा कि मुझे या फिर पर्सन सफरिंग विद फिजिकल डिसेबिलिटी ऑफ एनी टाइम दे कैन इट कैन हेल्प देम? बस दो ही सवाल है. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट यू for deciding to appear in this exam. Please give a round of applause. So ma'am, pehle to ek ye jo sawal tha ki kya main alag se bata sakti hu aapko, pehla sawal aapne kya pucha tha, ek to tha ki alag se kya main bata sakti hu. Yes, ha right. So agar aap kisi aur service ko aim kar rahe hain apart from IAS, mujhe nahi lagta ki koi inferiority ya aisa kuch aapko sochna chahiye. Jo bhi services wahan par hain, UPSC sabse bada hai, hamari constitutional body hai jo exam conduct karati hai national level par. Jo bhi elite services ho, chahe central service group A group B ho, Indian Revenue Service ho aur bahut sari service hain, koi inferiority complex ki baat nahi hai. Aapka choice aapka best hai. बहुत लोग हैं जो इंडियन रेवेन्यू सर्विस को फर्स्ट प्रेफरेंस भरते हैं. मैंने जैसे इंडियन फॉरेन सर्विस प्रेफरेंस में ही नहीं दिया. एवरी वन हैज़ इट्स हैज़ हर और हिज ओन प्रेफरेंस, तो कोई इन्फीरियॉरिटी की बात नहीं है. जो आप चूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं. एंड दूसरी चीज़ कमिंग टू मैं क्या अलग स्पेशल बता सकती हूँ, बस इतना पॉजिटिविटी दे पाऊँगी मैं कि हाँ एक एग्जाम्पल देती हूँ. मैं मॉक इंटरव्यू देने गई थी इंसिडेंटली यही विजन आईएएस में दिल्ली में, एंड मेरे साथ में एक इंसान थे हु वॉज अनेबल टू रीड प्रॉपरली. तो ही शेयर्ड हिज स्टोरी विथ मी एंड ही सेड कि ही इज़ फ्रॉम बैंगलोर और उनकी बहन उनके साथ रह रही थी दिल्ली में. टू रीड टू हिम द मटीरियल ही कुडंट रीड ऑन हिज ओन, हिज सिस्टर वॉज रीडिंग द मटीरियल टू हिम एंड ही वॉज गोइंग टू गिव द UPSC इंटरव्यू. एंड आई जस्ट होप दैट आई फाउंड हिम देयर व्हेन आई गो. I would really want to see ki he has been, you know, he's selected. I don't know his name, I don't remember anything, but I know his story. So there are people who have some kind of disability who are unable to do something, kuch aisa hai, but they still do it. So that is an example where I can share with you, it is possible to do. Material aap sahi tarike se chuniye, ek mentally apne aap ko, yahi koi inferiority ki baat nahi hai ma'am. Aap jahan se, jaise maine kaha, regardless of where you are, regardless of where you start from, you can make it. यहाँ पे UPSC आपको एक्स्ट्रा अटेम्प्ट्स भी दे रहा है और आपके लिए उस हिसाब से कट ऑफ भी एडजस्टेड है. बिल्कुल आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए एंड बी पॉजिटिव एंड कीप स्टडीइंग. ऑल द वेरी बेस्ट टू यू. हेलो मैम. मैम मेरे को ये पूछना है कि जैसे सिलेबस बहुत बड़ा होता है, एक सब्जेक्ट खत्म होता है, दूसरा खत्म होता है, तीसरे तक जब जब आते हैं तो पीछे का सब भूलने लगता है. कभी कभी ऐसा होता है बहुत अच्छे से पढ़ाता है लेकिन एंड में कुछ भी याद नहीं रहता. तो रिटेन कैसे करना है, रिवाइज कैसे करना है और किस बुक को कितनी बार पढ़ना है? ठीक है, बिल्कुल सही सवाल है. कपल ऑफ डेज बैक देयर वाज वन पर्सन हु केम टू मी एंड सेड मैम आई हैव अ टेंडेंसी टू फॉरगेट. आई सेड नो, वी ऑल फॉरगेट, वी आर ह्यूमंस एंड यस वी हैव अ टेंडेंसी टू फॉरगेट, लेट अस एक्सेप्ट दिस फैक्ट. तो मैं ऐसा करती थी, मैं मोनोटनी से काफ़ी मुझे दिक्कत थी कि एक सब्जेक्ट को मैं पकड़ के एक वीक तक नहीं पढ़ पाती थी. तो आई यूज़ टू टेक टू सब्जेक्ट्स, उनके टू टॉपिक्स, अगर सेंटर स्टेट रिलेशन कर रहे हैं थोड़ा सा प्लेटोज भी पढ़ लेंगे ज्योग्राफी से या कुछ इंटरनेशनल रिलेशन भी पढ़ लेंगे. ऐसा करके आई यूज़ टू मेक अ कॉम्बिनेशन टू मेक इट इंटरेस्टिंग फॉर मी. व्हेन इट कम्स टू रिविजन,
इनिशियली जब आप कोई टेस्ट नहीं ज्वाइन कर रहे हैं उस टाइम पे रिवीजन आप वीकली लेवल पे कर सकते हो, डेली कभी कभार दिक्कत हो जाती है, इतना टाइम नहीं मिल पाता है, तो वीकली आप एक डे डिसाइड कर लीजिए, उस दिन जो भी वट एवर यू हैव रेड एक तो आप उसको पढ़िए, दूसरा टेस्ट के थ्रू कोई टेस्ट दीजिए, कोई क्वेश्चन सॉल्व कीजिए या आंसर राइटिंग कीजिए, उससे आप बेटर अपने आप को समझ पाएंगे कि मेरा रिटेंशन कितना है ना, और सही तरीके से पढ़ रही, कई बार हम विजुअल काफ़ी चीज़ें याद रख पाते हैं, कई बार केवल पिग्मी हॉक का पढ़ लेंगे तो याद नहीं रहेगा, लेकिन अगर उसका फोटो देख लिया तो सारी इन्फॉर्मेशन उससे कनेक्ट हो जाएगी, तो अपने दिमाग का हैक करिए कि कहाँ मैं कैसे चीज़ें याद रख पा रहा हूँ, हाउ एम आई एबल टू रिमेंबर थिंग्स, वैसे वर्क ऑन इट, वीकली रिविजन्स एंड जब टेस्ट आप ज्वाइन कर लें फिर उनके टाइम टेबल के हिसाब से यू कैन गो. यस गुड आफ्टरनून मैम, माई सेल्फ अभिषेक. मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि ऐसा क्या कारण है कि नंबर ऑफ इंजीनियर्स और डॉक्टर्स ज़्यादा रिकमेंड हो रहे हैं सिविल सर्विस में इन स्पाइट ऑफ जो कैंडिडेट्स ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड से हैं उनकी जगह. एक तो इसका एक रीज़न मुझे ये लगता है कि इन जनरल काफ़ी सारे लोग इंजीनियरिंग कर रहे हैं. नहीं, दैट्स ट्रू. द नंबर ऑफ ग्रेजुएट्स, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स विच इंडिया प्रोड्यूसेस इज ह्यूज. अगेन देर इज ऐसा कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंजीनियर्स ही सेलेक्ट हो रहे. सी द पॉइंट इज, आप ना एक परसेंटेज भी निकालिए उसका कि अगर कितने स्टूडेंट ओवरऑल जो अपियर करते हैं इस एग्जामिनेशन उनमें कितने इंजीनियर्स होते हैं. तो अगर आप एक रेशो निकालेंगे द रेशो इज द सेम. व्हाई आई एम सेइंग दैट, गो टू यूपीएससी वेबसाइट, एक्सेस देयर एनुअल रिपोर्ट. हर साल एनुअल रिपोर्ट के अंदर वो मेंशन करते हैं कि कितने इंजीनियर सेलेक्ट हुए, कितने क्या सेलेक्ट हुए यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के अंदर. एंड यू विल रियलाइज इट्स नॉट अबाउट बीइंग एन इंजीनियर, बीइंग अ मेडिसिन स्टूडेंट और व्हाटएवर. एट द सेम टाइम एक चीज देखिए, ये सच्चाई है, मैं फिर इसके ऊपर, बट मेरे को ऐसा लगता है कि यहाँ ये फोरम नहीं है ये सब चीजें डिस्कस करने का, एंड नॉर इज शी एन अथॉरिटी टू टेल अबाउट दीज इशूज. राइट, आप शी इज नॉट लाइक शी वॉज जस्ट एन एस्पिरेंट अ फ्यू डेज बैक. She has got through this examination. She can tell you what helps get through this examination rather than talking about issues which UPSC should be concerned about. One. Second, at the same time, I also have a view on this. Unfortunately, इस देश में जो professional courses की education है वो relatively law, medicine और engineering और MBA, इनके ऊपर एम्फेसिस क्वालिटी ज्यादा है एज कंपेयर टू रेगुलर बैचलर ऑफ आर्ट्स जो बीए या बीकॉम कोर्स है उनके अंदर. स्टूडेंट क्वालिटी इनटेक भी बेटर है थोड़ा, क्योंकि फिल्टर लग जाता है. आईआईटी के अंदर जाने हर कोई नहीं जा सकता. राइट, बीकॉम के अंदर एडमिशन लेना रिलेटिवली आसान है, रिलेटिवली, दिल्ली यूनिवर्सिटी में नहीं है बट रिलेटिवली आसान है. बीए के अंदर एडमिशन लेना रिलेटिवली आसान है, तो वो ऑलरेडी एक फिल्टर लगा हुआ है वहां पर, तो इसलिए वहां पर और ज्यादा निकल कर उभर कर आते हैं स्टूडेंट्स. हैविंग सेड दैट, मैंने यही जो बात बोली थी आपको, मैं ऐसे ऐसे स्टूडेंट दिखा दूंगा जो कि एनिमल हस्बेंड्री के अंदर अपना बीएससी किए हुए हैं, एग्रीकल्चर के अंदर बीएससी किए हुए हैं, बीए किए हुए हैं, ओपन स्कूल से उन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया, दिल्ली यूनिवर्सिटी का स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से उन्होंने ग्रेजुएशन किया, वो इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई किए हैं. परसेंटेज क्यों ज्यादा आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, ये दीज आर थिंग्स विच शुड नॉट बॉदर यू. आप मत सोचिए इस सब बारे के अंदर. आप ये सोचिए कि क्या अगर वो एक आदमी निकाल सका जो कि स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से निकाल ले, तो मेरे में ऐसी क्या दिक्कत है जो मैं नहीं निकाल सकता. तो मैं बार बार ये पूछ रहा हूं, उन चीजों पर फोकस कीजिए जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है. आलतू फालतू के सवालों के अंदर मत घुसिए कि हिंदी के स्टूडेंट क्यों नहीं हो रहे, कि मुसलमान क्यों नहीं हो रहे, कि बनिए क्यों नहीं हो रहे, ये सब मत सोचिए. आप उस चीज पर फोकस कीजिए कि अगर एक आदमी ने निकाल लिया तो मैं भी निकाल सकता हूं. प्लीज फोकस ऑन द राइट क्वेश्चंस एंड द राइट थिंग्स. हेलो मैम, आई एम करेंटली परसुइंग इंजीनियरिंग फ्रॉम कंप्यूटर साइंस एंड आई एम इन थर्ड ईयर. सो फ्रॉम नाउ आई हैव माय माइनर प्रोजेक्ट, मेजर प्रोजेक्ट्स, आई हैव सम subjects that are very difficult. I need to focus on them as well. So it's very difficult for me to manage both the things. And I personally believe that if I won't focus on one thing, I won't give my 100% to one thing, I can't be successful in that. So how to manage both my engineering and this thing simultaneously?
Why you sound so sad? इतना sad attitude लेके सच में it'll be very difficult. जैसे आप मुझे बता रहे हो this computer science subject is so difficult. I tell you we are not from IITs and NITs. It is not difficult, my dear friend, to crack examinations here. That's one. Second, people from there, IITs में जो पढ़ते हैं जहाँ कसके पढ़ाई होती है उसके साथ भी they prepare for UPSC and they crack it. सर ने अभी वही बताया एंड आई अगेन रिपीट इट माय डियर फ्रेंड्स चैलेंजेस हम सब के हैं हम सब के अपने चैलेंजेस हैं विच आर डिफरेंट एंड यूनिक टू अस एंड जब तक आप उस माउंटेन पे चढ़ाई करके चोटी पे नहीं पहुंचते हैं तब तक वो माउंटेन बहुत बड़ा ही लगता है लेकिन अगर आपने ये डिसाइड किया है तो आपको करना पड़ेगा मैंने उस टाइम पे भी बताया था यू हैव 5000 रीजंस टू पुल यू डाउन यू हैव टू जस्ट फाइंड वन I had chemical engineering and I had no guide etc. So I prepared my own notes from the books for my graduation subject as well. वहाँ पे भी घिसना ही पड़ा आप भी वहाँ के लिए भी घिसिए कोई दिक्कत नहीं है अगर मन में बना लिया है कि सच में सिविल सर्विस करना है तो करना है You have to find your own way. Planning पे थोड़ा planning help कर सकती है Planning can help you out. Plan your days. Exactly क्या है क्या नहीं है कोई चीज़ अगर कम importance से चल जाएगा minor project में अगर हल्का एफर्ट दिया तो भी काम हो सकता है तो वैसा कीजिए अल्टीमेटली यू हैव टू डिसाइड कि आपके लिए कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का सीजीपीए ज़्यादा ज़रूरी है उसकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा ज़रूरी है या फिर सिविल सर्विस का एग्जाम बस या शी वाज ट्राइंग टू आस्क क्वेश्चन My first question is how to make notes of the same topic from different books. For example, if we study economics from NCERT as well as from any other standard book like Ramesh Singh, then the notes of both the books will now overlap. Then how to compile them? And the second one was, it is said that NCERT is a must-read book, but it is a there is a myth that if you will not read old NCERT, then you will not be able to clear the exam. So these are the two questions. Okay. So for the NCERTs, yes, they are the base book, they are the mother books because just I told you, human tendency, we forget. We have all read 6 to 12 NCERTs in our schools, but we have forgotten. इसीलिए पढ़ना पड़ता है एंड दैट इज द बेस अंटिल एंड अनलेस आप अपने एन सी आर टीज कवर नहीं करेंगे यू वोंट बी एबल टू अंडरस्टैंड कि स्टैंडर्ड बुक्स में क्या बातें चल रही हैं तो फर्स्ट रीड एन सी आर टीज नोट्स बनाने की जहाँ तक बात है तो एन सी आर टीज में कई बार बहुत कम चीज़ें मिलेंगी जहाँ के नोट्स बन सकते हैं ऑनलाइन पे यू हैव लॉट ऑफ वेबसाइट्स जहाँ पे चैप्टर्स के एनसीईआरटी के नोट्स बने पड़े हैं तो एनसीईआरटी के नोट्स आप वहाँ से एक्सेस कर लो बाकी स्टैंडर्ड बुक्स के नोट्स आप अलग से बनाओ ओवरलैप होंगे तो छोड़ दो नोट आप खुद बना रहे हो ना व्हेन यू नो कि ये आप चीज़ें पहले लिख चुके हो तो उसको फिर से नहीं लिखना है मैम बट मैम देन वी फाइंड दैट दिस पोर्शन इज गिवन मोर मतलब बहुत अच्छे से दिया हुआ है उसमें स्टैंडर्ड बुक्स में देन अपन को ऐसा लगता है कि उसको दैट्स व्हाट आई एम सेइंग एनसीईआरटी केवल आपको एक बेसिक गाइड आपका एक बेस बनाएगी समझ रहे हैं उसको पढ़ना जरूरी है पर उसको पढ़ना सफिशिएंट नहीं है इसीलिए तो हम स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ रहे हैं तो अगर आपको कोई चीज स्टैंडर्ड बुक्स में अच्छे से आपको लग रहा है कि यहाँ पे इन्फ्लेशन फिस्कल डेफिसिट बड़े अच्छे से कॉन्सेप्ट के साथ बताया हुआ है एक टॉपिक तो अच्छी बात है वहां से पढ़िए ठीक है थैंक यू मैम हेलो मैम First of all, heartiest congratulations. Myself, Kamran Alam, MBBS pre-final from AIIMS. Ma'am, my question is, how was your personality test? Will you please like to share the experience, what you have and what all suggestions would you like to give to the students? Okay. So there's one thing which I'll say before I first share my experience, you can sit down, of personality test. Whenever you are starting to prepare for UPSC examination, please do not think about your personality test. जब तक आप personality test तक पहुँचते हैं आप इतनी चीज़ें पढ़ लेते हैं कि आपको समझ में आ जाते हैं कि exactly वहाँ पर क्या चल रहा है और क्या होने वाला है और क्या expect किया जाता है तो अभी अगर आप exam के preparation stage में हैं तो mock interview देख लिया ठीक है पर personality test पर इतना focus मत कीजिए उसका जो personality test देखिए दो चीज़ों में होती है एक चीज़ वो knowledge जो आपसे पूछेंगे कि ये इश्यूज़ हैं क्या है वो आप प्रीलिम्स मेंस के लिए पढ़ ही रहे हैं उसी से आपकी तैयारी होगी थोड़ा आपका ग्रेजुएशन का दे विल आस्क यू वो आप कर ही रहे हैं सेकेंड चीज़ जो आती है कि हाउ यू आंसर हाउ यू एक्सप्रेस योर आइडियाज़ हाउ डू यू कम्युनिकेट दोज थिंग्स यू कैन वर्क ऑन आफ्टर योर मेन्स एग्जामिनेशन ऑल्सो यू हैव 2 to 3 months जब आपका रिजल्ट आने वाला होता है
या रिजल्ट आ चुका होता है, आपकी डेट आने वाली होती है, आ चुकी होती है. दैट इज़ द टाइम व्हेन यू कैन यू नो ब्रश अप ऑन. जैसे आई यूज़ टू स्पीक इन फ्रंट ऑफ द मिरर कि कैसे मैं बोल रही हूँ, कैसे एक्सप्रेशन दिख रहे हैं, उस पर मैंने वर्कआउट किया. वो उस टाइम आप उसका प्रिपरेशन कर सकते हैं. अलग से अभी इसे कुछ नहीं करना है. दो तीन अगर कोई हॉबीज आप परस्यू कर रहे हैं उन्हें आप परस्यू करिए. वो ज़रूरी नहीं केवल पर्सनालिटी टेस्ट में पूछा जाएगा, इसलिए नहीं, इसलिए भी क्योंकि पढ़ाई से कई बार वी गेट बोर्ड, वी वांट मोटिवेशन. सो कीप डूइंग थिंग्स, कैरी योर हॉबीज एज वेल. वो वहाँ पे भी हेल्प करेगा. ये हो गई बेसिक चीज़. बाकी आई शेयर माई एक्सपीरियंस. February 21st को मेरा इंटरव्यू था. मिस सुजाता मेहता मैम वॉज द चेयरपर्सन एंड माई इंटरव्यू लास्टेड फॉर अबाउट 20 to 25 minutes. And I was the first to be interviewed in the afternoon session. और बाहर मैं बहुत डरी हुई थी, वहाँ पर बैठी हुई थी. एक हॉल होता है वेयर दे मेक अस सिट, वहाँ पे सर्कुलर ऐसे टेबल्स होते हैं. एंड मैं अलग ही वहाँ पर एकदम चुपचाप ऐसे हाथ पकड़ के बैठी हुई थी. तो वहाँ पर देयर वॉज दिस सर जो हमारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करते हैं. सो ही केम टू मी एंड ही वॉज लाइक, फर्स्ट टाइम दे रहे हो? मैंने कहा यस सर. बोलते डर लग रहा है? मैंने कहा हाँ सर थोड़ा सा. बोलते हैं देखो अंदर जाके यू विल टेक 10 minutes टू गेट कम्फर्टेबल. उससे अच्छा अभी 5 minutes मिल रहे हैं, अभी कम्फर्टेबल हो जाओ. कुछ होना जाना नहीं है, आपसे डिस्कशन ही करने वाले हैं, कुछ अलग तो पूछने नहीं वाले हैं. उनके वो 2 sentence 3 sentence वहाँ पे उन्होंने बोले एंड आई वॉज लाइक सर थैंक यू. मुझे ज़रूरत थी कि कोई मुझे ये चीज़ वहाँ पे कह दे. बस वही है, यू हैव टू बी वेरी कम्फर्टेबल. दे आर नॉट ट्राइंग टू कि आप परेड करो वहाँ पे उनके सामने, एकदम पॉलिश ऑफिसर हो जाओ. देखो अल्टीमेटली दे नो कि आप एक एस्पिरेंट हो और आप बस एस्पायर कर रहे हो एक सिविल सर्वेंट बनने के लिए. ट्रेनिंग वो आपको 2 साल की इसीलिए दे रहे हैं ताकि आपको एक पॉलिश्ड ऑफिसर बना सके सारे ज्ञान के साथ. वो लोग करेंगे. आपको केवल एक बेसिक नॉलेज लेके वहाँ पे जाना है और एक इंटेंट लेके जाना है कि मैं सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहता या चाहती हूँ. और वो उनको बिना बताए समझ में आ जाती है. आप किस तरीके से बोलते हो वहाँ, आप वो प्यून आता है, आपको पता नहीं रहता है कि आपका कौन इंटरव्यू लेगा. तो देयर इज अ पर्सन हु विल कम टू यू और ही विल जस्ट टेक यू. और मैंने बस बाहर बोर्ड वो पढ़ा वहाँ पे उन मैम का और बस दरवाज़ा ओपन हो गया. मुझे लगा इसके बाद भी मुझे बैठने को मिलेगा 1-2 मिनट, पर मैम वॉज वेटिंग. मैम सेड गुड आफ्टरनून सृष्टि. आई वॉज फ्रोजन. आई सेड स्टार्ट हो गया. तो उसी टाइम से इट बिगिंस. व्हाइल यू एंटर यू सिट देयर, दे आस्क यू कपल ऑफ क्वेश्चंस. मुझसे दे स्टार्टेड फ्रॉम माय मेजर प्रोजेक्ट ऑफ केमिकल इंजीनियरिंग, क्योंकि मेरा कोई जॉब बैकग्राउंड नहीं था. सीधे 2018 में ग्रेजुएशन किया और पेपर दिया. तो दे नेचुरली आस्क मी दैट क्वेश्चन. उसके बाद फिर दे वेंट ऑन कि बिग डेटा के बारे में बताइए. फिर दे आस्क मी कि यू आर अ यंग गर्ल, व्हाट काइंड ऑफ चैलेंजेस विल यू फेस इन गवर्नेंस. देन माई ऑप्शनल वॉज सोशियोलॉजी. सो ही आस्क कि हाउ सोशियोलॉजी विल बी हेल्पफुल इन एडमिनिस्ट्रेशन. Then I'm from Bhopal and we have anybody who listens to Bhopal away from Bhopal thinks about Bhopal gas tragedy. Then he asked me about it and I was a chemical engineer as well. So us pe fir chemical pe aur baatein hui ki chemicals release ho jate hain, kaise manage karna hai and stuff. Then I was asked ki India mein there are basic issues like poverty and malnutrition, but do you think that we still should put our money into research and sciences? Then there was one question ki aap movies dekhte hain kya? I said no. Sir कहते हैं फिर भी एक आंसर बताओ. Describe for me the issue of Padmavat that is going on. So he didn't ask my views. He just said just tell me what it was all about. And the last question of mine was tell me about mass cheating. What is mass cheating? And then I said कि in some parts of India mass cheating. आप समझ रहे हैं? कोई photo आपके दिमाग में आया रहे क्या अभी mass cheating पे? कहीं पे किसी स्कूल में ऐसा हुआ है जहाँ अंदर बच्चे पेपर दे रहे हैं एंड देन दे आर गेटिंग नोट्स फ्रॉम आउटसाइड? वही फोटो मेरे दिमाग में फ्लैश किया था एंड आई एक्सप्लेन जितना मैं कर पाई. सो मैम सेड कि उसका इम्पैक्ट एजुकेशन सिस्टम पे क्या पड़ेगा. दैट वाज द क्वेश्चन. ऐसे करके यू गेट क्वेश्चन फ्रॉम योर बैकग्राउंड एंड योर करंट अफेयर्स. करंट अफेयर्स जो चल रहा है वो हम पढ़ ही रहे हैं, इसीलिए अलग से अभी कुछ चिंता करने की जरूरत नहीं है. अभी प्रिलिम्स और मेंस पे ध्यान दीजिए. वी हैव टाइम फॉर जस्ट लास्ट 2 questions. आई एम रियली सॉरी. सो yeah, and also just one thing, feedback form please jaate waqt exit gate pe please submit kar dijiyega. Yes please ma'am. Good evening. My question is that I have graduated into civil engineering and there is a subject into optionals the civil engineering and I'm least interested into because I'm a Shivani product moreover frankly speaking. So do tell me where this question mark could come upon.
later on? I couldn't get your question. If I'm not choosing civil engineering as my optional subject, any other subject if I'm going with, so where this question comes, ki aapne civil engineering, why you have not opted this civil engineering? Haan, please sit. कई बार ऐसा होता है जब हम पढ़ाई कर रहे होते हैं वी स्टार्ट प्रीएम्प्टिंग हमारे इंटरव्यू के क्वेश्चंस. यही आप कर रहे हैं शायद कि वहाँ कोई मुझसे देखो कोई नहीं पूछेगा. प्री में जाओगे कोई नहीं पूछेगा, मेंस में जाओगे कोई नहीं पूछेगा. पर्सनालिटी टेस्ट में हो सकता है कि उनको लगे वो पूछ लें. अब उस एक सवाल के लिए अपना सब कुछ यहाँ पे सोचोगे कि मैं क्या ऑप्शनल लूँ और मैं वहाँ क्या बोलूँगा, तो ये कोई बात नहीं है. आप सिविल इंजीनियरिंग नहीं ले सकते, कोई दिक्कत नहीं, कुछ और ले लीजिए जो आपको इंटरेस्ट कर रहा है. 2 महीने मिलेंगे, वहाँ पे आराम से सोचेगा कि वहाँ पे क्या आंसर दूंगा या दूंगी. अभी से उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है. एक इसमें ना मैं एडिशन करना चाहूँगा. देखिए जब इंडिया के अंदर 18 साल का जब एक व्यक्ति होता है तो उसके पास इतनी समझ नहीं होती कि उसको अपनी पूरी ज़िंदगी के लिए वो उसी समय डिसीजन ले ले कि मैं सिविल इंजीनियर ही बनूंगा या मैं डॉक्टर ही बनूंगा. और बहुत सारे, ये सच्चाई है, मैं भी इंजीनियर हूँ, बहुत सारे लोगों का ऐसा होता है कि यू गो फॉर समथिंग विच यू गेट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, क्योंकि अपॉर्चुनिटी इतना नहीं होता, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है. और दूसरी चीज़ ये होती है कि एक सोसाइटल प्रेशर भी है, इसलिए भी बहुत सारे लोग इंजीनियरिंग के लिए चले जाते हैं कि कुछ नहीं समझ में आ रहा था इंजीनियरिंग कर ली, कुछ नहीं समझ में आ रहा था तो ये कर लिया. सो दे आर अवेयर ऑफ दैट फैक्ट. उससे आप उस चीज़ को छुपाने की कोशिश मत कीजिए जो सबको पता है. ये हॉबीज़ के ऊपर भी आता है कि बहुत सारे लोगों की बोलते हैं कि जी लोग 10 हॉबी लिख देते हैं. उनको भी पता है कि हिंदुस्तान जैसे देश में जहाँ पे लोगों को पहले अपनी रोजी रोटी का दिक्कत है, वहाँ पे हॉबी बाद में परस्यू होगी. ये हॉबीज जो हैं वो यूरोपियन देशों के लिए ज़्यादा सूटेबल है, जहाँ पे लोग डेवलप्ड हैं, जहाँ पे ये सब चीज़ें सोचने की नहीं है. दैट्स वाई यू विल सी मोर पीपल आर इनटू फाइन आर्ट्स एंड लिबरल आर्ट्स एंड ऑल ऑफ दोज थिंग्स इन यूरोप एंड यूएस. व्हाट आई एम बेसिकली ट्राइंग टू से इज इट इज ओके, एक्सेप्ट द रियलिटी कि आपको नहीं है इंजीनियरिंग में इंटरेस्ट. अगर आप उनको ये भी जाके बोल देंगे ना कि सर मैंने एडमिशन लिया, लगा था उस समय, बाद में नहीं मेरे को चमका, नहीं समझ में आया, नहीं मेरे को इंटरेस्ट आ रहा था उसके अंदर, नाउ आई वांट टू डू समथिंग एल्स इन लाइफ, दे विल एक्सेप्ट इट. बी ऑनेस्ट अबाउट इट. आपको इसके लिए रेप्रिमांड नहीं किया जाएगा. आप पहले व्यक्ति नहीं है और आखिरी व्यक्ति नहीं है जो कि इंजीनियरिंग करके या मेडिसिन करके IAS बनेगा और जिसने ऐसा सोचा होगा. सो प्लीज डोंट बॉदर अबाउट दीज थिंग्स. इन सब सवालों के ऊपर अपना सवाल, अपना टाइम मत खराब कीजिए. अब ये चीजें जो हैं नेचुरली आप अगर उनको जो बोलेंगे वो अगर ऑनेस्ट आंसर होगा, एक ट्रूथफुल आंसर होगा, दे विल एक्सेप्ट इट. गुड इवनिंग मैम, आई एम माधवी नामदेव. आई हैव अ क्वेरी रिगार्डिंग द एसे राइटिंग. मैम फ्रॉम वेयर वी स्टार्टेड एंड व्हिच टाइप ऑफ कंटेंट वी इंक्लूड इन इट. एसे राइटिंग, सी आई डोंट हैव मच अथॉरिटी. I got very poor marks in essay, but फिर भी I have qualified, तो I will say कि essay is a thing जहाँ पे आप जितना भी knowledge हम ले रहे हैं उसको बस एक अलग तरीके से हमें present करना होता है, right? पूछना वही है जो कभी जनरल स्टडीज में कभी पूछा होगा. जैसे there was a question last year कि renewable energy के resources कैसे हैं या उससे related there was an essay. अब there could be a question on the same in general studies paper 3 also. लेकिन वो ऐसे में पूछा है तो बस उसका लिखने का तरीका अलग है. तो ऐसे के लिए 2-3 चीज़ें कर सकते हो. एक तो आप पेपर जो आप पढ़ रहे हो अच्छे से उसको पढ़िए. और ऐसे राइटिंग का इनर्शिया होता है कि कैसे मैं 1200 शब्द लिखूंगी, 1000 वर्ड्स लिखूंगी, लिखना शुरू कीजिए. कहीं ना कहीं कोई फॉर्मेट दिया हुआ है, जैसे जो लास्ट ईयर के टॉपर है अनुदीप दूरी शेट्टी सर, उनका एक ब्लॉग है, उसमें वो ऐसे राइटिंग उन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है. उनके नोट्स भी उन्होंने वहाँ पे बताया कि कैसे क्या पढ़ना है. मैंने वहाँ से पढ़ा, वहाँ से कुछ गाइडेंस लीजिए. हर संडे कोशिश कीजिए कि एक ऐसे लिखें, कहीं से उसको इवैल्यूएट कराइए, कोई टेस्ट ले सकते हैं. ऐसे करके धीरे धीरे कंटेंट बिल्ड होगा. मैं बस ये कहूँगी कि लिखने का तरीका अलग है ऐसे का. उसमें कुछ जैसे कई लोग उसमें अलग अलग फॉर्मेट्स हैं. कई लोग जैसे टेम्पोरली लिखते हैं कि पास्ट में ऐसा होता था, अभी ऐसा होता है, आगे ऐसा होगा. कई बार हम मल्टी डायमेंशन कवर करते हैं कि सोशली, इकोनॉमिकली, ऐसे पॉलिटिकली, एनवायरमेंटली क्या इम्पैक्ट पड़ेगा किसी चीज़ का. तो वो डिपेंड्स ऑन द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है, किस तरीके से आप उसको ओपन अप करें. एक चीज़ और कर सकते हो, जो और टॉपर्स के एसेज हैं आप उनको रीड कर सकते हैं. एक उससे थोड़ा सेंस आ जाएगा कि एग्जैक्टली कैसे लिखना है, बाकी फिर प्रैक्टिस. गुड इवनिंग मैम, माय नेम इज़ आयुष. आई एम करेंटली स्टडिंग इन IIT दिल्ली.
I would like to question you and Jatin sir regarding career preferences. What's your take that IITian should pursue a job and then an MBA or an IAS? And the second one is that what if one doesn't like being an IAS officer? Should an IIT MBA ये वाला जो चीज़ है और इंजीनियर के लिए मैं एक ऐसा होता है जब आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो तो वहाँ पे चिली पनीर खाना है या कढ़ाई पनीर खाना है या शाही पनीर खाना है ये हर किसी की अलग अलग सोच होती है अलग अलग वो होता है बट बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा मैं इस पे एक चीज़ बस बोलूँगा आप प्लीज़ आइडेंटिफाई कीजिए कि आपको क्या लगता है आज जब 26 मई 2019 में व्हाट विल सूट योर पर्सनालिटी आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लीजिए आप लोगों से मिलिए देखिए आपने आज ये एक यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए सेमिनार अटेंड किया मैं आपको सजेस्ट करूंगा और मैं एनकरेज करूंगा कि आप ऐसे ही किसी एक लॉयर से जाके बात कीजिए फैमिली में ढूंढिए किसी को किसी एक डॉक्टर से बात कीजिए किसी एक इंजीनियर जिसने कभी मास्टर्स किया है भारत के बाहर से या जो इंडिया के अंदर ही एमटेक करके में भी हो सकता है कुछ काम कर रहे हो किसी प्राइवेट सेक्टर के अंदर जॉब कर रहे हो किसी पीएसयू में काम कर रहे हो भेल के अंदर या किसी पीएसयू के अंदर ट्राई टू अंडरस्टैंड फ्रॉम देम दैट व्हाट डज देयर लाइफ लुक लाइक किस तरीके का उनका वर्क लाइफ बैलेंस है हर इंसान को अलग अलग तरीके चाहिए हर एवरीवन हैज अ डिफरेंट एस्पिरेशन इन लाइफ कुछ लोगों को चाहिए होता है कि मेरी फैमिली लाइफ अच्छी होनी चाहिए मेरे को 9 to 5 जॉब चाहिए मैं उतना ही करूंगा और उसके अंदर जितना आएगा मैं आई वॉन्ट टू लिव अ लाइफ लाइक दैट बिकॉज आई वॉन्ट टू स्पेंड मोर टाइम विद माई फैमिली आई गिव यू एन एग्जाम्पल मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू विल सी दैट पीपल दोज हू आर इन टॉप 100 ऑप्ट फॉर IAS फर्स्ट ऑप्शन मोस्टली सबका IAS होता है यूजुअली सेकेंड ऑप्शन इज IPS और IFS एंड देन इट फॉलोज बट देर आर मेनी पीपल इन द लास्ट लिस्ट ओनली 2017 के एग्जाम में मैं आपको बताऊंगा रैंक 42 और 44 शी टुक IRS एज फर्स्ट ऑप्शन आई आस्क्ड हर शी सेड द रीजन व्हाई आई टुक IRS वाज बिकॉज माय हस्बैंड इज इन अ प्राइवेट जॉब एंड आई हैव ऑलरेडी स्टेड अवे फ्रॉम माय हस्बैंड बिकॉज ऑफ दिस प्रिपरेशन फॉर लास्ट 4 years 5 years एंड नाउ आई कैन नॉट अफोर्ड टू डू मोर ऑफ दैट बिकॉज आई वॉन्ट टू स्पेंड टाइम विद हिम एंड इफ आई टेक अप IAS then it will be difficult for me because I'll be posted in remote locations. I might be posted, ज़रूरी नहीं है, मैं हो सकता है, मैं गुना में भी posted हूँ, मैं भोपाल में भी posted हूँ, मैं विदिशा में भी posted हूँ, कहीं पे भी मैं post हो सकती हूँ, right? So therefore, I opted for IRS because I know that IRS के अंदर I'll be posted in bigger centers of the country where it will be easier for my husband also and there are high chances that I might be posted somewhere around Delhi. So it will be easier for me to carry on with my family life. That was her priority. There will be other people, those will say ki nahi yaar, theek hai, family and everything is fine, but mera apna personal objective aur ambition zindagi ke andar zyada hai, mere ko wo achieve karna hai. Kisi ke liye ye ho sakta hai ki mere ko jo hai, ek mere ko ye IAS ka jo job hai, I don't like it, aur IAS ka job bada desk job hai, mere ko nahi pasand, mere ko IPS ka job pasand hai, kisi ne Singham dekh li, right? Kisi ne, bade sare log, ek South Indian movie hai, Pokeri, उसको देख के बहुत सारे लोगों ने IPS क्लियर भी किया और उसी को देखकर उन्होंने सर्विसेज के अंदर एडमिशन लिया व्हाट हां ठीक है सी व्हाट आई एम बेसिकली ट्राइंग टू से इज ईच एंड एवरी वन ऑफ यू हैज टू डिसाइड कि आपको क्या चाहिए आपको पैसा चाहिए आपको किसी की जिंदगी में सुधार लाने का इंपॉर्टेंस ज्यादा है आपको एक वेल बैलेंस्ड लाइफ चाहिए एक IAS की लाइफ आसान नहीं होती है दिखता है दूर से बड़ा अच्छा लाल बत्ती की गाड़ी ये सब IAS की जिंदगी मैंने आपको बताया ना 6 बजे 7 बजे कॉल आ जाता है 10 बजे तक काम चलता रहता है और काम चलता रहता है निरंतर आप 4 बजे आप ऑफिस में जाएंगे एक SDM के ऑफिस के बाहर DC के ऑफिस के बाहर आपको लोग की लाइन लगी दिखेगी वहां पर जो कि लोग अपनी दरखास्त लेकर आए होंगे बेसिकली व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज यू आइडेंटिफाई व्हाट यू वॉन्ट इन लाइफ फर्स्ट Then you go and talk to people. आज आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली सृष्टि से बात करने की यू टॉक टू अदर पीपल दोज हू आर इन सर्विस ऑलरेडी ट्राई टू अंडरस्टैंड वॉट सूट्स यू वॉट सूट्स योर इंटरेस्ट वन सेकेंड थिंग सो देयरफॉर देयर इज नो फिक्स्ड आंसर टू दिस इफ एंड सेकेंडली यू विल नॉट बी पीनलाइज्ड अगर आप IIT IIM जाकर IAS करने जाते हैं और आप वहां पे आपसे पूछा जाएगा तो ये आप
आप बिल्कुल बोल सकते हैं भाई आई वॉन्टेड द बेस्ट इन माई लाइफ वॉन्टेड बेस्ट एजुकेशन दैट्स वाई आई वेंट टू IIT एंड नाउ आई वॉन्ट टू डू समथिंग एल्स और आई वॉन्ट टू यूज दैट नॉलेज ओनली वॉट आई हैव गेन्ड एंड यूज इट समवेयर एल्स वन इज दैट सो यू विल नॉट बी पीनलाइज सेकेंड थिंग विच यू आस्क्ड दैट क्या अगर IAS हमें पसंद नहीं है छोड़ दीजिए बहुत सारे लोगों ने छोड़ा है मैं आपको एग्जाम्पल बहुत एग्जाम्पल्स हैं लेट्स आप स्टार्ट कीजिए फर्स्ट अरुणा रॉय का कितने लोगों ने यहां पे नाम सुना है फॉर्मर IAS ऑफिसर क्विट सर्विसेज शी फेल्ट दैट इट इज नॉट फॉर मी स्टार्टेड इन NGO नर्मदा बचाओ आंदोलन RTI जो आज हम देखते हैं जो स्वरूप लिया है 2005 के अंदर उसकी जो नींव है वो अरुणा रॉय ने रखी थी राजस्थान के अंदर डॉक्टर जयप्रकाश नारायण नॉट डॉक्टर जयप्रकाश नारायण ऑफ द 1970s डॉक्टर जयप्रकाश नारायण द प्रेसिडेंट ऑफ द लोक सत्ता पार्टी इन आंध्र प्रदेश वॉज एन MLA फॉर टू कंसेक्यूटिव टर्म्स फ्रॉम कुकटपल्ली इन आंध्र प्रदेश वॉज अ फॉर्मर IAS ऑफिसर सर्व्ड इन द सर्विसेज फॉर 16 ईयर्स वॉज अ डॉक्टर बाय एजुकेशन एंड IAS ऑफिसर बाय प्रोफेशन लेफ्ट सर्विसेज बिकॉज ही रियलाइज दैट ओनली पॉलिटिक्स इज द वे टू मेक द रियल चेंज इन द लाइफ ऑफ द पीपल ही क्विट There are numerous examples of people, those who have quit. Romans, any numerous examples. What I am basically trying to say is that if at any point of time you feel and you get that calling that I can do better in my life than being in the IAS, quit. Come out. Do things. Doctor, I have given OP Chaudhary sir ka example. Diya. Brilliant IAS officer. Very young officer. Right? Awarded with Prime Minister's Award in Excellence in Public Administration, quit services, realized that no, I want to go back to the area from where I come from and serve my own people. Because main ek, as an IAS, main puri state ko dekh raha hun, par main apne logo ka sudhar karna chahta hun, usi gaon mein jaake, usi district ka sudhar karna chahta hun, to chunav lade. Haar gaya alag baat hai. What I am basically trying to say is that you can always take that decision, but purpose clear hona chahiye aapko. अगर आपको पर्पस क्लियर नहीं है तो कुछ नहीं है और इसीलिए उन्होंने ये ठान लिया कि मेरे को अपनी एजुकेशन जो है उसको यूटिलाइज करके लोगों का भला करना है यू डिसाइड कि आपको उसको यूटिलाइज करके पैसा कमाना है अपने आसपास के लोगों का इंप्रूवमेंट करना है एंड लेट मी ऑल्सो टेल यू वन थिंग नो जॉब इज बैड अग्रीड दैट IAS ऑफर्स यू ऑल दोज थिंग्स विच आई टॉक्ड अबाउट विच आर देयर बट इट डज नॉट मीन दैट अ साइंटिस्ट हु इज वर्किंग एट इसरो or a person who's teaching in a school or in a college is doing any lesser job or contribution to the society. Wo utna hi equal contribution hai. Aaj agar ek ISRO ke scientist ne mehnat karke wo image satellite nahi banaya hota, to Srushti jaise log jo IAS officer banenge aur jab wahan pe ek agricultural land ki planning karenge ki wahan pe kis tarikki ki khad dalni chahiye aur us khad ka kya rate decide hona chahiye, she will not be able to do that until unless that research would have been done by that scientist. So you need to identify what is your true calling. आपके पेरेंट्स आपके आसपास वाले आपको बोल सकते हैं बहुत ग्लैमरस है ये दिखता बहुत ग्लैमरस है बट जिंदगी उतनी ही चैलेंजिंग है एक सिविल सर्वेंट एक IAS ऑफिसर एक IPS ऑफिसर के लिए जितनी एक प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वाले के लिए है सो यू नीड टू आइडेंटिफाई योर कॉलिंग आप अपने खुद से अंदर से पूछिए कि आपको क्या चाहिए और उसके बाद उसको परस्यू कीजिए रैदर देन ट्राइंग टू गो आफ्टर की वॉट इज हर थिंकिंग वो एक अलग इंडिविजुअल है उसकी एक अलग थिंकिंग है आपकी एक अलग थिंकिंग है सो देयरफॉर आप IIT में पढ़ रहे हैं बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला है एक बहुत अच्छे कॉलेज के अंदर आप गए हैं ट्राई टू एक्सपोज योरसेल्फ टू ऑल द करियर ऑप्शंस मैं बोलता हूं कि आप क्यों अपने को लिमिट कर रहे हैं एक्सपोज योरसेल्फ टू एवरीथिंग एंड सी देन दैट व्हाट सूट्स यू व्हाट विल सूट योर पर्सनैलिटी द मोस्ट एंड देन ऑप्ट फॉर इट एंड लग जाइए उसके अंदर बट डोंट ट्राई टू फाइंड आंसर्स फॉर दीज क्वेश्चंस आउटसाइड दे लाइ विद इन यू यू ओनली विल हैव टू डिस्कवर दोज आंसर्स One last question, maybe. Yes, okay. So, one last question and then we'll wrap it up. Thank you, sir. My question is from both of you. Sir, maximum time aisa hota hai ki jaise maine ek mains diya tha, usme score mera bahut bura aaya. Main prepare nahi kiya tha, but suddenly mera clear ho gaya aur mains bhi diya. Lekin kai baar aisa hota hai ki exams de rahe aur result positive nahi aate. तो बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि मतलब हम कहीं और जॉब कर रहे हैं यार ठीक है जिंदगी चल रही है मतलब क्यों ये करे नेगेटिव थॉट्स ज़्यादा हो जाते हैं तो एक इस नेगेटिव मेंटेलिटी के साथ सिविल सर्विसेज क्रैक करना बहुत मुश्किल होता है
कि अगर एक सपोज कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, पेन नहीं है तो आप काम तो कर सकते हो, लेकिन नेगेटिव थॉट्स इट्स किल एवरीथिंग, तो इससे कैसे फाइट करना चाहिए? ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है. यस ट्रू, नेगेटिव्स, डाउट्स. एंड एक और क्वेश्चन है कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो यहाँ पे शायद आईआईटी और एम्स वालों को छोड़ के, बहुत सारे लोग नोट्स कभी नहीं बनाते. शायद आपने स्कूलिंग में बनाए होंगे, लेकिन कॉलेजेस में और स्कूल्स में यहाँ नोट्स का कोई रिलेशन ही नहीं होता है. ठीक है, इवन प्रोजेक्ट्स भी वो 250-300 रुपए में फोटोकॉपी शॉप से बनते हैं. तो ये फैक्ट है. तो मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं कि नोट्स जो सिविल सर्विस के लिए बनाने चाहिए. तो एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप थोड़ा प्रॉपर गाइड करें, और मे बी अगर पॉसिबल हो तो आप एक प्रॉपर वीडियो यूट्यूब पे बना के शेयर करिए लोगों के लिए कि हाउ टू मेक परफेक्ट नोट्स फॉर सिविल सर्विसेज. परफेक्ट नोट्स कभी नहीं होते. टू बी परफेक्ट, टू बी परफेक्ट. ठीक है, आई गॉट योर क्वेश्चन. सो टू पार्ट्स, वन इज नेगेटिव थॉट्स एंड द अदर इज अबाउट नोट्स. सी, नेगेटिव थॉट्स कम टू अस एवरी सिंगल डे एंड दे माइट कम टू यू एवरी सिंगल आवर. But I'll again repeat that you'll get 5,000, please sit, that you'll get 5,000 questions and 5,000 doubts in your mind. You just have to find that one single positive light which you get at the back end of the tunnel. Aap job kar rahe hain, main graduation kar rahi thi, aap mere financial constraints the, aapke personal constraints honge, kuch bhi ho sakta hai. Maine kaha na, hum sab ke apne apne alag alag challenges hain. पर उन चैलेंजेस में भी क्या आप अपना सब कुछ किसी एक ऐसे गोल के लिए दे सकते हो जो आप सच में अचीव करना चाहते हो? तो आप कर सकते हो. आई रेड अ सेंटेंस समवेयर, देयर इज नथिंग मोर पावरफुल ऑन दिस एंटायर यूनिवर्स देन अ ह्यूमन बीइंग विद अ पर्पस. अगर आपका पर्पस है और आप सच में ये चाहते हैं कि ये जॉब मेरे लिए नहीं है और ये एग्जाम मेरे लिए है, तो अपना सब कुछ उसको दीजिए. मैंने कहा ना, नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव सर्कमस्टांसेस, नेगेटिव इवेंट्स एंड नेगेटिव पीपल, इनसे दूर रहिए. कोई दिक्कत नहीं, थोड़े टाइम तक अपने आप को अपने अंदर रखिए, अपने आप से बातें कीजिए. अकेले होंगे, मम्मी पापा ही होंगे, कोई दिक्कत नहीं है. एक दो साल ही मांगती है हमारी लाइफ हमसे. सच में आप कुछ भी कर रहे हो, एक दो साल ही करियर के कुछ अच्छे प्राइम टाइम होता है जो हमारी जिंदगी हमसे मांगती है, दे डालिए उसको. सच में रिजल्ट अच्छे आएंगे. और दूसरी चीज़, कमिंग टू नोट्स, कुछ भी परफेक्ट नोट्स नहीं होते. हाँ, हम लोग स्कूल में नोट्स नहीं बनाते, जो मैम बोर्ड पे लिखती हैं वही लिखते हैं. लेकिन होता क्या है कि यहाँ पे नोट्स क्यों बनाना ज़रूरी है, कि मटेरियल बहुत सारा है, इतनी सारी बुक्स हैं, इतना सारा मटेरियल है, पर अपने लिए क्या ज़रूरी है ये आप खुद ही समझ सकते हो. अगर मुझे कोई चीज़ अच्छी लगती है, इसका बेस ऑलरेडी मेरे पास है, तो इसके मेरे नोट्स अलग तरीके से बनेंगे. लेकिन अगर मुझे उस पर कुछ भी नहीं आता है, तो मेरे अलग तरीके से नोट्स बनेंगे. इज़ नथिंग परफेक्ट, कोई परफेक्शन के पीछे तो भागना नहीं है. एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि मैं परफेक्ट नोट बनाऊंगा एकदम इसका और एकदम इसी से सारे सवाल, कभी ऐसे नोट्स कभी नहीं बनेंगे, ज़िंदगी चली जाएगी. परफेक्शन के पीछे मत भागिए, कंप्लीशन के पीछे भागिए कि हाँ ये टॉपिक्स हैं, ये कंप्लीट करके एक जनरल लेवल ऑफ नोट्स मुझे बनाने हैं. नोट्स का मतलब ये है कि आप कोई बड़ी चीज़ है, उसको 20 पेज में लिखा हुआ है, उसको आप 2-3-4 पेज में कंप्लीट कर दो. अब मान लीजिए लक्ष्मीकांत का एग्जाम्पल लेते हैं. लक्ष्मीकांत ऑलरेडी ऐसी बुक है जो एक नोट्स फॉर्म में बड़े तरीके से आपको दी हुई है. लक्ष्मीकांत के नोट्स बनाने जाएंगे तो फोटोकॉपी हो जाएगी. लेकिन अगर सच में अगर पॉलिटी का कोई सेक्शन है, मान लीजिए डीडी बासु करके किताब है, उसमें मुझे लगता था कि नहीं, यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स बड़े अच्छे से दिए हुए हैं, जो शायद यहाँ से पढ़ूंगी तो अच्छे से लगेगा, तो उसके मैंने नोट्स बनाए. एक सेकेंड प्लीज, एक्सक्यूज मी. मतलब ये है कि कोई चीज़ अगर एक्सपेंडेड फॉर्म में दी है एंड यू लाइक इट, इफ़ यू फील कि दिस कैन एनरिच माय आंसर एंड माय नॉलेज, अलग से उसको नोट कीजिए अपने पेन एंड अपने इसमें. कई लोग ऑनलाइन नोट्स बनाते हैं, मैं पेन एंड पेपर प्रेफर करती थी उस तरीके से. तो बुक्स का वैसे होगा, कंडेंस करनी है चीज़ें, कोई बड़े में लिखा है उसको शॉर्ट में करके फ्लो चार्ट बना सकते हो, एरो उससे लिख सकते हो, कुछ भी करके अपने फॉर्मेट में लिखना है बस. दैट्स इट. ओके ओके, वन लास्ट क्वेश्चन बिकॉज़ वी नीड टू रैप दिस अप. सुनो मैम, आई लाइक द वे यू स्पीक. गुड आफ्टरनून मैम, आई लाइक द वे यू स्पीक. मैम प्लीज कैन यू टेल मी हाउ आई कैन एनहांस एंड इम्प्रूव माय कम्युनिकेशन स्किल्स. ओके, सो
I never did, please sit. Communication skills ka kuch nahi hai. Just push yourself into a very uncomfortable situation. In schools, I used to participate in a lot of such activities, kabhi kuch debate, speech. So I used to push myself ki nahi, stage pe jao, kuch bolo. Aisa karke apne aapko uncomfortable situation mein dalo. Readings achhi rakhe, aap achha reading kariye. Jo aap read karte hain, wo aap bolte bhi hain. Aur mirror ke saamne khade hoke apne expressions dekhe ki main kaise bol rahi hu, how am I communicating. Bas yehi do teen cheeze hain. Thank you ma'am. Good afternoon ma'am. मैम आपसे मैं सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि अगर मैंने एक साल पहले यूपीएससी की तैयारी करना स्टार्ट किया था तो एक दिल्ली के सर हैं ओजांग सर करके मैंने उनका मोटिवेशन वीडियो देखा था तो उनने कहा कि अगर हम जो पढ़ रहे हैं जो देख रहे हैं जो सुन रहे हैं मतलब जो तैयारी में हम लगे हैं तो हम ये समझ के पढ़े कि हम एक IAS ऑफिसर हैं ये सोच के हम पढ़े तो हम ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं हम कैसे अपने अंदर एडमिनिस्ट्रेशन वो एटीट्यूड कैसे डेवलप कर सकते हैं कि हम एक IAS बन सकते हैं या एटीट्यूड कैसे डेवलप करें हम अपने अंदर देखिए ये बात है इस मैं उनकी एक थॉट उनसे ले रही हूँ जो चीज़ सही है कि आप जब ऐसा समझ के सोचते हैं कि मेरे पास ये पावर्स रहेंगे और मैं ये कर सकता हूँ तो शायद आप सोल्यूशंस के बारे में बेहतर तरीके से सोच सकते हैं यही हो सकता है बस एकदम आप सोच लो कोई बैकग्राउंड नहीं है कि मैं वो हूँ और सोच रहे हैं बस मैं अपनी तरफ से यही बोलूँगी एडमिनिस्ट्रेटिव एटीट्यूड ऐसे करके एकदम से नहीं आता धीरे धीरे आप चीज़ें पढ़ते हैं पता करते हैं कि इंडिया में चाइल्ड लेबर भी चल रहा है आपको पता है कि यहाँ पे चीज़ें हो सकती हैं यहाँ काम करने की ज़रूरत है क्या अच्छा हो सकता है बच्चे स्कूल कैसे जाएंगे उनके पेरेंट्स को कैसे कन्विंस किया जाएगा क्या उसके पीछे का बैकग्राउंड है इकोनॉमी क्या है सोशो क्या है उसका इफेक्ट है ये जब हम पढ़ते हैं तो ही हमें समझ में आता है कुछ ऐसे अलग से नहीं करना है किसी से कुछ नहीं करना है बस पढ़ाई अच्छे से करनी है जो भी सोशल इश्यूज हैं उनसे कनेक्ट करना है एक चीज़ बस बोलूंगी कि वट एवर इशूज यू आर रीडिंग इन द न्यूज़पेपर वट एवर यू आर डूइंग प्लीज़ ट्राई टू कनेक्ट योरसेल्फ मेंटली टू दोज इशूज हम पढ़ाई करते हैं कि बस एग्जाम क्रैक करना है अच्छे मार्क्स लाने रैंक अच्छी लानी नहीं ये एंड नहीं है ये तो शुरुआत है ना तो जब आप पढ़ाई कर रहे हो व्हेन यू आर स्टडीइंग ट्राई टू कनेक्ट योरसेल्फ टू समवन हु इज गेटिंग मैरिड बिफोर शी इज 18 I came across an example and I told myself कि ऐसा क्यों हो रहा है उसके साथ and फिर analyze किया कि I talked to her mother that girl and she said that she is not safe in this community I need to get her married the guy will take care of her safety I cannot do that so ये सब चीज़ें तब समझ में आती हैं जब आप mentally किन issues से connect करते हैं और फिर जब आप सोचते हैं तो सच में आपको solution भी दिखता है कि शायद ऐसा हो तो we can do a change तो बस ये कहूँगी कि वट एवर सोशल इशूज या इकोनॉमिक इशूज आप पढ़ रहे हैं ट्राई टू कनेक्ट योर सेल्फ मेंटली टू इट सोचिए कि सच में भारत को अगर न्यू इंडिया बनाना है तो क्या कर सकते हैं क्या चीज़ें हम अच्छी ला सकते हैं पढ़ाई को बस पढ़ाई की तरह नहीं इंटरनलाइज करके भी सच में कुछ करने के लिए पढ़ेंगे तो मज़ा भी आएगा पढ़ाई में और जो आप कह रहे हो एक एटीट्यूड वो भी डेवलप होगा ऑलराइट थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम कैन वी हैव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर सृष्टि thank you so much, Srushti, and we wish you all the very best for your training at Masuri and for your future ahead.